ओके, गुड इवनिंग मालिक। तो आज का है तीसरा दिन, डे थ्री फॉर रिविजन सीरीज। रिविजन सीरीज में अपन ने ऑलरेडी चैप्टर वन कर लिया है और चैप्टर फोर कर लिया है। अलोंग विद चैप्टर वन एंड फोर वी ऑल्सो कंप्लीटेड क्वेश्चन बैंक ऑफ चैप्टर वन। ओके, तो टुडेज एजेंडा ऑन डे थ्री विल बी कवरिंग अ चैप्टर टू रिविजन। ओके, चैप्टर टू विल बी कंप्लीटेड। आफ्टर दैट इफ टाइम इज पेंडिंग और टाइम इज अवेलेबल वी कैन स्टार्ट विद चैप्टर थ्री रिविजन एंड अराउंड टू आवर्स 15 मिनट्स वी विल स्टार्ट विद द क्वेश्चन बैंक ऑफ चैप्टर फोर्थ मालिक। ओके, विल कंप्लीट द क्वेश्चन बैंक ऑफ चैप्टर फोर्थ। दिस विल बी अवर टुडेज एजेंडा। ओके, तो लेट्स स्टार्ट विद योर फर्स्ट पॉइंट दैट इज कॉल्ड चैप्टर टू। ओके, बिफोर स्टार्टिंग चैप्टर टू लेट्स अंडरस्टैंड लाइक दिस। स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट वी हैव ऑलरेडी डिस्कस द डेफिनेशन। इन डेफिनेशन ऑफ स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट और अ पॉइंट स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट प्रोसेस वी हैव ऑलवेज ए फाइव स्टेप्स। व्हाट आर द फाइव स्टेप्स? ओके, विजन, मिशन, गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स वाज द फर्स्ट स्टेप। सेकंड वाज एनालिसिस। थर्ड इज स्ट्रेटेजी फॉर्मुलेशन। फोर्थ इज स्ट्रेटेजी इंप्लीमेंटेशन। फिफ्थ इज इवैल्यूएशन एंड टेकिंग करेक्टिव एक्शंस। नाउ फर्स्ट वी हैव ऑलरेडी कंप्लीटेड इन योर चैप्टर वन। ओके, द स्ट्रेटेजी फॉर्मुलेशन वी हैव discussed in chapter 4th. Now we are discussing chapter 2 and 3, which is about analysis. There are two types of analysis. One is environment analysis or external analysis. One is internal analysis. When I am discussing about internal analysis, it is basically understanding ourselves. Ourselves का मतलब क्या होता है? Company के बारे में समझना, उनके उनके criteria के बारे में समझना. लेकिन when I am discussing about external environment, it is more rigid for us to understand. It is mainly understanding all external things. In this particular chapter, we'll be completing more things or simple we can discuss is about the micro environment and macro environment. We'll discuss about the globalization factor. We'll discuss about one of the important question, which is called a five forces as such. We'll discuss about the five forces which have been defined by Michael Porter. We will also discuss about one of the important concept that is called competitive landscape and key success factor. These are all things which we'll be discussing in this chapter 2. So let's start. Initially, chapter 2 will be having a strategic analysis discussion, strategic risk discussion, and let understand how it is working it out and how it need to be taken care from your examination point of view. So first of all, in strategic analysis, external analysis, okay, external environment, we will be discussing, okay, the strategy formulation, the process of strategy formulation begins with strategic analysis. Now what is this exactly analysis? This is your stage 2. Without stage 2, you can't do the formulation, Malik. Okay, its objective is to compile information about internal and external environment in order to assess the possibility while formulating strategic objectives and contemplating strategic activities. Theek hai, toh ye pehle karna zaruri hai. Now we are discussing strategic analysis. Please do understand, right now I am into discussion of the analysis. I am not into external or internal. Once we understand the strategic analysis, once we complete the strategic risk, after that only we can go with an external environment. Till that, this is a combination of internal and external. It is more related to analysis. I hope you are getting the point. This is more related to stage 2 as a overall analysis. So strategic analysis say what it says or what it suggests. It suggests environmental scanning is a natural and continuous activity. MCQ ke liye dhyan rakhne ka. Environment scanning is natural and continuous activity for every business. Some do it on informal basis while some do with a formal structure. Okay. So environment scanning is nothing but an analysis and which need to be done on continuous basis because analysis is do you think environment is static or dynamic? Dynamic. Okay. And it is turbulent and therefore you need to do this analysis again and again on continuous basis. Malik, yaad rakhiye. Okay, the two important situational considerations are, what are the two important situational considerations? What does it mean? The two things you need to consider is, first, industry and competitive condition. What are the industry and competitive condition as such while we are doing the analysis? And the second, organization's own capability, resource, internal strength and weaknesses. Technically, if you understood this two terminology, the two important factors, you will understand the first factor is basically external environment and second factor is basically internal environment. So, whenever we are doing strategic analysis, we consider always two things. What are the two things we are considering? One is external, one is internal. I hope this point is clear. The analytical sequence means what, sir Malik? The analytical sequence matlab what can be the sequence as such for strategic appraisal of external and internal situation, okay, to evaluation of alternative strategy is to final choice of strategy. Yani whatever we do, we always do first is basically internal external situation ka evaluation karne ka, alternative strategies identify karne ka and final choice karne ka strategy ka. That's how the things work. The two major limitation when we are doing about strategic analysis that we need to be aware is, first, it gives a lot of innovative options. Yani we will be getting multiple options when we do analysis. After doing the analysis, we'll come to know, hare bhai, here is also opportunity. But exactly which opportunity should be capitalized is ultimately a decision making which is not coming from strategic analysis. Their concept comes, if you remember, we have discussed the strategy cannot replace the management.
मैनेजमेंट, इफेक्टिव मैनेजमेंट, एंड दैट इज द बेसिक रीजन. द इवैल्यूएशन कैन बी डन बाय स्ट्रेटजिक एनालिसिस, बट द फाइनल स्ट्रेटजी और फाइनल आउटकम नीड टू बी सिलेक्टेड बाय द ह्यूमन. सो इट गिव्स अ लॉट ऑफ इनोवेटिव ऑप्शन बट डजंट टेल विच वन टू पिक. ओके, यानी ये बताएगा नहीं कौन सा सिलेक्ट करना चाहिए. एंड सेकंड, इट इज अ टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस बिकॉज एनालिसिस है कितना भी रहा तो इट इज अ टाइम कंज्यूमिंग ओनली यार. बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे व्हेन वी डू एनालिसिस, ओके, बेस्ड ऑन एनालिसिस वी फॉर्मुलेट स्ट्रेटजी. टिल द टाइम वी फॉर्मुलेट स्ट्रेटजी अगेन एनवायरमेंट चेंजेस एंड वी नीड टू डू एनालिसिस कंटिन्यूअसली. This is one of the basic problem. So here on the particular page, this is also we have discussed in class. Okay, make it sure what are the things you need to remember. First of all, this is something which you can remember from MCQ point of view. This is something which you can remember. So how many types of analysis need to be done? This is basically some basic answer which is not having. This is not having any muscle or content, Malik. This is the exact answer what is given in our module. Okay, so this is basically a small conceptual answer as such, and this is also a small conceptual answer. तो इफ आई आस्क यू, ओके, स्ट्रेटजिक एनालिसिस क्या है उसके बारे में लिखिए, तो दिस कैन बी डिस्कशन. बट वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इज व्हाट आर द इश्यूज इन्वॉल्व इन स्ट्रेटजिक एनालिसिस. व्हेनेवर वी डू स्ट्रेटजिक एनालिसिस व्हाट आर द इश्यूज, सो दे से देयर आर टू इश्यूज ऑलवेज. फर्स्ट इशू, यू नीड टू अंडरस्टैंड द स्ट्रेटजी इज इवॉल्व्ड ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम. ओके, स्ट्रेटजी इज इवॉल्व्ड ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम. इट इज स्ट्रेटजी इज नॉट ए वन डे डिसीजन. आई विल टेक ए डिसीजन टुडे, ओके, दैट विल बी समवॉट सक्सेसफुल. आई मे नॉट बी सक्सेसफुल. आफ्टर दैट अगेन आई विल बी टेकिंग ए डिसीजन, ओके, दैट विल बी समवॉट सक्सेसफुल, नॉट सक्सेसफुल, एंड सो on, and ultimately one fine day I'll be told successful. That is what called a concept of that strategy is evolved over a period of time. And boss, you need to understand, you should always keep a balance of internal and external factors. I told you analysis does not involve only external, it requires internal factors also. So technically, okay, these are the two issues which need to be remembered whenever you are discussing about strategic analysis. Okay, good evening Malik, good evening, good evening. Okay, so bhai sahab, main kya bol raha hu samajhne ki koshish karo. Kya strategic analysis karna matlab kya karna? Strategic analysis karna matlab aapko dhyan mein aa gaya jo yellow color hai, humko do analysis karna. Strategic analysis mein kya sequence ho sakta hai bhai? Analysis karo, okay, फाइनल चॉइस तक लेके जाओ. ओके, व्हाट इज द बेसिक प्रॉब्लम विद स्ट्रेटजिक एनालिसिस? ओके, इट विल गिव इनोवेटिव ऑप्शन बट इट डज नॉट गिव व्हिच ऑप्शन टू बी सिलेक्टेड एंड इट इज अ टाइम कंज्यूमिंग. एंड व्हाट आर द इश्यूज टू बी डिस्कस इन स्ट्रेटजिक एनालिसिस? देयर आर टू इश्यूज टू बी डिस्कस. फर्स्ट इज, ओके, स्ट्रेटजी इवॉल्व्ड ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम. यानी एग्जांपल, ओके, वंस यू सिलेक्टेड अ स्ट्रेटजी यू विल नॉट गेट अ रिजल्ट इमीडिएटली. यू नीड टू अंडरस्टैंड इट इज इवॉल्व्ड ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम. वन फाइन डे आउटकम कैन नॉट बिकम. ओके, यू कांट गेट एन आउटकम ऑफ दैट वन फाइन डे. एंड सेकंडली, ओके, इट शुड बी हैविंग अ बैलेंस ऑफ इंटरनल एंड एक्सटर्नल फैक्टर्स. बेसिकली you are not required to do only environmental analysis, you are not required to do only, okay, internal analysis. You require a balance of both the analysis, then only you can take a decision. This is your first factor need to be taken care of. I hope everybody clear. Risk is not a part of issues. Issue mein do hi issue hai, that's it. ओके, एंड एक कॉन्सेप्ट आपने याद होगा, ओके, स्टडी इवॉल्व ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम. ओके, बेसिकली इट इज द रिजल्ट ऑफ स्मॉल डिसीजन टेकन ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम. वन स्मॉल डिसीजन, सेकंड स्मॉल डिसीजन, एंड थर्ड स्मॉल डिसीजन. इवन इफ यू रिमेंबर द क्वेश्चन बैंक विच वी हैव डिस्कस यस्टरडे ऑफ चैप्टर वन, वी हैव डिस्कस दिस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट. द स्ट्रेटजी हैव द शॉर्ट टर्म इंपैक्ट ऑल्सो? आंसर इज येस. एंड देन शॉर्ट टर्म इंपैक्ट कैन लीड टू अ लॉन्ग टर्म इंपैक्ट. दैट्स हाउ द कॉन्सेप्ट वर्क्स मालिक. ओके, नाउ कमिंग ऑन द मेन कॉन्सेप्ट, द स्ट्रेटजिक एनालिसिस डज हैव इट्स रिस्क. ओके, एंड हियर we will end the strategic analysis concept. Okay, so yahan par strategic analysis concept end karenge. Iske baad, okay, we will be discussing, okay, the environment wala concept. So till here this is strategic analysis. Basically this is an outcome of this only, but strategic analysis ka concept ye rahega. So last concept before strategic analysis, but before that, if I discuss with you what is the strategic analysis, kya dimag mein baith gaya strategic analysis matlab kya? Strategic analysis matlab stage 2 which involves two analysis. I hope clear hai. In strategic analysis, do we need to do analysis? Answer is yes. The analytical sequence will be focusing on it, and we will be selecting one particular options, okay, based on this. The limitations are there that it will not give which option should be selected, and it is time consuming, and there are issues. So there are two issues, that it is evolved over a period of time, and we need to keep the balance of internal and external. Many times we don't keep that balance. Now we are discussing about the risk of strategic analysis. Whenever we do the analysis, okay, technically please do understand, we always do the SWOT analysis. Technically I'm discussing, there can be multiple analysis also. So whenever I'm discussing about strategic analysis, remember the point SWOT. Now when I say SWOT is means what? Okay, one is strength, one is weakness, one is opportunity, and one is threats. When we are discussing about strength and weakness, it is about internal analysis. When we are discussing about opportunity and threats, it is about external analysis. So listen carefully what I am discussing. When I am saying I am doing external analysis, I am discussing about environment where there can be opportunity, where there can be a threat. But when I am doing internal analysis, I will be discussing what are my strength and what are my weaknesses. So technically, okay, when we are doing this analysis, I am discussing about strength, weakness, opportunity, threats. Okay, now understand what is the risk involved in strategic analysis. The risk is I may think
थिंक अबाउट द स्ट्रेंथ बट इट मे कम इन टू पिक्चर एज ए वीकनेस. मतलब मेरे को ऐसा लग सकता है कि ये स्ट्रेंथ है बट एट द एंड ऑफ द डे आई विल कम टू नो दैट इट इज ए वीकनेस. और अदर वे राउंड ओके आई मे थिंक इट इज एन अपॉर्चुनिटी एंड लेटर ऑन आई कम टू नो इट इज अ थ्रेट. बट दिस नीड टू बी टेकन केयर इन टू टर्म्स, वन इज शॉर्ट टर्म एंड वन इज लॉन्ग टर्म. लिसन केयरफुली बिकॉज दिस इज वन टेबुलर फॉर्मेट विच मेनी ऑफ देम गेट कंफ्यूज. सो आई एम डिस्कसिंग वेरी कॉन्सेप्चुअली, अंडरस्टैंड, रिमेंबर एंड सो इट विल बी ईजी टू रिकॉल ऑल्सो. तो फर्स्ट ऑफ ऑल स्ट्रैटेजिक रिस्क कैन बी इंटरनल रिस्क एंड एक्सटर्नल रिस्क एंड टाइम कैन बी शॉर्ट टर्म टाइम एंड लॉन्ग टर्म. लॉन्ग टर्म वाले कॉन्सेप्ट में सो वॉट डज इट इंटरप्रेट. ओके पहला समझने को करो क्या बोलना चाहता है, रिस्क क्या है, एनालिसिस का रिस्क क्या है. तो एनालिसिस का रिस्क है, एनालिसिस गलत हो सकता है. एनालिसिस का रिस्क क्या है, एनालिसिस गलत हो सकता है. सिंपल सा आंसर है. ओके आई मे गो रॉन्ग इन माय एनालिसिस, दैट इज व्हाट एवर डिस्कशन कम्स इनटू पिक्चर. तो इफ देयर इज एन एक्सटर्नल एनालिसिस आई एम डूइंग आउट, ओके एक्सटर्नल एनालिसिस, द रिस्क इन शॉर्ट टर्म व्हाट विल बी देयर एंड लॉन्ग टर्म व्हाट विल बी देयर. तो इन शॉर्ट टर्म इट सेज एरर्स इन इंटरप्रेटिंग एनवायरमेंट कॉज स्ट्रेटजिक फेलियर. यानी मींस व्हाट आई हेलो सर यू आर नॉट विजिबल. नो भाई आई एम विजिबल, मेरे को मैं दिख रहा हूं, मैंने सिस्टम सेट किया है, विजिबल ना, विजिबल, ऑल गुड. तो मेरे ख्याल से आपको आपके इधर से कुछ करना पड़ेगा मालिक, सिस्टम सेट करना पड़ेगा. ओके तो टेक्निकली व्हाट इज एन एक्सटर्नल रिस्क एज सच. एक्सटर्नल रिस्क इज एरर्स इन इंटरप्रेटिंग एनवायरमेंट कॉज स्ट्रेटजिक फेलियर. बेसिकली आई अंडरस्टूड ओके द अपॉर्चुनिटी एंड बिकॉज ऑफ द अपॉर्चुनिटी आई स्टार्टेड द पर्टिकुलर आइटम बट लेटर ऑन ओके इन शॉर्ट टर्म आई अंडरस्टूड दैट इट इज नॉट एन अपॉर्चुनिटी, इट इज अ थ्रेट. दैट इज व्हाट एक्जैक्टली कॉन्सेप्ट कम्स इन टू दिस पिक्चर. So what happens here, errors in interpreting the environment. The environment which I interpreted that there is an opportunity, there will be a threat. Actually, it is a threat. This is a risk, na? ओके आपने ये बोला कि ये एलडीआर क्वेश्चन है, आपने वो पढ़ लिया, दूसरा पढ़ा नहीं, मेरे को बताओ व्हाट इज द रिस्क, व्हाट इज द रिस्क. ओके एग्जाम में वो एलडीआर वाला नहीं आया, दूसरा जो छोड़ा वही आ गया, दिस इज अ रिस्क बेसिकली. तो टेक्निकली यही रिस्क है, यही रिस्क तो अपन समझ रहे हैं. तो स्ट्रेटजिक एनालिसिस में रिस्क क्या है, आपका एनालिसिस गलत जाएगा. तो एनालिसिस क्या गलत जाएगा मालिक, ओके भाई एनवायरमेंट शॉर्ट टाइम में. लॉन्ग टर्म में ओके देखो लॉन्ग टर्म में अगर आपने अपॉर्चुनिटी सोचा है, और मैं बोल रहा हूं लॉन्ग टर्म रिस्क है. ओके लॉन्ग टर्म रिस्क क्या होगा, अगर अपॉर्चुनिटी सोचा है, शॉर्ट टर्म में कोई रिस्क नहीं है तो अपॉर्चुनिटी अपॉर्चुनिटी निकला. तो लॉन्ग टर्म में क्या होगा, जो अपॉर्चुनिटी है वो ऑब्सोलेट हो सकती है. लॉन्ग टर्म में द अपॉर्चुनिटी कैन बिकम ऑब्सोलेट. तो इट्स चेंजेस इन एनवायरमेंट लीड टू ऑब्सोलेंस ऑफ स्ट्रेटजी, बात खत्म. तो शॉर्ट टर्म एंड लॉन्ग टर्म प्लीज डू अंडरस्टैंड, शॉर्ट टर्म एंड लॉन्ग टर्म. देखो ओके अगर शॉर्ट टर्म रिस्क रहा तो लॉन्ग टर्म का डिस्कशन ही मत करो ना, शॉर्ट टर्म में ही तुम खत्म हो गए. लेकिन शॉर्ट टर्म रिस्क नहीं रहा तो लॉन्ग टर्म रिस्क क्या हो सकता है. तो लॉन्ग टर्म रिस्क क्या होगा, लॉन्ग टर्म रिस्क होगा कि आपने जो अपॉर्चुनिटी सोचा है, यू हैव थॉट ऑफ अपॉर्चुनिटी, इट इज एन अपॉर्चुनिटी ओनली, बट इन लॉन्ग टर्म इट कैन बिकम ऑब्सोलेट. आई होप एवरीबॉडी क्लियर दिस पॉइंट, मेरे को बताओ ये समझ में आया क्या मालिक. ओके तो एकदम कॉन्सेप्ट याद रखना. ओके तो टेक्निकली शॉर्ट टर्म में इंटरप्रिटेशन गलत हो गया मेरा, मेरे को लगा भाई यार ये ऐसे बोल रहा है तो मेरे को ऐसा उल्टा आ गया. लेकिन लॉन्ग टर्म में अच्छा ध्यान रखना, मेक श्योर व्हाट आई एम मेकिंग यू अंडरस्टैंड इज लॉन्ग टाइम रिस्क कैन हैपन ओनली इफ देयर इज नो शॉर्ट टाइम रिस्क. इफ देयर इज अ शॉर्ट टाइम रिस्क ओनली तो यू आर एंडेड. ओके बट इफ यू वॉन्ट टू अंडरस्टैंड देर इज अ लॉन्ग टाइम रिस्क, ओके द शॉर्ट टाइम रिस्क विल नॉट बी देर इन द पिक्चर. आई होप दैट कॉन्सेप्ट इज क्लियर टू एवरी वन मालिक. Okay. Now internal means what, strength and weaknesses. Now please do understand first one. Okay, I understood it is my strength, later on I come to know it is my weakness. Okay, mere ko start interpretation same logic. Okay, bas ye point dhyan rakhna, organizational capacity is unable to cope up with strategic demands. Yani basically I thought I will be able to cope up but later on mere ko malum pada ki main cope up hi nahi kar pa raha hu. Okay, mujhe laga bhai mera strength hai main aaram se kar paunga. Okay, later on baad mein malum pada nahi bhai yaar ye to weakness nikal gaya strength ki jagah, same logic but opportunity ki jagah threat निकल गया. ओके यहां पर स्ट्रेंथ की जगह वीकनेस निकल गया, लेकिन दैट इज नॉट हाउ इट इज यूज्ड. इट इज कैपेसिटी इज अनेबल टू कोप अप विद डिमांड, यानी माय कैपेसिटी इज नॉट देयर दैट आई विल फुलफिल द डिमांड शॉर्ट टर्म में. बट इफ शॉर्ट टर्म रिस्क इज नॉट देयर, यू कम टू नो देयर इज अ स्ट्रेंथ. ओके यू नीड टू अंडरस्टैंड देयर कैन बी इनकंसिस्टेंसी विद स्ट्रेटजीज आर डेवलप्ड ऑन अकाउंट ऑफ चेंजेस इन इंटरनल कैपेसिटीज. क्या मेरे पास एग्जांपल लेते हैं, ओके मेरे को लगा था मेरे पास एक स्टाफ है, वो स्टाफ मेरा स्ट्रेंथ है एंड इट कैन डू एनीथिंग. ओके सो दिस इज बेसिकली माय अंडरस्टैंडिंग विद कैपेसिटी. लेकिन मेरे को बाद में मालूम पड़ा स्टाफ तो यार अनएजुकेटेड है, या स्टाफ वो स्टाफ है जिसको स्किल सेट नहीं है. अब ये गड़बड़ हो सकती है पहले से. लेकिन अगर स्टाफ एजुकेटेड निकला, स्किल सेट वाला निकला, तो लॉन्ग टर्म में क्या होगा, ओके भाई साहब क्या वो स्टाफ मेरे पास पूरे टाइम रिटेन रहेगा, नहीं छोड़ के जाएगा. तो छोड़ के जाएगा, देयर कैन बी इनकंसिस्टेंसीज इन लॉन्ग टर्म. दैट्स हाउ द कॉन्सेप्ट ऑफ शॉर्ट टर्म एंड लॉन्ग टर्म रिस्क कम्स इनटू पिक्चर. दिस कैन बी पार्ट ऑफ एमसीक्यू, दिस कैन बी पार्ट ऑफ थियरी, व्हाटएवर इट कैन बी, बट दिस स्टैंड्स टू बी एलडीआर पोर्शन फॉर यू. दिस टू क्वेश्चंस आर, वन इज इश्यूज एंड वन इज रिस्क. दिस टू क्वेश्चंस आर एलडीआर फॉर यू फॉर जैन 25 एग्जामिनेशंस मालिक.
तो जेन 25 के लिए ये दो एलडीआर रखने के हैं, एमसीक्यू में आया, थियरी में आया। आई एम नॉट गिविंग ए गारंटी दैट इट विल बी ओनली एमसीक्यू, आई एम नॉट गिविंग गारंटी दैट इट विल बी ओनली थियरी, इट कैन बी आइदर ऑफ इट, बट जस्ट रिमेंबर दिस कॉन्सेप्ट। और ये कॉन्सेप्ट में प्रॉब्लम मत करना, ये कॉन्सेप्ट तो इजी है, थियरी वाइज याद रखना। आई होप ये पॉइंट क्लियर है। तो स्टैटिक एनालिसिस, और इसी एनालिसिस का एक छोटा सा स्ट्रक्चर बताया। स्टैटिक एनालिसिस में क्या करते हैं, दो एनालिसिस, एक्सटर्नल एनालिसिस, इंटरनल एनालिसिस। एक्सटर्नल एनालिसिस में किसका किसका एनालिसिस करते हैं, कस्टमर, कॉम्पिटिटर, मार्केट, एनवायरमेंट। एंड इंटरनल एनालिसिस, परफॉर्मेंस एनालिसिस एंड डिटरमिनेंट। डिटरमिनेंट्स मतलब मेरे रिसोर्सेस, डिटरमिनेंट्स मतलब मेरे रिसोर्सेस, इनका एनालिसिस करना। ये सब एनालिसिस क्या है, अपॉर्चुनिटी थ्रेट्स। ये एनालिसिस क्या है, ओके, स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस। आई होप यू आर गेटिंग द कॉन्सेप्ट। और स्ट्रेटेजिक आइडेंटिफिकेशन एंड सिलेक्शन, स्टडी आइडेंटिफिकेशन, आई आइडेंटिफाई स्टडी अल्टरनेटिव, select strategy, implement the operating plan, review strategies. This is something which is strategic management process which can be ignored also. That's it. ये तो खाली एक paragraph दिया हुआ है, एक figure दिया हुआ है, ज़्यादा उसमें confuse मत करिए, but that's what example has been covered. Okay, so I hope strategic analysis is clear at your end. तो strategic analysis clear मालिक? तो strategic analysis में what we have done? Okay, एक बार मैं fast track refresh मार रहा हूँ. Okay, so we have done the discussion of definition concept, then we have discussed what are the situation, two things we need to be covered. What is the analytical sequence? What are the limitations? What are the issues? What are the risk? That's it. This is strategic analysis for you. Strategic analysis. Once again, I'm using the word strategic. क्या है strategic analysis? Everybody clear? Now, chapter 2 is about which analysis? Which analysis? Internal or external? External. Let's start with external analysis now. Let's start with external analysis, Malik. तो एक्सटर्नल एनालिसिस में क्या होता है, तो सबसे पहला पॉइंट, ओके, दे से यू नीड टू अंडरस्टैंड ए बिजनेस एनवायरनमेंट। नाउ द क्वेश्चन कम्स इज व्हाट इज अ बिजनेस एनवायरनमेंट, बिजनेस एनवायरनमेंट। नाउ इट इज नॉट डिस्कसिंग इंटरनल एनवायरनमेंट, इट इज डिस्कसिंग बिजनेस एनवायरनमेंट व्हिच इज एन एक्सटर्नल। तो व्हाट इज एन बिजनेस एनवायरनमेंट, द टर्म बिजनेस एनवायरनमेंट रिफर्स टू ऑल एक्सटर्नल फैक्टर्स इन्फ्लुएंसेस और सिचुएशंस। थ्री वर्ड्स, इट इज अ फैक्टर, इट इज इन्फ्लुएंसेस और सिचुएशंस दैट इन सम वे अफेक्ट बिजनेस डिसीजंस, प्लान्स एंड ऑपरेशंस। यानी मेरे डिसीजंस को अफेक्ट करता है, मेरे प्लान्स को अफेक्ट करता है, मेरे ऑपरेशंस को अफेक्ट करता है। ऐसे कुछ फैक्टर्स होंगे, ऐसे कुछ इन्फ्लुएंस होंगी, ऐसे कुछ सिचुएशंस होंगे, उसको हम बोलते हैं बिजनेस एनवायरनमेंट। ओके, स्टोर मालिक, ओके, तो ये ऑल टुगेदर आपके पिछले वाले अटेम्प्ट में क्वेश्चन जा चुका है, सितंबर 24 के कैटेगरी में ये क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा जा चुका है। तो आप यहां पर एक बार इसको रीड मारिए, ओके, ज्यादा टाइम पास मत करिए, बट ये इसका मतलब ये नहीं कि भाई ये इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि ये नया है वह कॉन्सेप्ट था। दिस वॉज नॉट देयर इन ओल्ड सिलेबस, दिस कॉन्सेप्ट व्हिच वी आर स्टडीइंग राइट नाउ। तो दिस वॉज फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस, देयरफॉर इट वॉज इंपॉर्टेंट। तो ये आरटीपी में भी आ चुका है, तो टेक्निकली जस्ट रिमेंबर इट आउट, ओके, स्टैंड्स टू बी वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम योर एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू। आई होप एवरीबॉडी क्लियर। Okay, the interaction helps in strengthening the business firms and using its resources more effectively. It helps business in following way. So my question, okay, do you think we should understand the business environment? Okay, do you think we should understand the business environment? Okay, so do you think my business interact with the environment? Answer is yes. Why the business should interact with the environment? Why business should interact with the environment? Why business should understand the environment? It is a five reasons. The five reasons, what are the five reasons? First, okay, without analysis or without understanding environment, can I come to know about opportunity and threats? No. So first answer is determining opportunity and threats. Second point, okay, if you don't understand the environment, how you'll come to know about the direction where we want to go? Because where we want to go, we'll come to know only after understanding the environment. Example, what my competitors are doing, what exactly is the place, whether options are available or not. The second point, it gives direction for growth. Third, it is a continuous learning concept. Reason simple, whatever I interact with environment, I will get the input, and based on that input, I can understand. Example, okay, continuous learning example, what customer demand remains static or continuously changes. So I will get updated information about the customer demand. That is called continuous learning. Image building, okay, bhai saab, if I am bringing the electricity prices cut down by using a solar panel, okay, can, if I interact with environment, I discuss this point with environment, jab main bol raha hu, to environment koi bhi factor, koi bhi influence, koi bhi situation jo mere plan ko change karta hai, that is called environment. So if I am discussing, to 101% is creating an image, and most important, okay, we can meet with competition, yani competitive advantage aane ke liye aapko competitor kya kar rahe hai ye samajh mein aayega. To what is a question here, question suniye malik, question here, do you think business should interact with environment? Answer is yes. Okay, what interaction with business and environment, what it helps, or it helps in how many ways? It helps in five ways. First, it helps to determine opportunity threats. Second, it helps to provide a direction. Third, it helps about a learning, continuous learning. Fourth, it creates image building. And fifth scenario is basically it is meeting competition. Yani we can react according to the competitors as such. Okay, so yaad rakhna, ye head point masala hai. Okay, in your textbook, once you go, you will come to know the masala which we have discussed, the content right
right now. So it is a 5-point content masala, easy to remember, not difficult at all, Malik. Not difficult at all. I'm telling you, not difficult at all. So first question, again, ye, this is LDR. LDR yaad rakhne ka. Okay, this is again an LDR point, business environment. RTP में था मालिक, RTP में वापस है, एनवायरमेंट वाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, LDR वाला. ओके, मैं वापस बोल रहा हूँ, ये आया भी हो, आया भी है, छोड़ देने का, बाकी आपने ये देखने का कि LDR है भाई साहब. ओके, आफ्टर दैट देर आर टू एनवायरमेंट, ओके, विच नीड टू बी स्टडीड. वन इज माइक्रो एनवायरमेंट, वन इज मैक्रो एनवायरमेंट. माइक्रो एनवायरमेंट मीन्स अ स्मॉलर एनवायरमेंट विच इज अफेक्टिंग अ स्मॉलर एरिया, मैक्रो एनवायरमेंट विच इज अफेक्टिंग एट ए माइक्रो मैक्रो लेवल. तो हियर व्हेन वी आर डिस्कसिंग अबाउट माइक्रो एंड मैक्रो, यू कैन रिमेंबर विद अ शॉर्टकट लाइक दिस, वन इज कॉस्मिक एंड वन इज सेट GDP. ओके, आई विल गिव द फुल फॉर्म, but it's very easy. One is cosmic. When I say cosmic, it can be a customer, it can be an organization, it can be a supplier, it can be a market, it can be intermediary, it can be competitor. तो customer होते हैं, organization होता है, supplier होता है, market होता है, intermediary होता है और competitor होता है. इसको बोलते हैं हम micro environment, micro environment. और macro में set GDP, set मतलब, S मतलब socio cultural environment, E मतलब economic environment, T मतलब technical environment, G मतलब global environment. ये separate concept altogether has been covered. Globalization has been covered in the form of internationalization, internationalization and most important demographic environment and political environment. Okay, तो demographic, political, legal and political are together only. Okay, so legal, political are same as such, matlab same matlab they have considered similar at this particular point. So these are the points which you need to remember when we are discussing about micro environment and macro environment. Micro environment does not have any theoretical answer on cosmic. It is not having that cosmic head point and masala is there, but in macro environment, in our syllabus, they have covered head point and masala for set GDP. Okay, only for set GDP mein G globalization, globalization is covered with separate multiple questions. So globalization will be in detail concept. So next thoda sa time will be spending on understanding about environment, nothing extraordinary. Along with that, I hope everybody is aware about PESTEL analysis. PESTEL is nothing but a extension of PEST analysis. Political, economical, socio-cultural, technological. Okay, this was a PEST concept and PESTEL includes legal and environmental into that. Okay, economical ke saath environmental bhi aa gaya. So PESTEL analysis. So ek PESTEL analysis ka theory bhi hai. Okay, ek cosmic ka theory hai nahi. Cosmic ka jo screen pe dikh raha hai, that is an answer. Set GDP will be having a theory in that. Okay, globalization will be having multiple questions. This is how the theory comes into picture about environment. So let's start with your first environment, that is called micro environment. So micro environment, what it say? Micro environment is related to small area or immediate periphery of an organization. Periphery matlab near about, jo connected with organization hai. Okay, within the micro or immediate environment in which firm operates, we need to address the following issues. Ab ye following issues cosmic ke hisab se likha hua hai, dekh lijiye. The employees of the firm, their characteristics and how they are organized. Yani firm ke employees kaun hai, unke characteristics kya hai aur wo kaise organized hai. Yani apan ne cosmic mein se kya samjha? O organization. Organization ke context mein. The existing customer base in which firm relies for business. C, pehla wala C. The way in which firm can raise the finance. Okay, again organization. Organization ke concept mein. Okay, which firm supplier? Who are the firm suppliers and how they are linked between the two being developed? Yani dono ke bich mein supplier and organization ke basis mein link kaise aati hai? This is nothing but S. Okay, the local community within which firms operates. Local community matlab dealers, retailers, something like that. That is called intermediary. And most important, the direct competition and comparative performance is nothing but your last point. That is called competitor. This is how the cosmic comes into picture. तो कॉस्मिक का कॉन्सेप्ट इस तरह से ये दिया हुआ है, इन्होंने स्टेटमेंट फॉर्म में दिया हुआ है. ओके, और ये स्टेटमेंट फॉर्म में ही आपको ध्यान रखना है, अगर कोई भी क्वेश्चन माइक्रो पे आया, देयर दिस इज द फाइनल आंसर एट योर एंड, देयर इज नो अदर आंसर. तो रिमेंबर, ओके, व्हाइल राइटिंग दिस पर्टिकुलर पॉइंट, ओके, वन इज एम्प्लॉई, वन इज कस्टमर, वन इज फाइनेंस, वन इज सप्लायर, वन इज लोकल कम्युनिटी, वन इज डायरेक्ट कॉम्पिटिशन. कॉम्पिटिशन मतलब कॉम्पिटिशन. दीज आर द सिक्स पॉइंट्स टू बी रिमेंबर्ड बेस्ड ऑन कॉस्मिक. यू कैन रिमेंबर दिस वन. ओके, दिस इज अबाउट माइक्रो एनवायरमेंट, नॉट एट ऑल LDR. Okay, just one point, you need to go through it out only for MCQ basis. Otherwise, मैं तो class में भी नहीं करता, revision में भी नहीं करता. मैं revision में भी कर रहा हूँ, class में भी कर रहा हूँ, only from the perspective of MCQ. बाकी other than that, nothing extraordinary. Next point is coming on macro environment. Macro mein we have already discussed, that is called set GDP. In this macro environment, I have kept somewhat the content so that we just go through one reading as such by knowing the flavor of that content. Because while revision, when you revise from the examination point of view, that these things can be, okay, ignored off. Okay, but the only thing is how you need to flow it out, dhyan rakhna. The environment includes factors outside the firm which can lead to opportunity or threats for the firm, threats to the firm.
तो अपॉर्चुनिटीज फॉर द फर्म और थ्रेट्स टू द फर्म. फर्स्ट इज डेमोग्राफिक. ओके, सो व्हाट इज अ डेमोग्राफिक? ओके, रिमेंबर द कीवर्ड एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू. वन, फर्स्ट, पॉपुलेशन दैट हैव बीन क्लासिफाइड एंड एक्सप्लेन अकॉर्डिंग टू सच एन क्राइटेरिया सच एज एज, जेंडर, इनकम, इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड द फीचर ऑफ स्पेसिफिक ग्रुप. ओके, यानी आपको समझना होगा डेमोग्राफिक. याद रखना, डेमोग्राफिक और सोशियो कल्चरल में मिक्स मैच होता है स्टूडेंट. तो सोशियो कल्चरल अलग है, डेमोग्राफिक अलग है. ओके, तो दोनों में क्या डिफरेंस है, एक बार सोशियो कल्चरल जाते हैं, विल डिस्कस दैट वन. तो ये कीवर्ड्स मैं बता रहा हूं, वो हाईलाइट रख लीजिए. डेमोग्राफिक एनालिसिस कंसिडर फैक्टर्स सच एज रेस, एज, ओके, इनकम, एजुकेशन, पोजिशन ऑफ एसेट्स, हाउस ओनरशिप, जॉब पोजिशन, रीजन, डिग्री ऑफ एजुकेशन. दिस कैन बी अ डेमोग्राफिक एनवायरमेंट. पर्टिकुलरली दे नीड टू एड्रेस द फॉलोइंग इशू. वॉट डेमोग्राफिक ट्रेंड्स विल अफेक्ट द मार्केट साइज इन द इंडस्ट्री. एजुकेशन की वजह से इंडस्ट्री टेंड टू चेंज. एजुकेशन नहीं है तो इंडस्ट्री टेंड टू चेंज. केरला वाला कॉन्टेक्स्ट अपन बहुत बार डिस्कस करते हैं. केरला में हाई रेट ऑफ लिटरेसी है, दैट कैन बी अ फैक्टर. ओके, दैट कैन बी अ फैक्टर फॉर डेमोग्राफिक. मेक श्योर ये डेमोग्राफिक वाला कॉन्सेप्ट याद रखना. ओके, डेमोग्राफिक ट्रेंड्स रिप्रेजेंट अपॉर्चुनिटी और थ्रेट्स. क्या हमारे लिए अपॉर्चुनिटी है, क्या ये थ्रेट्स है, ये अपने को देखना जरूरी है. ओके, अगर बात करें, देयर मे बी अ सर्टेन एलिमेंट्स वहां पर हम देख सकते हैं कि एजुकेटेड वाले रहे तो कुछ चीजों के लिए थ्रेट हो सकता है, कुछ चीजों के लिए अपॉर्चुनिटी हो सकता है. लेकिन जहां पर अनएजुकेटेड है, कुछ उल्टे चीजों के लिए अपॉर्चुनिटी होगी एंड अदर थिंग्स इट कैन बी अ थ्रेट्स. तो दैट इज वेयर दे हैव टेकन. तो साइज, एज, डिस्ट्रीब्यूशन, डेमोग्राफिक डिस्पर्शन, एथनिक मिक्स एंड इनकम डिस्ट्रीब्यूशन आर ऑल ग्रेट इंपॉर्टेंस टू द ऑर्गेनाइजेशन. अब सोशियो कल्चर में ये डेमोग्राफिक से कैसे अलग है? ओके, सो थोड़ा सा ध्यान दीजिए. ओके, ये लाइन एकदम तोड़ हाईलाइट करिए एमसीक्यू के लिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. इट डिफर्स फ्रॉम डेमोग्राफिक इन द सेंस दैट इट इज नॉट द कैरेक्टर्स ऑफ पॉपुलेशन बट इट इज अ बिहेवियर एंड बिलीफ सिस्टम ऑफ द पॉपुलेशन. If I ask you what is a character, it is based on characteristics of population, your answer will be demographic. It is a behavior of that population or it is a belief system of that population, it is called socio-cultural. Basically, I am having a faith, my belief is there. Okay, Bhagwan pe manne wale log, Bhagwan pe manne nahi wale log. Okay, is kaun sa ye point pe, okay, is that particular concept goes with socio-cultural environment. To aapka jo faith hai na, value hai, traditions hai, okay, values hai, beliefs hai, okay, is ye standard of literacy. Again, focus on this particular state of society which respect to socio cultural environment. Diwali manani hai, Diwali manani hai. Okay, agar ye Diwali manate hai to iska matlab ye socio cultural environment hai aur humko samajh mein aayega opportunity kya hai. Okay, Diwali manana is about socio cultural. Okay, ye dhyan rakhna. Lekin wahan par educated hai ya uneducated hai, this is called demographic. तो डेमोग्राफिक सोशियो कल्चरल. ओके, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ पॉपुलेशन डेमोग्राफिक, बिलीफ ऑफ द पॉपुलेशन सोशियो कल्चरल. तो ये दोनों अलग अलग किस कंटेक्स में याद रखना. पेस्टल में ये दोनों एक ही हो जाते हैं. पेस्टल का फुल फॉर्म PESTLE, पेस्टल, पी पॉलिटिकल, ई इकोनॉमिकल, एस सोशियो कल्चरल, टी टेक्नोलॉजिकल, एल लीगल, ई एनवायरमेंटल. इसमें जो सोशियो है ना, सोशियो कल्चरल, उसमें डेमोग्राफिक सोशियो कल्चर साथ में होता है. तो व्हेनेवर यू आर डिस्कसिंग ए पेस्टल एनालिसिस, सोशियो कल्चरल एंड डेमोग्राफिक रिमेन सेम. But if you are discussing macro environment, socio-cultural and demographic environment are different. I hope ये point clear है मालिक. This is important from LDR, from MCQ point of view. Make sure ये याद रहे. After that comes into picture is economic environment. Economic environment is basically paisa. Whether you have a money or not, the purchasing power. Okay, in the economy depends on current income क्या है, pricing क्या है, savings क्या है, circulation of money क्या है, debit and credit availability. Income distribution pattern determines business possibilities. The important point to consider is find out the effect of economic prospects, growth, inflation and everything. Example, earlier generation was used to focus on saving money. When I'm saying earlier generation, it is generation before me, which was focusing on saving money for future. Okay, यानी मेरे पापा मेरे दादा क्या करते थे, दादाजी क्या करते थे, अरे नहीं भाई पैसा बचा के रखो आगे वाली जनरेशन के लिए काम आएगा. आज की जनरेशन जब मैं बोल रहा हूं तो मैं नहीं इंक्लूड कर रहा हूं, मैं तुम्हारी बात कर रहा हूं, मैं बीच का जनरेशन हूं, समझ में आ रहा है? तो मेरा पीछे वाला और मेरा आगे वाला, इसमें प्रॉब्लम है, हम बहुत अच्छे हैं. Okay, ये तो लॉजिक क्लियर है. Okay, तो कल, आज और कल. आज इज गुड, कल was different, kal will be different. So we are discussing about that kal. I hope you understand. Okay, so ye main aapki baat kar raha hu, aapke aane wale logo ki baat kar raha hu. I hope everybody clear, including Aditya and Ritika is also in that particular format malik. तो मैं जो कल की बात कर रहा हूं, ओके, तो आपकी जनरेशन में क्या है, आपकी जनरेशन में मैं आपको बता रहा हूं, यू विल नॉट बी इनटू परचेजिंग ए प्रॉपर्टी. आप बोलोगे यार घर परचेज करने की जगह रेंटल में घर रहा बेटर ऑप्शन रहेगा. वी कैन इन्वेस्ट दैट पर्टिकुलर मनी इन शेयर मार्केट, वी कैन इन्वेस्ट इन म्यूचुअल फंड, वी कैन डू द SIP, वी कैन फोकस ऑन, ओके, जिंदगी ना मिलेगी दोबारा, फेंको टमाटर, टोमेटो नो, मानो है ना टमाटर फेंकने का वो फेस्टिवल, समथिंग एंजॉइंग द लाइफ, ओके, और समथिंग कैटेगराइजेशन अबाउट दैट. एंड देखो आप गलत हो या मेरे पहले वाली जनरेशन
गलत है ऐसा कहीं पर भी नहीं है. ओके, इट्स ऑल अबाउट परसेप्शन हाउ द जनरेशन गो. सर, दिस हैपेंस बिकॉज ऑफ इकोनॉमिक एनवायरनमेंट. ओके, द अर्निंग कैपेसिटी ऑफ द अर्लियर जनरेशन वॉज वेरी डिफरेंट. द अर्निंग कैपेसिटी ऑफ द नेक्स्ट जनरेशन विल बी वेरी डिफरेंट. द थिंग्स आर वेरी डिफरेंट. ओके, यू कैन सी द सोशल मीडिया पोस्ट हाउ इट इज हैपनिंग. एग्जाम्पल, नाउ इट इज इवन हैविंग सम inconvenient conditions during our articleship also is a reason why we leave the articleships. I today LinkedIn post padha. Okay, jahan par aisa tha kuch ek particular firm hai wahan par articleship bahut frequently chhodte nahi hai, unhone bahut acche se maintain kiya hai, lekin wo bol rahe hai I am very concerned because there were last four reason they are given that why, because student has changed the articleship. Okay, char. Okay, big four nahi, mid-size firm thi. Char reason unhone diye ke why jo recent mein articles chhodke gaye hai, they have given the four reasons, four different reasons. Okay, four different reason mein first, haan, crossroad wala reason ek reason tha. Road cross karna padta hai bar bar udhar jane ke liye, to parents ne mana kar diya. Parents bolte road cross karne nahi denge. Dekho generation ka context dekho abhi. Okay, road cross nahi karne denge. Bhai, road cross karne wala hai kai ke liye jane ka, directly jidhar pahunche उधर है. ये रीजन है ये आर्टिकलशिप का, ये आर्टिकलशिप होने का. सेकंड रीजन, पापा का बिजनेस बहुत अच्छा चल रहा है इसीलिए आई विल बी जॉइनिंग दैट, देयरफॉर आई एम लिविंग एंड आई विल बी डूइंग डमी. थर्ड, ओके, बेटर ऑप्शन, इससे ज्यादा पैसा तो मार्केट में मिलेगा, तो बेटर ऑप्शन है डमी करने का और मार्केट में पैसा लगा के मार्केट में अच्छे से ध्यान देने का, उधर कमाने का. ओके, इमेजिन द कॉन्सेप्ट. ओके, द थिंग्स हाउ इट हैज बीन चेंज. तो आज से अर्लियर जनरेशन आर्टिकलशिप करो भाई, आर्टिकलशिप से लर्निंग आएगी. हमें ये करना है, हमें वो करना है, हमें सीए प्रैक्टिस में जाना है, हमें ये देखना है, लेकिन आगे वाला कॉन्सेप्ट दैट थिंग्स विल चेंज मालिक. ओके, तो वन से गगन बोलता है भाई हमारे घर वाले तो मार मार के भेजते. अरे भाई, हमारे घर, तुम्हारे घर वाले तो मार मार के भेजते, मेरे घर वाले तो बेल्ट निकालते हैं. ओके, और मारते फिर पूछते क्या हुआ बेटा. ओके, ये होता था हमारे इसमें, समझ में आ रहा है, मतलब ये पॉइंट है. तो आगे वाली जनरेशन क्या बोलती है, विल इन्वेस्ट इन आवर सेल्फ. पहले वाली जनरेशन बोलती है आगे की जनरेशन के लिए. तो थिंग्स हैव चेंज, व्हाई, बिकॉज ऑफ इकोनॉमिक एनवायरनमेंट. ओके, आप इसको डेमोग्राफिक, आप नहीं बोलोगे सर एजुकेशन हो गया, अरे मेरे बापू भी एजुकेटेड ही है. ओके, मेरा बापू भी सीए ही है, जो तुम कर रहे हो, जो मैं हूं वो ऑलरेडी बापू है, लेकिन उनके परसेप्शन अलग थे, तुम्हारे परसेप्शन अलग होंगे, मेरे परसेप्शन अलग होंगे. इट्स नॉट बिकॉज ओनली ऑफ एजुकेशन, इट इज नॉट बिकॉज ओनली ऑफ सोशल कल्चर, इट इज बिकॉज ऑफ इकोनॉमिक एनवायरमेंट ऑल्सो. तो मल्टीपल एलिमेंट्स कम इन टू पिक्चर. तो इकोनॉमिक एनवायरमेंट विल बी फोकसिंग ऑन दिस पर्टिकुलर क्राइटेरिया. ओके, एंड आई मैं आपको लिटरली बोल रहा हूं, आज के बहुत बड़े, बहुत सारी जनरेशन के ऐसे लोग हैं जो शायद घर खरीदने से ज्यादा वो बोलेंगे भाई रेंटेड में रहा बेटर है. अपन बोलते हैं रेंट कितना भर रहा है, रेंट का ईएमआई भर देंगे अपना घर हो जाएगा, ऐसे बोलने वाले भी लोग मिलेंगे. लेकिन ओके, रेंटेड में रहेंगे एंड दे विल फोकस ऑन इन्वेस्टिंग मनी एंड अदर थिंग्स एलिमेंट्स. आई होप ये समझ में आ रहा है मालिक, एंड इसीलिए आपका ये पॉइंट ये जा रहा है. These include GDP, per capita income, market for goods and services, availability of capital, foreign exchange reserve, growth of foreign trade, strength of capital market, interest rates and disposable. आज देखो ना यार, अगर फोन लेना है तो ईएमआई पे अवेलेबल है यार, लोन एकदम इजीली मिल जाता है, कार लेना है लोन इजीली मिल जाता है, तो पब्लिक ये सारी चीजें अफोर्ड कर लेती है. पब्लिक बोलती है यार इट्स ओके, फेयर इनफ, वी कैन गो हेड विद इट. तो जितना आसानी से चीजें मिलती है, इकोनॉमिक एनवायरमेंट उसको सपोर्ट करता है मालिक. ओके, और इसको और तोड़ सपोर्ट करने वाला आपको ऑलरेडी पता है पॉलिटिकल एंड लीगल एनवायरनमेंट. मेरे को बताओ कल ठुक गई थी भाई मार्केट की, आज मार्केट वापस बेटर पोजीशन पे आ गया. द थिंग्स हैव चेंज, द रीजन इज ओनली पॉलिटिकल एंड लीगल एनवायरनमेंट. आप देखोगे तो भाई यार कितना पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स कुछ होते हैं, चीजें क्या होगी. अच्छा, कल रिजल्ट आए, कल या परसों में रिजल्ट आने वाला है महाराष्ट्र इलेक्शन का. आपको नहीं लगता अगले हफ्ते मार्केट का वापस इंपैक्ट आएगा उसकी वजह से. अब देखो आप कौन सा रिजल्ट आता है, किसके फेवर में आता है, तो उसकी वजह से मार्केट पे इंपैक्ट आएंगे मालिक नेक्स्ट ईयर. एंड दिस इज वॉट वी need to understand ki political does have a impacts, political and legal environment does have an impact. Okay, and that's how the things comes. General level of political development, the degree to which business and economic issues have been politicized, the degree of political morality, the state of law and order, the political stability, the political ideology practices, okay, the effectiveness and purposefulness of government agencies. Business is highly guided and controlled by government policies. The technical ekdam simple hai, isiliye to okay apan hamesha do company ki baat karte hai jo bhai business control mein hai, jo policies banane mein control mein rehti hai. Kaun si दो है, एक वन इज अदानी एंड वन इज अंबानी. ओके, बट टेक्निकली देखो बहुत जन ये कह दे उन्होंने कुछ गलत किया है, वो कंटेक्स्ट अलग है, आई एम नॉट डिस्कसिंग दैट. बट इफ दे आर एबल टू कंट्रोल गवर्नमेंट, इफ दे आर एबल टू कंट्रोल गवर्नमेंट मतलब क्या, इफ दे आर दे कैन इन्फ्लुएंस गवर्नमेंट टू डायरेक्ट द पॉलिसी इन दैट फेवर, दैट इज देयर स्ट्रेंथ बॉस. ये उनका स्ट्रेंथ है, आपको समझना जरूरी है. ये आप ऐसा बहुत मैंने देखे हुए बहुत सारे सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर, अरे ये कैसे हो गया, ये कैसे कोई कर सकता है, देखो उनका फायदा. अरे भाई मेरे को बता, तू भी मॉड बिजनेस करेगा तो तू किसका फायदा करेगा, तू दुनिया का फायदा करेगा या तेरा फायदा करेगा. टेक्निकली ये पॉइंट रहेगा. ओके, अब दुनिया का फायदा करने के लिए ओवर ए पीरियड चीजें रहेगी,
तो हर जन कोई बिजनेस मॉडल में रहेगा तो इट विल बी ग्रोइंग दैट बिजनेस ना मालिक। हाँ, अनइथिकल मींस नहीं होने चाहिए, इसके खिलाफ अपन जा सकते हैं कि भाई यार अगर जैसा एग्जांपल ब्राइबिंग का इशू आ गया, अनदर एलिमेंट आ गया, तो डेफिनेटली इट्स नॉट करेक्ट बिकॉज ब्राइब किया है इसका मतलब ये अनइथिकल प्रैक्टिसेस है। लेकिन अगर वो नहीं किया हुआ है, ओके, देखो पॉलिटिकल आपका सुनेगा क्यों, डेफिनेटली आपने उसको कुछ, इट्स ऑलवेज अ टू वे गेम, ओके, दैट इज नॉट वन वे गेम, बट अगर आप ये कर सकते हो, ओके, तो डेफिनेटली इट मींस ओके पॉलिटिकल सपोर्ट आपके इसमें, ये आपका स्ट्रेंथ है मालिक, आपका स्ट्रेंथ है। सर आजकल बच्चों के सुसाइड केसेस भी इसलिए ज्यादा हो रहे हैं क्योंकि बच्चे पहले तो ज्यादा प्रिविलेज है और बाद में एक्सपेक्टेशन बढ़ जाता है। देखो ये सुसाइड के केसेस, यू मे बी लिसनिंग अनदर एलिमेंट, बट मैं इसको एक सिंपल सा एग्जांपल बताऊं, सब सिंपल सा एग्जांपल है और मैंने इस चीज को बहुत तोड़ प्रिंसिपली फॉलो किया हुआ है। मैंने रितिका को इस तरह से ट्रेन किया है कि उसको बचपन से, मतलब वो जब फोर्थ में थी ना, तो मैंने उसको 2-3 सब्जेक्ट में फेल करवा दिया था स्कूल में, उसके यूनिट टेस्ट में, ओके, बहुत बुरा लगा उसको, बोले कैसे फेल हुआ, फेल नहीं होते, मालूम है ना, वो लोग खाली सब्जेक्ट में कम आते हैं पर वो फेल नहीं कर सकते कोई भी, तो उसको पर अडैप्ट करवा दिया। प्रॉब्लम के बारे में कि आपने 10th तक 12th तक अपन कभी फेल नहीं हुए, तो लाइफ में यार, लाइफ में फेलियर देखते हैं पहली बार, चीजें बहुत इंपैक्ट होती है, तो इसके बहुत सारे रीजन है, ये सेपरेट कॉन्सेप्ट है, इसके ऊपर अपन एक घंटा सेशन ले सकते हैं एक अलग से, एक दिन बैठ जाएंगे अपन, ओके, मेंटल हेल्थ वाला कॉन्टेक्स्ट लेके बैठेंगे, एंड दैट्स वेरी नेसेसरी कॉन्सेप्ट, मतलब ये बहुत अटमोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है आज के डेट में, ओके। और सर आई नेवर फेल्ड, मुझे डर लगता है फेल होने से, तो कुछ नहीं, डर लगता है तो क्या है, एक बार फेल हो गया तो अगली बार आदमी डर नहीं लगता, कॉन्सेप्ट ये है। तो टेक्निकली मैं आपको बता रहा हूँ, आप इसके ऊपर अपन कभी अलग से सेशन लेंगे मालिक, डेफिनेटली ले लेंगे, इसी दौरान ले लेंगे, कभी आपके पॉइंट पर आएगा जो उसको मोटिवेशन बोलो या मेंटल हेल्थ वाला कॉन्टेक्स्ट बोलो, लेकिन तोड़ पॉइंट पे मैं आपको एक ही चीज बता रहा हूँ मालिक, एक ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, ओके, वॉट एवर हैपन अपने को रिग्रेट नहीं होना चाहिए, ये याद रखो, ओके, रिग्रेट मतलब क्या मालूम है क्या, एग्जांपल आज अभी तू लेक्चर देख पा रहा है मेरा, एग्जांपल है इसमें से कुछ 5-6 बच्चे 10 बच्चे और लेक्चर देख सकते थे, लेकिन दे डिसाइडेड कि मैं आज लेक्चर नहीं देखूंगा, एंड दे आर नॉट स्टडीड ऑल्सो, दे आर डूइंग ओनली टाइम पास, दे आर वॉचिंग रील्स, ओके, ये सारा कर रहे हैं, और ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम सपोज दे फेल इन पर्टिकुलर सब्जेक्ट, दैट इज वेयर रिग्रेट कम इनटू पिक्चर, कि वो पर्टिकुलर अटेंड कर लिया होता है या पर्टिकुलर काम क्या लिया हुआ है, मैं ऑपोज बोल रहा हूँ, दैट्स वेयर वी आर डिस्कसिंग, मतलब अगर ये आप स्किप कर रहे हो, ये बाद में देखोगे और अभी कुछ पढ़ाई कर रहे हो, दैट्स फेयर इनफ, मैं बोल रहा हूँ टाइम पास कर रहे हो, आपको मालूम था कि भाई पढ़ाई कर सकते थे लेकिन आपने टाइम पास किया, ये कॉन्सेप्ट में रिग्रेट आता है, वो मत आने दिए, बाकी सब ठीक है मालिक, ओके। तो भाई साहब मेरे को बताओ पॉलिटिकल एंड लीगल फैक्टर का कॉन्टेक्स्ट एकदम क्लियर मालिक एवरीबॉडी, ओके, अलोंग विद दैट टेक्नोलॉजिकल एनवायरनमेंट, दिस इज वन ऑफ द इंपॉर्टेंट एलिमेंट अगेन व्हेन वी आर डिस्कसिंग अबाउट टेक्नोलॉजी। टेक्नोलॉजी इज नॉट ओनली आईटी, प्लीज मेक ए माइंडसेट, टेक्नोलॉजी इज नॉट ओनली आईटी, ओके, मैं वही बोल रहा हूं, आप एआई बोलोगे, टेक्नोलॉजी इज नॉट एन आईटी, टेक्नोलॉजी मींस आरएनडी, रिसर्च एंड डेवलपमेंट, ए बेस्ट एग्जांपल, ओके, मेरे को बताओ क्या शर्ट में भी टेक्नोलॉजी होती है, आंसर इज यस, ओके, शर्ट का, नया शर्ट का सिस्टम, ओके, ऐसा क्लॉथ का कपड़ा है जिसमें गर्मी नहीं होगी, पसीना नहीं आएगा, दैट इज वॉट वी कॉल इट टेक्नोलॉजिकल एनवायरमेंट। तो आप खाली टेक्नोलॉजी से बाहर आइए, टेक्नोलॉजी मतलब समझ रहे, आईटी से बाहर आइए, हियर टेक्नोलॉजी मींस मल्टीपल एलिमेंट, IT is a part of it, मैं उसको deny नहीं कर रहा हूं, लेकिन the things you need to understand, okay, it is more than that, तो business helps society access the outcome of technological R&D, research and development, raising everyone's standards of living, अच्छा, chips खाते अपन, chips, मेरे को बताओ chips खाते, uncle chips और lays खाया होगा, मेरे को बताओ lay में technology क्या है, lay में क्या technology है, lay में basically with respect to flavors, अगर आप देखोगे flavors is nothing but a technology concept मालिक, ओके, दैट इज वॉट टेक्नोलॉजिकल एनवायरमेंट वी डिस्कस, ओके, जित अभी मेरे को बताओ अगर लेज में फ्लेवर ज्यादा नहीं आते तो अगर बालाजी आता तो बालाजी भी एक फ्लेवर पे ही काम करता, बालाजी में भी एक फ्लेवर पे काम करता, तो वो ज्यादा आरएनडी नहीं करता, अब लेज ज्यादा आरएनडी कर रहा है तो बालाजी को भी आरएनडी करना पड़ रहा है, फिर दूसरे कोई फ्लेवर आ रहे उनको भी फ्लेवर निकालना पड़ रहा है, खाली सॉल्ट फ्लेवर करके नहीं कर सकते मालिक, ओके, एंड बहुत बार अपन ये बोलते हैं कि अपन वेदर वी आर परचेजिंग, ओके, अगर आप देखोगे तो लेस का पैकेट खुलती माँ कसम बहुत सारा धुआं बाहर निकले, धुआं मतलब हवा बाहर निकलेगी, एंड यू विल टेलिंग अरे यार क्या है अपन, क्या आर वी पेइंग फॉर एयर, ओके, ऐसा नहीं है, बट मैं आपको बता रहा हूँ लिटरली, ओके, अगर आपको मालूम नहीं होगा वो उसके अंदर जो हवा बंद की गई है ना, इट इज टू प्रोटेक्ट दैट क्रंचीनेस ऑफ दैट वेफर, अगर वो हवा नहीं रहे वो पैक करके भेजे कि आपको इतना ही वेफर मिलेगा, मैं आपको बता रहा हूँ वो खाओगे भी नहीं, आप खरीदोगे भी नहीं, क्योंकि इसका वेफर का क्रंचीनेस, फ्लेवर, ये सब खत्म हो जाएगा, इट डज हैव सम गैस का कॉन्टेक्स, नाइट्रोजन वाइट्रोजन हो वो मेरे को नहीं मालूम, नाइट्रोजन वाइट्रोजन, बिकॉज आई एम नॉट ए साइंस गाय, बट टू द एक्सटेंट देयर इज कॉन्टेक्स ऑफ दिस पॉइंट,
ओके तो भाई टेक्नोलॉजिकल एनवायरनमेंट आई होप ये समझ में आ गया मालिक। ओके अगर आप देखोगे वी हैव कंप्लीटेड सोशियो कल्चरल एनवायरनमेंट, डेमोग्राफिक एनवायरनमेंट, वी हैव कंप्लीटेड इकोनॉमिक एनवायरनमेंट, वी हैव कंप्लीटेड टेक्नोलॉजिकल एनवायरनमेंट एंड पॉलिटिकल एनवायरनमेंट, बट वन एनवायरनमेंट इज नॉट डिस्कस्ड व्हिच इज वन एनवायरनमेंट दैट इज कॉल्ड ग्लोबल एनवायरनमेंट। आई टोल्ड यू ग्लोबल एनवायरनमेंट इज अ टी अहेड कॉन्सेप्ट, तो उसके अंदर मल्टीपल क्वेश्चंस होंगे तब डिस्कस करेंगे। ओके वन मोर टूल, ओके इफ एन एग्जामिनेशन कम्स इनटू पिक्चर दैट इज कॉल्ड पेस्टल एनालिसिस। अच्छा व्हेन यू विल राइट सेट जीडीपी, I give you two shortcuts. One is cosmic and one is set GDP. Okay, when you will write this one, if I discuss about micro and macro environment, which is rare chances, I have not given any LDR. You just read it out. Once your reading is done, you can go ahead. Okay, so set GDP. But, if Pestrel comes into picture, then you need to write the six items. That is called political, economical, socio, technological, and, okay, the legal and environmental, like Pestrel concept. And Pestrel is the extension of, remember this one, Pestrel is extension of Pest. So, pehla naam tha Pest. पेस्ट को एक्सटेंशन कर दिया, उसको पेस्टल बना दिया। पेस्टल में क्या क्या है? पॉलिटिकल, दे हैव डिस्कस्ड पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, पॉलिटिकल प्रिंसिपल आइडियोलॉजीज, करंट एंड फ्यूचर टैक्सेशन पॉलिसीज, रेगुलेटरी बॉडीज, गवर्नमेंट पॉलिसीज, गवर्नमेंट टर्म्स एंड चेंज, थ्रस्ट एरियाज ऑफ पॉलिटिकल लीडर्स, सम एग्जांपल दे हैव गिवन, रिमेंबर दिस एग्जांपल व्हाइल डूइंग इट आउट। इकोनॉमिक, इकोनॉमिक सिचुएशन, ट्रेंड्स, मार्केट ट्रेंड्स, ओके स्पेसिफिक इंडस्ट्री फैक्टर्स, कस्टमर एंड ड्राइवर्स इंटरेस्ट्स, इकोनॉमिक ऊपर वाली पॉइंट है, इन्फ्लेशन, अनएम्प्लॉयमेंट, स्ट्रेंथ ऑफ कंज्यूमर स्पेंडिंग, सोशियो कल्चरल, लाइफ स्टाइल ट्रेंड्स, डेमोग्राफिक, मैंने आपको बताया था सोशियो कल्चरल में डेमोग्राफिक है। अगर आपको एमसीक्यू आता है एंड एमसीक्यू आस्क इन पेस्टल एनालिसिस, डेमोग्राफिक इज अ पार्ट ऑफ, इन पेस्टल एनालिसिस डेमोग्राफिक इज अ पार्ट ऑफ, और आपको वो ए बी सी डी ऑप्शन में दिया जाता है, तो मेक श्योर यू आर राइटिंग द सोशियल। ओके तो सोशल में डेमोग्राफिक, कस्टमर एटीट्यूड्स, ओपिनियन, ब्रांड, ओके कंज्यूमर बाइंग पैटर्न्स, इथनिक रिलीजियस फैक्टर्स, मीडिया व्यूज, परसेप्शन। टेक्नोलॉजिकल वी हैव डिस्कस ऑलरेडी, रिप्लेसमेंटिंग टेक्नोलॉजी, मैच्योरिटी ऑफ टेक्नोलॉजी, याद है प्रोडक्ट लाइफ साइकिल वी हैव डिस्कस, ओके मैन्युफैक्चरिंग मैच्योरिटी कितना है, इनोवेशन क्या सीन है, टेक्नोलॉजिकल एक्सेस लाइसेंसिंग कितना है, पेटेंट्स, कॉपीराइट्स वगैरह वगैरह। लीगल, ओके बिजनेस, कॉर्पोरेट लॉ, जितने लॉ आपको पता है वो ला दीजिए, एम्प्लॉयमेंट लॉ, कॉम्पिटिशन लॉ, हेल्थ सेफ्टी लॉ, इंटरनेशनल ट्रीटी, रीजनल लेजिस्लेशन, लेजिस्लेशन मतलब लॉस। And one more, environmental hazards, okay, environmental hazards, environmental legislation, energy consumption, waste disposal, and most important, environmental issues. Basically, इसको आप देखोगे तो solar energy, okay, waste नहीं होना चाहिए, इसके बारे में technical points है, okay, तो ये 6 points है। अगर pestle आता है तो पहले एक छोटा paragraph लिखोगे pestle के ऊपर, okay, मैं वापस बता रहा हूँ, pestle आया तो क्या लिखना है, pestle आया तो छोटा paragraph लिखोगे आप pestle के ऊपर, आप उसके अंदर लिखोगे, you will be writing like this, that pestle is an extension of pest, after that you will be one liner concept on pestle, along with the example which has been discussed here. Not required to write all the examples. You may write 4 or 5 examples of this particular point. Fair enough. Not a big deal. Okay, this is how your Pestrel should come into picture. Pestrel stands to be LDR for Gen 25, Malik. Okay, Pestrel ko LDR lakhne ka. MCQ or theory. It can be any part. Okay, after Pestrel, now we are going on globalization, which is the last part of this micro, macro and Pestrel analysis. Okay, now globalization or internationalization. Globalization or internationalization have total in all, okay, 4 questions. Okay, first question is characteristics. Second question is how do we develop internationally. Third, what are the advantages of going global? And fourth, okay, in environment, what are the environment, which environment we should study for going internationalization. Okay, so these are the points which we need to discuss and we need to close it out. So before starting this point, first of all, do you think nowadays internationalization or globalization is very common? 20 years back, this concept was new into it. Right now, because of MNC, multinationals, transnational companies. Transnational matlab kaun si? Example, Pizza Hut, okay, Domino's. These are transnational, jinki branches nahi hoti hai. Multinational, okay, it's holding and subsidiary concept. Jaise example, Hindustan Unilever Limited in India is subsidiary of Unilever Limited in London. Okay, these are called MNCs, multinational. Transnational, jinki branches nahi hoti. Matlab, jinki holding subsidiary concept nahi hoti hai. Everybody is having equal capabilities to take the decisions. That is called transnational companies. Now imagine how much transnational and multinational has been in picture because of easy access into demographic environments. Aaj ke date mein environment communication kitna aasan ho gaya hai. Aaj se 20 saal pehle agar mujhe US mein call karna hota, thuk jati thi malik, thuk jati thi. Nowadays to call in US is not a big deal at all. Your WhatsApp call which can be done in free of cost. Free of cost matlab assuming your infrastructure cost, I am not calculating it in it. But this is what happens.
difference. So first of all, they say what are the characteristics of this global business. Global business ke characteristics kya hai? So it says there are three characteristics. First, it is a conglomerate of multiple units. Second, okay, it draws a common pool of resources. And third, they have common strategy in all. So three things, what are the three characteristics? One is conglomerate, one is common pool, one is common strategy. Conglomerate, common pool, common strategy. Please do understand, these three characteristics they have given based on MNC, not based on TNC. Transnational ke basis pe nahi hai. Agar aap ye three characteristics Pizza Hut ko lagaoge, nahi baithega. Okay, Domino's ko lagaoge, nahi baithega. Okay, but you can apply these three characteristics for HUL. Okay, or Standard Chartered Banks, which are having their own subsidiaries also. So, these three can apply in MNCs, Malik. So, these three characteristics are which you have given. The first question to be remembered. Okay, after that, the second question comes is, what if I need to develop a strategic planning for internationalization? Okay, so, वापस मैं बोल रहा हूँ question को समझो. It may happen that case study may comes into picture. I want to develop a international strategic planning. I need to develop international strategic planning. International strategic planning. I need to develop international strategic planning. Any example, I need to develop a plan for internationalization. I need to develop a plan for globalization. I need to develop a plan for internationalization. I need to develop a plan for globalization. What are the steps involved? Four line ka answer is there. No head point, no masala. Four line ka answer. First, okay, always evaluate whether there is opportunity or threats in global environment and rate them with your capability. Your capability can be there. 2 minutes मैं आपके जो भी क्वेरीज है मैं देखता हूं पर मैं पहले इस आंसर को क्लोज करता हूं. तो सबसे पहले क्या करो, मार्केट में अपॉर्चुनिटी है, थ्रेट्स है, और अगर अपॉर्चुनिटी है क्या अपनी औकात है, क्या कैपेबिलिटी. नाउ इफ यू आर वरीड अबाउट व्हाट इज द वर्ड कैपेबिलिटी, ओके, डू अंडरस्टैंड दिस कैपेबिलिटी कॉन्सेप्ट विल डिस्कस इन कोर कॉम्पिटेंसी इन चैप्टर थ्री. इन चैप्टर थ्री यू विल कम अक्रॉस वन कोर कॉम्पिटेंसी कॉन्सेप्ट एंड बेस्ड ऑन कोर कॉम्पिटेंसी यू कैन क्रिएट ए कैपेबिलिटी, मल्टीपल रिसोर्स कमिंग टुगेदर टू क्रिएट एन कैपेबिलिटी. तो फर्स्ट ऑफ ऑल वेदर देर इज अपॉर्चुनिटी एंड थ्रेट्स, वेदर वी हैव ए कैपेबिलिटी टू डील विद दिस अपॉर्चुनिटी थ्रेट्स, फर्स्ट क्वेश्चन. Second, what describe the scope of the firm in global commercial operations, whether we can cover, how much we can cover the global operations. So first point, opportunity threats hai kya and hamari capability hai kya. Second, kitna scope apan cover kar sakte hai. Third, okay, create firm's global business objective, create an objective. Objective bina objective ke aage ja hi nahi paoge, because bina objective ke mission nahi aayega. Vision to apne set kar diya hoga par mission nahi aayega. And last point, develop a distinct matlab alag corporate strategies for global business and whole organization. Yani for whole organization you may have a different strategy, for global business you may have a different strategy. When Amazon deals with India, it have a different strategy. When Amazon deals with US, it does have a different strategy. I hope you are aware, Amazon US and Amazon India are a different concept altogether. I hope ye samajh mein aa raha hai Malik. So what are the four steps to be remembered? Four steps kya hai, acha question kya hai, kya question kya hai, four steps ka question hai what are the steps involved in international strategic planning, or rather than what are the steps involved in strategic planning for internationalization और ग्लोबलाइजेशन. तो ग्लोबलाइजेशन अगर वर्ड आता है, इंटरनेशनलाइजेशन वर्ड आता है, ओके, पहले इसमें आने का फर्स्ट क्वेश्चन इज कैरेक्टरिस्टिक्स, सेकंड क्वेश्चन इज स्टेप्स इन्वॉल्व्ड फॉर प्लानिंग, थर्ड विल बी एडवांटेजेस बेनिफिट एंड फोर्थ विल बी ओके द अंडरस्टैंडिंग एनवायरमेंट. तो सेकंड क्वेश्चन इज अबाउट स्टेप्स. आई होप एवरीबॉडी क्लियर विद द स्टेप्स मालिक. ओके, तो हमने स्टेप्स आर देयर, फोर स्टेप्स आर देयर. फर्स्ट पॉइंट अपॉर्चुनिटी थ्रेट्स देखो, सेकंड पॉइंट स्कोप देखो, थर्ड सिनेरियो ओके स्कोप के साथ में ऑब्जेक्टिव सेट करो, एंड फोर्थ सिनेरियो बेस्ड ऑन ऑब्जेक्टिव क्रिएट ए डिस्टिंक्ट स्ट्रेटजी. तो फोर पॉइंट्स रेटिफाई, अपॉर्चुनिटी थ्रेट्स, ओके स्कोप, ऑब्जेक्टिव एंड क्रिएट ए डिस्टिंक्ट स्ट्रेटजी, दैट्स इट. ओके गगन सर, जैसे जर्मन कार्स की कंपनी है और उनकी कार्स इंडिया में भी सोल्ड होती है, तो वो एमएनसी है या ट्रांसनेशनल है? डिपेंड, अगर उनकी होल्डिंग सब्सिडरी है तो ये एमएनसी में जाएगा. जैसे हुंडई है और किया है, अगर आप देखोगे हुंडई कंपनी या किया कंपनी, ये एमएनसीज होती है, ये ट्रांसनेशनल नहीं होती है. लेकिन अगर कोई ऐसी कार कंपनी है जो ऑल टुगेदर अपने अपने ही खुद के पॉइंट है, उनका कोई सब्सिडरी नहीं, उनकी कोई होल्डिंग नहीं, उनका कोई माई बाप नहीं, लेकिन उन्हें फ्रेंचाइजी मॉडल में दिया हुआ है, किसमें दिया हुआ है, फ्रेंचाइजी मॉडल, देन इट विल बी ए ट्रांसनेशनल. ट्रांसनेशनल में फ्रेंचाइजी मॉडल वर्क करता है मालिक, याद रखिए. ओके, आई होप ये पॉइंट क्लियर है मालिक. एवरीबॉडी क्लियर? तो ये दिस थिंग इज क्लियर एट योर एंड. BMW फ्रेंचाइजी मॉडल, ओके, मतलब वही, अरे बड़ी वाले पॉइंट है, ये होल्डिंग सब्सिडी में नहीं जाएगी, एंड फ्रेंचाइजी मॉडल में, जो फ्रेंचाइजी में जाएगा ना वो ट्रांसनेशनल होती है, जो होल्डिंग सब्सिडी ओके ग्रुप कंपनीज होती है वो एमएनसीज की कैटेगरी में जाती है. ओके, अगला पॉइंट, व्हाई बिजनेस गो ग्लोबल, एडवांटेजेस, व्हाई यू वांट टू गो ग्लोबल. ओके, टेल मी व्हाई यू वांट टू गो ग्लोबल. द रीजन इज सिंपल, फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट रीजन इज वी नीड टू ग्रो,
रीजन सिंपल है भाई, रटोफाई कर लो, ये रटो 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 आंसर, कोई दिमाग मत लगाओ. द सेकंड पॉइंट इज रैपिड श्रिंकिंग इन टाइम एंड डिस्टेंस. अर्लियर द टाइम एंड डिस्टेंस वाज ऐसा, टाइम एंड डिस्टेंस वाज अ कंस्ट्रेंट. राइट नाउ देयर इज नो कंस्ट्रेंट ऑफ टाइम एंड डिस्टेंस. इट कैन बी टाइम एंड डिस्टेंस इज रैपिडली श्रिंकिंग. इट इज बीइंग रियलाइज दैट डोमेस्टिक मार्केट आर नो लॉन्गर एडिक्वेट. अभी मार्केट में दम ही नहीं बचा अपने. ओके, रिलायबल एंड चीपर सोर्स ऑफ रॉ मटेरियल्स एंड चीप लेबर. अब मेरे को बताओ वाई पीपल अक्रॉस वर्ल्ड कम टू इंडिया एंड चाइना. रीजन सिंपल है, चीप लेबर, चीप रॉ मटेरियल. That is a concept. Okay, as companies often set overseas plant to reduce high transportation cost. आपको मालूम होगा बहुत सारी कंपनी है जो इंडिया में प्लांट सेट करती है और उसके बाद वो यहाँ से डिलीवर करती है चाइना, एशिया में. अब एशिया में अगर एप्पल ने मैन्युफैक्चरिंग यूएस में की एंड दे नीड टू डिलीवर इन एशिया, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट विल भी हाई. तो दे सेटअप ए प्लांट इन इंडिया एंड सो दैट एशिया का कॉन्सेप्ट ये आ जाता है मालिक. Okay, that is the main reason. When exporting organization find foreign markets to open up, grow big, they naturally looked at overseas manufacturing plant. Same logic. Okay, the apparent and real collapse of international trade barrier. पहले सब barriers थे यार, and globalization has made company in different countries to form strategic alliance. आपको मालूम पड़ गया strategic alliance. अच्छा मेरे को बताओ कल का concept याद है, merger acquisition and strategic alliance. Which is more advantageous? Alliance, because nobody has to change any name concept as such. Nobody is losing their identity. बात खत्म. तो दीज आर द रीजंस. एनी 6, 7, 8 पॉइंट वट एवर. ओके, ये ओल्ड सिलेबस में आता था, न्यू सिलेबस में अभी तक नहीं आया. नॉर आई एम एक्सपेक्टिंग हियर. ओके, बट हाँ, ये वाला दिस कैन बी एलडीआर एंड द नेक्स्ट वन इज तोड एलडीआर. नेक्स्ट वन इज तोड एलडीआर. ओके, नेक्स्ट वन इज तोड एलडीआर. ओके, प्लानिंग, एप्पल प्लानिंग कर रहा था सेटअप करने के लिए इंडिया में. अच्छा ओके, आपको ये भी मालूम है वो इलॉन मस्क, ही वाज आल्सो डिस्कशन इनटू इंडिया आल्सो ना, फॉर प्लान सेटअप ए प्लान ऑफ टेस्ला. ओके, वो कर रहा था. डेफिनेटली उसको कुछ पॉलिटिकल इश्यूज आ रहे हैं, बट टू द एक्सटेंट दैट इज द सेम थिंग हैपनिंग बिकॉज ऑफ ग्लोबलाइजेशन. ओके, द नेक्स्ट क्वेश्चन एंड प्रोबेबली द लास्ट क्वेश्चन, वेयर विल एंड माइक्रो मैक्रो एंड पेस्टल. आफ्टर दैट ओके, वी हैव डन विद माइक्रो मैक्रो पेस्टल. ये खत्म हो जाएगा कॉन्सेप्ट. ओके, तो technically now we are understanding my question. Give me a good answer na Malik, give me a good answer. If I need to do a strategy, I need to form a strategy, am I required to do the analysis? Answer is yes. Which analysis? Internal, external. When I say external, okay, external mein which analysis? We have discussed micro, macro and other element. But if I want to go global, they say you need to do the assessment of some environment. You need to do the assessment of international environment. Now the question comes, assessment of international environment means exactly what? And this is where our concept comes into picture, the third, fourth questions of globalization. So what are the four questions of globalization? First is characteristics, second is steps in planning, third is advantages, and fourth is assessment of environment. Assessment of environment. So remember, the assessment of international environment, assessment of international environment can be done at three levels. Sir, what are the three levels? Three levels are very simple. First is multinational level, second is regional level, third is country level. Multinational, regional, country. First of all, when I'm discussing about multinational, country, regional and country, what does it mean? So first of all, which environment, okay, so you need to go ahead, do you go ahead with that? Multinational environment. Example, okay, so you need to go into multiple countries, you need to go into Asia. Asia does not cover only India, na? Asia covers multiple countries. Whether you need to go on US areas or something areas, which areas you need to go, that is called multinational environment. It focuses on identifying, anticipating, monitoring significant components of global environment on a large scale. Large scale, samajh mein aa raha hai? Asia, group. लार्ज स्केल पे आपको देखना होगा, दैट इज कॉल्ड मल्टीनेशनल. ये मल्टीनेशनल में से थिंक अबाउट वन पॉइंट. अच्छा, आई नीड टू गो इन एशिया, स्पेसिफिकली आई नीड टू गो इन इंडिया. दिस इज वॉट अमेजॉन इज थिंकिंग. इनको अमेजॉन, अच्छा एप्पल ले लो, अमेजॉन छोड़ दो. एप्पल को मालूम है, अरे भाई आपको क्या लगता है वाई, अच्छा विंडोज का ओनर कौन है? हु इज द ओनर ऑफ विंडोज? आपने देखा होगा रिसेंट फुल टाइम पास चल रहा था. विंडोज का ओनर कौन है भाई साहब? आपको मालूम है विंडोज का ओनर? विंडोज गेट भाई साहब, गेट भाई साहब. ओके, गेट भाई साहब है मालूम, एवरीबडी इज अवेयर. अब मेरे को बताओ कि बिल गेट्स को क्या पड़ा था वो डॉली टपरी चाय वाले के साथ वीडियो बनाने का? मेरे को बताओ, आप एक सेंसिबल आंसर दो. हाँ, बिल गेट किधर, डॉली चाय वाला. आप बोलोगे सो भाई साहब चाय बना रहा, क्या मजाक कर रहा भाई. ओके, मेरे को बताओ व्हाट इज अ बेसिक नीड फॉर हिम टू इंटरेक्ट विद डॉली चाय वाला. ओके, हु इज नोवेयर इन द ब्रेन कॉम्पिटिटिव टू हिम. बॉस कहा से, कोई है ही नहीं. अरे क्या अरे मां कसम, पहला तो क्वेश्चन है बिल गेट्स चाय पीने में डरता होगा और उसमें भी उसने ऐसा चाय पिए, वो चाय पिएगा मां कसम.
डेफिनेटली आई एम नॉट डिबेटिंग ऑन दिस पॉइंट. ओके, डॉली चायवाला मे बी अर्निंग हाईली हाईली अट्रैक्टिव. डॉली चायवाला बहुत तोड़ तोड़ कमा रहा होगा. डॉली चायवाला के पास BMW आ गई, जैगवार आ गई, रोल्स रॉयस आ गई, लेकिन वो नहीं कर सकते रे भाई. इट इज नॉट इन एवरी वन पॉइंट, इट इज नॉट एवरी वन गेम. हरिजन का नहीं है भाई वो बिग बॉस. अरे ठीक है भाई, इट्स ओके. ओके, आपने देखा होगा हरिजन का अपना अपना कैरेक्टर है. ओके, बट लुकिंग एट दिस पर्टिकुलर पॉइंट, आप समझ रहे हो मालिक? ओके, तो भाई डॉली चाय भाई भाई क्यों आया बिल गेट्स? रीजन सिंपल है, बिल गेट्स अंडरस्टूड इंडिया का मार्केट. बिल गेट अंडरस्टूड दिस पर्टिकुलर थिंग, ही अंडरस्टूड. ओके, मल्टी इंटरनेशनल एनवायरमेंट एनालिसिस किया उन्होंने. उन्होंने ये एनालिसिस किया रीजनल एनवायरमेंट एनालिसिस, रीजनल रीजनल में कौन चल रहा है. ओके, देन भाई पब्लिक अपने इंडिया में तो क्या है. मैं आपको लिटरली बताता हूँ वाई. आप देखोगे तो ऐसे, मतलब ये एक छोटा देखोगे वीडियो, मतलब सोशल मीडिया तो, मतलब मैं बोल रहा हूँ खत्म हो गया है. ओके, थिंक अबाउट इंस्टाग्राम. इंस्टाग्राम में वो मालूम है ना, बच्चे बच्चे आते कॉलेज के, ऐसे एक मारते एक लड़की, तूने इससे प्यार किया, तूने इसका गला पकड़ा, तूने उसको पकड़ा, फिर एक लड़की ने उसको मारा, फिर लड़की ने उसके आइटम ने उसको मारा, फिर उसके आइटम ने उसको मारा, फिर उसके आइटम ने उसको मारा, ऐसे 5-6 जन मारे और एक दूसरे का हाथ पकड़ के मां कसम निकल गए, कल्टी मार ली. एंड मतलब मां कसम ऐसा ऐसा. पॉइंट ये है ऐसे वीडियो चलते क्यों है, क्योंकि जब अपन ये वीडियो देखते हैं, अपने वीडियो ये फीड पे आते हैं और अपन देखते भी है, अपन मतलब मैं अपन की बात कर रहा हूँ, मतलब इंक्लूडिंग मी भी बोल रहा हूँ मैं, अपन ये वीडियो देखते हैं, वो वीडियो देखने के बाद अपने को खुशी मिलती है कि अपन ऐसे नहीं है. आई होप यू अंडरस्टूड. ओके, बस वो फील की वजह से उनके व्यूज है. ओके, उनका यूनिक कैरेक्टर होगा. ओके, ये नहीं होगा, पर अपन वो नहीं है भाई, अपन इतने नहीं है. एंड दैट इज वेयर ओके वो अपने को सुपीरियर फील करवाते हैं और वो सुपीरियर फील के व्यूज लेके जाते हैं. बात खत्म है, और वो व्यूज में कमाते हैं. अपन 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 को बोलते हैं ओके, फिर बाद में और टाइम आता है, फिर वो आता है, फिर ठीक है. पर एवरीबॉडी डज हैव इट्स ओन परसेप्शन ना, इसमें मैं डिबेट नहीं कर रहा हूं, पर मेरे ख्याल से आई होप ये समझा. तो मेरे को बताओ डॉली चायवाला के साथ क्यों आया? बिकॉज ही डिड रीजनल एनवायरमेंट एनालिसिस. रीजनल एनवायरमेंट एनालिसिस, मां कसम. अरे भाई साहब क्या करना है, कौन से एनवायरमेंट में जाना, क्या है ये पॉइंट है. तो मल्टीनेशनल एशिया का मार्केट, फिर मार्केटिंग करने के लिए कौन से इसमें जाना है मालिक? सर घर वाले इज आस्किंग कौन से सब्जेक्ट की क्लास चल रही है. बोलने का डॉली चाय वाला. तो एंड मैं आपको सही में बता रहा हूं, देखो अगर आपको लगता है आपके पास ऐसा कुछ यूनिक टैलेंट है, ओके, तो आप जा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है. लेकिन वो टैलेंट में इनोवेशन लाना बहुत मुश्किल है. वो वायरल एक बार होता है, वो एक टाइम तक होता है, वो टाइम के बाद चीजें खत्म हो जाती है. इट इज नॉट कंसिस्टेंट. ओके, और वो कंसिस्टेंसी के लिए ये पॉइंट है. ओके, पुनीत सुपरस्टार सब जानते हैं, नहीं जानते ऐसा नहीं है, वो उसके जोक में गाली में ये सब कॉमन है. तो मैं आपको ये बता रहा हूं, इट इज बिकॉज मैं वही बोल रहा हूं ना, इनको देखने के बाद अपने को लगता है कि अपन इनसे बेटर है. तो वो फील की वजह से वी वॉच देयर, वी वॉच. ओके, बिग बॉस के व्यूज देखो, मां कसम कौन देखता है वे. मैं तो बिग बॉस का मतलब 5 मिनट लगा तो मां कसम मेरे को रोना आ जाए वे. ओके, तो आई होप यू आर गेटिंग द कॉन्सेप्ट. तो मेरे को बताओ ये सब क्या है? ये एनवायरमेंट की स्टडी करना है, ये एनवायरमेंट की स्टडी करके उनके साथ जाना है, बात खत्म. आपको जम रहा है नहीं जम रहा है डजंट मैटर. अबे मेरे को बता, वो सलमान खान को जम रहा है नहीं जम रहा है डजंट मैटर. सलमान खान को मालूम है भाई यार मेरे को अगर ऐसा जाना है तो इसके साथ मेरे को इंटरेक्ट करना पड़ेगा. ओके, एट द सेम टाइम कंट्री एनालिसिस. तो टेक्निकली आपको ध्यान रखना है 3 एनालिसिस आर रिक्वायर्ड. 1 इज मल्टीनेशनल, आई होप यू आर गेटिंग द पॉइंट. मल्टीनेशनल मतलब ओके, मतलब एक एग्रीगेट. उसके बाद रीजनल, जहां पर हमें प्रोडक्ट बेचना है. एंड कंट्री, जिस जहां पर हमें प्रोडक्ट बेचना है उसका कंट्री लेवल का एनालिसिस. ये 3 एनालिसिस होना जरूरी है अगर आप ग्लोबलाइजेशन में जा रहे हो. सर कंट्री लेवल का एनालिसिस लॉजिक सिंपल है, डीपर लुक लेना है एनवायरमेंटल फैक्टर्स पे, पॉलिटिकल फैक्टर्स, इकोनॉमिकल फैक्टर्स, सोशियो टेक्निकल फैक्टर्स, ये देखना है. लेकिन व्हेन वी आर गोइंग ऑन रीजनल, इट इज इन डेप्थ एनालिसिस, इन डेप्थ एनालिसिस. रीजनल कंट्री लेवल नहीं होगी, नहीं भाई. रीजनल को अब मेरे को बताओ उन्होंने डॉली चाय वाले ही क्यों पकड़ा? ओके, रीजन सिंपल है, बिकॉज उन्हें इंडिया लेवल पे नहीं देखा. इंडिया लेवल पे थोड़ा ना डॉली चाय वाला, क्या कुछ भी बात कर रहे हो, क्या इंडिया लेवल पे डॉली चाय वाला था क्या? ओके, इंडिया लेवल पे नहीं था, वो एक पर्टिकुलर एरिया लेवल दो एनालिसिस है ये सब. तो आप पर्टिकुलर एरिया में लोकेशन वाइज आइडेंटिफाई करोगे तो दैट इज रीजनल. रीजनल इज इन डेप्थ, इन डेप्थ. और ये है कंट्री लेवल, ये डीपर. अच्छा, इसको मैं ऐसे बता सकता हूं. ओके, मेरे को कस्टमर टारगेट करने हैं, वो रहेगा मेरे लिए रीजनल. लेकिन उस कस्टमर जहां पर है वहां के पॉलिटिकल फैक्टर्स क्या होंगे, वहां के इकोनॉमिकल फैक्टर्स क्या होंगे, वो होंगे कंट्री लेवल.
आई होप ये अभी अभी क्लिक हो रहा है, ये समझ में आ रहा है ओके इसका कॉन्सेप्ट हो रहा है, समझ में आया मालिक। तो भाई जब ये कर रहा हूं तो मेरे को कस्टमर लेवल, मार्केट लेवल, सप्लायर लेवल, ये सब हो गया ओके, टैक्स का पॉइंट, लॉ का पॉइंट, पॉलिटिकल का पॉइंट, ये हो गया। और ये एग्रीगेट ओवरऑल इंटरनेशनल लॉज क्या बोलेंगे, इंटरनेशनल लॉज में आर्बिट्रेशन, कंसिलेशन, ये सब कैसे होंगे, तो दिस इज व्हाट वी नीड टू अंडरस्टैंड कॉन्सेप्ट हियर। I hope everybody is clear with this point, Malik. तो technically यहाँ पर अपनी कहानी खत्म हो जाती है। LDR याद रखना, इसका मसला easy है, कोई भी doubt आया तो please message कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। But to the extent, I hope this concept is very clear at your end. कोई दिक्कत मालिक? ओके बढ़िया ओके, ये हो गया अपना एनालिसिस, एनालिसिस क्लोज। एनालिसिस में मैंने आपको ऑलरेडी LDR मार्क कर दिया है, कौन से कॉन्सेप्ट आपको एक बार रीड करना है, ये खत्म हो गया। अब हम लोग जा रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू प्रोडक्ट। Now the product का question, पहला question is product के features. Okay, again this will be LDR. Okay, second will be product life cycle which we have discussed yesterday. तो I don't think so product life cycle मेरे को समझाने की ज़रूरत है. We have discussed this concept already when we have discussed the strategies. तो product life cycle मैं discuss नहीं कर रहा हूँ. लेकिन product life cycle एक concept है, बस LDR नहीं है बट concept है जो आपको मालूम होना चाहिए. The third concept is again LDR that is called value chain analysis. Okay, it's about the product point. Product के लिए, process के लिए concept देखेंगे. And once this is done, then we come into one more LDR concept that is called Porter के 5 forces. तो Porter के 5 forces को बाद में discuss करते हैं, पहले बात करते हैं product के characteristics. Okay, there are 5 तोड़ LDR मालिक, 5 characteristics of product. Every product will have 5 characteristics. अच्छा, product does not include only product, product also included services. तो product और services बोलो तो आपका answer same होता है. तो product will have 5 characteristics. First, product can be tangible or intangible. मेरे को बताओ, product में अगर product की बात करूंगा तो tangible होगा, service की बात करूंगा तो intangible होगा. Okay, तो product हो या service हो, आपका product हो या service हो, it can be tangible or intangible. Second, product will have a price. इसका मसाला याद रखना प्राइस का, क्योंकि प्राइस का मसाला इज वेरी कॉन्सेप्चुअल पॉइंट। अर्लियर प्राइस वाज डिसाइडेड बेस्ड ऑन अवर कॉस्ट एडिंग ए प्रॉफिट मार्जिन देन सेलिंग प्राइस। नाउडे इट इज नॉट अबाउट अप एडिंग ए कॉस्ट ऑफ प्रॉफिट मार्जिन और समथिंग लाइक दैट। ओके, नाउडे द कॉन्सेप्ट इज डिमांड एंड सप्लाई। हाउ मच डिमांड इज देयर, आई विल एडजस्ट माय कॉस्ट इन दिस। दिस इज कॉन्सेप्ट हियर, इट इज इन रिटन इन प्राइस मालिक। एवरी क्लियर? ओके, ये दो तीन पॉइंट खत्म करते हैं, इसके बाद वैल्यू चेन एनालिसिस के बाद अपन एक टाइम आउट लेते हैं। ओके, एक ये खत्म होने के बाद टाइम आउट ले लेंगे। ओके, और उसके बाद फिर अपन आगे फाइव फोर्सेस की तरफ जाएंगे मालिक। ओके, सेकंड पॉइंट प्राइस। थर्ड सिनेरियो, प्रोडक्ट विल हैव सर्टेन फीचर्स दैट डिलीवर सेटिस्फेक्शन। मेरे को बताओ अल्टीमेटली व्हाई यू परचेस प्रोडक्ट, व्हाई यू टेक द सर्विसेज। रीजन सिंपल है, इट इज सेटिस्फाइंग यू। तो अल्टीमेटली कस्टमर को क्या चाहिए, अगर वो डिलीवर कर पा रहा है प्रोडक्ट, दैट मींस द प्रोडक्ट इज डिलीवरिंग द सेटिस्फेक्शन। एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम इट इज अ प्रोडक्ट ओनली विच इज डिलीवरिंग द, मतलब इट इज बेसिकली अ नीड वेयर कस्टमर रिक्वायर्स व्हाट एग्जैक्टली कस्टमर रिक्वायर्स, एंड दैट इज व्हाट यू नीड टू अवेयर। फोर्थ पॉइंट इज योर बिजनेस का सेंटर पॉइंट इज प्रोडक्ट। Okay, you may discuss that you are purchasing raw material, you are doing this, you are managing the factory, you are managing the machines, you are managing the finished goods, or you are managing WIP, it doesn't matter. Okay, your business ka center point, pivotal is a product. Product is pivotal to business. That is where concept has been discussed, Malik. Okay, so I hope ye concept aapko samajh mein aa raha hai. And last point, product has which life? Useful life. Because after useful life, you are already aware, okay, ek bar product ka life khatam hua, decline mein aaya, okay, हो सकता है प्रोडक्ट में चेंजेस करना पड़े और न्यू प्रोडक्ट लाना पड़े। प्रोडक्ट में चेंजेस किया तो वापस ऊपर आ जाएगा, नहीं किया तो इधर प्रोडक्ट बंद करोगे और नया कोई प्रोडक्ट लॉन्च करोगे। दिस इज हाउ द कॉन्सेप्ट वर्क्स। तो दीज आर द फाइव फीचर्स और कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्रोडक्ट। तो व्हाट आर द फाइव कैरेक्टर्स ऑफ फीचर्स ऑफ द प्रोडक्ट? ओके, फर्स्ट, प्रोडक्ट इज टैंजिबल इंटेंजिबल। सेकंड, इट इज अ प्राइस। थर्ड, ओके, इट इज मेनली फोकसिंग ऑन कस्टमर सेटिस्फेक्शन। फोर्थ, इट इज पिवोटल टू बिजनेस। एंड फिफ्थ पॉइंट, ओके, प्रोडक्ट डज हैव इट्स लाइफ साइकिल। ओके, आफ्टर द एंड ऑफ लाइफ साइकिल, यूजफुल लाइफ साइकिल, इट एंड्स। आइदर यू मे क्रिएट ए न्यू प्रोडक्ट और you may repair this particular product towards over a period of time. So, ek life cycle khatam hone ke baad kaam khatam ho jata hai. This is called a concept of product. I hope everybody is clear at this point. प्रोडक्ट लाइफ साइकिल मेरे को नहीं लगता मेरे को बताने की जरूरत है। प्रोडक्ट लाइफ साइकिल इज एवरीडी क्लियर। प्रोडक्ट लाइफ साइकिल में चार फेजेस है, इंट्रोडक्शन, ग्रोथ, मैच्योरिटी, डिक्लाइन। ओके, बस आपको स्ट्रेटजी वाइज आपको ध्यान में रखना है। ओके, द फर्स्ट स्टेज ऑफ प्रोडक्ट लाइफ साइकिल इज इंट्रोडक्शन विच इज स्लो ग्रोथ। ओके, सेकंड वाला ग्रोथ है जहां पर रैपिड मार्केट एक्सेप्टेंस है। मैच्योरिटी है, स्लो डाउन इन ग्रोथ हो गया, ग्रोथ ही है पर स्लो डाउन है। एंड डिक्लाइन में आपको मालूम पड़ गया नीचे आ गया है। अच्छा, कहां पर कौन से इसमें, इन चार फेज में से वेयर मार्केट अवेयरनेस इज नॉट देयर, इंट्रोडक्शन। इन ग्रोथ मार्केट हैज एक्सेप्टेड द
प्रोडक्ट. ओके, इंट्रोडक्शन मार्केट इज नॉट अवेयर अबाउट द प्रोडक्ट. ग्रोथ मार्केट हैज एक्सेप्टेड द प्रोडक्ट. मैच्योरिटी, ओके, मार्केट नाउ इज ऑप्टिमली डन. नाउ देर विल बी नो न्यू मार्केट और नो न्यू ग्रोथ फॉर दैट पर्टिकुलर प्रोडक्ट. एंड डिक्लाइन, ओके, पीपल हैव स्टार्टेड लविंग द न्यू प्रोडक्ट ऑल टुगेदर और दे आर नॉट इंटरेस्टेड इन दैट एक्जिस्टिंग प्रोडक्ट. दिस इज अ प्रोडक्ट लाइफ साइकिल टू बी फोकस ऑन. सर, क्या प्रोडक्ट लाइफ साइकिल क्वेश्चन आ सकता है? आंसर इज यस. एमसीक्यू भी आ सकता है, थियरी भी आ सकती है. थियरी आए तो इसका ये बनाने का डायग्राम बनाने का और एक थियरी का कॉन्सेप्ट है वो लिख देने का खत्म. ओके, तो प्रोडक्ट लाइफ साइकिल की कहानी अपन ने ऑलरेडी डिस्कस कर दी. प्रोडक्ट लाइफ साइकिल के बाद द कॉन्सेप्ट कम्स इनटू पिक्चर इज वैल्यू चेन एनालिसिस, वीसीए. ओके, तो वीसीए की बात करते हैं, वैल्यू चेन एनालिसिस. वैल्यू चेन एनालिसिस, ओके सर, वैल्यू चेन एनालिसिस किसने दिया है? वैल्यू चेन एनालिसिस माइकल पॉटर ने दिया है. वैल्यू चेन एनालिसिस किसने दिया है? माइकल पॉटर ने. सर, अगर ई का एग्जांपल ले तो वो ग्रोथ में आएगा क्या? हाँ, ईवी अभी ग्रोथ में है, ग्रोथ में, ईवी ग्रोथ में. एंड प्लीज, और एक चीज मैं बता देता हूं, व्हाइट बोर्ड कौन टाइम पास कर, विराट कोहली जो भी है भाई. ओके, मैं और एक चीज क्लियर बता देता हूँ, ओके, अगर आपको लगता होगा हमेशा लाइफ साइकिल, प्रोडक्ट का लाइफ साइकिल विल गो इन दिस फेज ओनली, ऐसा नहीं है. इट मे हैपन आफ्टर ग्रोथ फेज, ओके, पीपल नॉट एक्सेप्टिंग, इट मे गो डायरेक्टली ऑन डिक्लाइन फेज ऑल्सो. मैच्योरिटी विल नॉट कम इन टू पिक्चर, बट कुछ और रिप्लेस प्रोडक्ट आना चाहिए. एग्जाम्पल, अगर आपको मालूम होगा, ओके, नितिन गडकरी जी और एक आपको इस कॉन्सेप्ट में कार ले निकालने वाले थे, किसके अंदर, अगर आपको याद है, शुगर केन का जो रिफाइनरीज होती है एंड अदर थिंग्स होती है, ओके, शुगर केन में से जो वेस्ट है शुगर केन का, उसमें से एक गैस, हाइड्रोजन वाला गैस बनता है और उस गैस के बेस पे कार चलती है. यानी बहुत ही सस्ता वाला कॉन्सेप्ट है. ओके, तो अब टेक्निकली इफ अगर वो हाइड्रोजन वाला बहुत तोड़ सक्सेसफुल हो जाता है तो ईवी का मन में ग्रोथ में मैच्योरिटी के बिना ही शट डाउन हो सकता है. लेकिन वो भी तोड़ सक्सेसफुल नहीं है. ओके, वी आर नॉट, वी आर लैकिंग विथ रिसोर्सेज, तो इट्स स्टिल इन दिस पर्टिकुलर ग्रोथ फेज ओनली. ईवी का ग्रोथ फेज ही चल रहा है, नॉट अभी तक मैच्योरिटी फेज आया भी नहीं है, नॉट इट विल कम, बिकॉज इट्स नॉट ईजी फॉर ईवी टू एक्सेप्ट इन इंडिया. ओके, हाइब्रिड इज बेस्ट वन, हाइब्रिड सबसे अच्छी है. हाइब्रिड में आपको दोनों मॉडल मिल जाते हैं, दोनों बेस मिल जाता है, दैट्स इट. ओके, नाउ कमिंग ऑन द नेक्स्ट कॉन्सेप्ट, दैट इज कॉल्ड वैल्यू चेन एनालिसिस. वैल्यू चेन एनालिसिस किसने निकाला है? माइकल पॉटर ने निकाला. माइकल पॉटर ने वैल्यू चेन एनालिसिस निकाला है. ओके, तो माय क्वेश्चन इज, व्हेन वी आर डिस्कसिंग अबाउट वैल्यू चेन एनालिसिस, वैल्यू चेन एनालिसिस मींस व्हाट? ओके, आइडेंटिफाई द प्रोसेसेस व्हिच आर एडिंग वैल्यू, कीप दैट प्रोसेसेस, इफ द प्रोसेस नॉट एडिंग वैल्यू, डिलीट दैट प्रोसेसेस. सिंपल सा एग्जांपल. ओके, तो कौन से प्रोसेस रखने चाहिए, कौन से प्रोसेस रखने चाहिए? जो प्रोसेस वैल्यू ऐड कर रहे हैं, जो प्रोसेस वैल्यू ऐड नहीं कर रहे उसको डिलीट कर देना चाहिए, बात खत्म. तो अब क्वेश्चन आता है, ओके, माइकल पॉटर सजेस्टेड हाउ दिस प्रोसेसेस आर आइडेंटिफाइड. तो दे से द प्रोसेस आर डिवाइडेड टू टू थिंग्स, वन इज प्राइमरी प्रोसेसेस एंड वन इज सेकेंडरी और सपोर्टिंग प्रोसेसेस. प्राइमरी में 5 प्रोसेस नीड टू बी रिमेंबर्ड, सेकेंडरी में यू नीड टू रिमेंबर 4 प्रोसेसेस, यू नीड टू रेटिफाई, बात खत्म. ओके, बिकॉज माइकल पॉटर सेज दिस 5 प्रोसेसेस एंड 4 प्रोसेसेस, प्राइमरी एंड सपोर्टिंग और सेकेंडरी, दीज आर लिंक्ड विद ईच अदर. ओके, एंड नो प्रोसेस कैन वर्क इन आइसोलेशन. So one process need to work with another, and ultimately you can create a value for the customer. To create a value for customer, you need to have interlinked with the processes malik. So value chain analysis is a method of examining each activity in value chain, okay, in order to identify areas of improvement. Yani har activity dekhna padega, har process dekhna padega. The two basic steps, identifying separate activities and assessing the value added from each, were linked to the analysis of organization's competitive advantage by Michael Porter. So what are the two steps involved in what are the two basic steps involved in value chain analysis? First, identifying separate activity, and second, assessing the value added by that activity. Bas khatam, ekdam simple answer, simple answer. Bas yehi, yo yellow likha hai, itna hi answer hai, iska masala bhi nahi hai. तो अगर मैंने बोला व्हाट आर द स्टेप्स इन्वॉल्व इन वैल्यू चेन एनालिसिस, ओके, टू स्टेप्स, आइडेंटिफाई द सेपरेट एक्टिविटी, यानी सब एक्टिविटी को अलग कर दो, और उसके बाद हर एक्टिविटी को देखो कौन सी एक्टिविटी वैल्यू ऐड कर रही है, विच एक्टिविटी एक्टिविटी इज एडिंग वैल्यू, विच एक्टिविटी इज नॉट एडिंग वैल्यू, बात खत्म, दैट्स इट, डन एंड डस्टेड. ओके, आई टोल्ड यू देयर आर टू एक्टिविटीज डिवाइडेड, वन इज प्राइमरी एक्टिविटी एंड नेक्स्ट इज योर सपोर्टिंग एक्टिविटी. ओके, सो देयर आर 5 एरियाज एंड 4 एरियाज. 5 एरियाज, वन ऑफ द इजीएस्ट आंसर, व्हाट आर द प्राइमरी एक्टिविटी? इनबाउंड लॉजिस्टिक, आउटबाउंड लॉजिस्टिक. ओके,
These are the two things. Inbound logistic, raw material is brought into your factory. Outbound, finished goods is going to the customer place. These are the two activities. Operations transform the inputs into final product. Yani once the raw materials are there, operations will convert that raw material into finished goods. That is called operation. This is your third activity, basically a production activity. Okay, fourth activity is marketing. Without marketing and sales, nobody will be aware which product you are selling it out. So marketing, customer, consumer need to be made aware. And last point is service, basically where our product is sold. Sales and service support. Right now, this revision lecture is nothing but a service activity. Okay, when the lectures were sold, it was the sales activity. Okay, inbound and outbound अपने इसमें ज़्यादा नहीं रहता, लेकिन technically अपन books के हिसाब से देख सकते हो. Operations during the lectures मैंने cover कर लिया और ultimately आपको गुड़ जाया. अभी अपन जो चल रहे हैं वो service में चल रहे हैं. This is nothing but after sales service activity. I hope ये point समझ में आया मालिक. These are the things you need to understand. Okay. एक क्वेश्चन एक पॉइंट आ रहा है सर प्लीज चैप्टर 5 अच्छे से करवा देना. तो एक एक कर लो ना, मेरे को बताओ. ओके, मेरे को एक चीज बताओ, एक चीज मेरे को मेंटली सेटअप करो. मेरे को बताओ मैंने क्या बोला, खत्म करना है अभी दो दिन में खत्म कर देंगे, खत्म ऐसा बोला क्या? आई ऑलरेडी मेड क्लियर ना, अपने पास दिन है ना, क्या प्रॉब्लम क्या तुमको है ना. अपन दो हफ्ते का टाइमलाइन लिया हुआ है तो दो हफ्ते में एक हाथ दो दिन मैंने आगे पीछे रखा हुआ, नहीं तो मेरे को भाई साहब ये पूरा सिलेबस वैसे भी हो सकता है. तो मैं मेरे को इसकी चीड़ होती है, मतलब ये चीज की ना बहुत चीड़ होती है मेरे को. मैं अपन जो पढ़ रहे हैं वो तो छूट ही जाता है, 10 चीज मैं देखता हूं. मतलब मैं आज ये बोल रहा हूं मेरे बच्चों की शादी का क्या होगा यार. नहीं यार, मेरे को आदि की शादी करनी है, 5 साल का मेरा बेटा है. नहीं नहीं, आदि की शादी का टेंशन आ रहा है यार, आदि की शादी का टेंशन आ रहा है मेरे को. आज अभी से टेंशन आ रहा है, बहुत टेंशन आ रहा है. कैसे करेगा वो, लव मैरिज करेगा, वो अरेंज मैरिज करेगा, क्या मैं उसके, अब मेरे को बताओ ना यार. मैं आपके साथ वही डिस्कस कर सकता हूं जो चीज हो रही है यार. मतलब आप क्या करते हो मन में, क्या ये सब होने के बाद है ना, मतलब अपन जो काम करते हैं ये अपन मैं जो एफर्ट्स डाल रहा हूँ उसके बाद आप बोलते हो ये छोड़ना, ये एफर्ट छोड़ दो, वो उधर ही जाओ डायरेक्टली, ऐसा ना रहता है. अरे ह्यूमन टेंडेंसी है, पर ह्यूमन टेंडेंसी में रिलैक्स रहने का, सामने वाला बंदा भी आपके साथ पूरा है ना यार. सर पूरा पूरा तोड़ है ना भाई. डॉन से मेरी बात नहीं हो रही है, डॉन इज वेरी बिजी इन हिज कॉस्टिंग का बुक, अभी वो बैच चालू नहीं थी तो कॉस्टिंग की बुक में बिजी है. तो डॉन का टेंडेंसी है तो एक दो दिन वो अभी उसने बोला मेरे को छेड़ भी मत, तो मैं खुद बात नहीं कर रहा भाई. तो एक दो दिन उनका बुक का हो जाए, कॉस्टिंग का बुक हो जाए, उसके बाद वो ये रहेंगे. अरे मैं समझा चैप्टर 5 अच्छे से नहीं हुआ, क्लास में लास्ट में हुआ, थोड़ा सा रैप अप में हुआ, तो है ना, बैठा हूं ना मैं अभी, इसके बाद तो मैं ऑडिट भी करने वाला हूं. तो लॉजिकली अपने पास टाइमलाइन है ना, टेंशन मत लो. मैं जानता हूं, देखो हर चीज जानता हूं इसलिए मैं वापस कर रहा हूं. मैं जाने दो, ये बोलने का कोई कौन है. ठीक है, यस सर, आई विल परफेक्टली डू, मैं बहुत अच्छे से करूंगा मालिक चैप्टर 5, बहुत बहुत ये बहुत अच्छे से टाइम लेके करेंगे मालिक. ओके, ये 5 प्रोसेस आई होप ये आपको मालूम समझ में आ गया. प्राइमरी एक्टिविटीज, ओके. अब ये प्राइमरी एक्टिविटीज को जो लिंक की जाती है वो सपोर्टिंग एक्टिविटीज होती है. बिना ये सपोर्टिंग एक्टिविटीज के प्राइमरी एक्टिविटीज नहीं होती है मालिक. ओके, तो पहला पॉइंट कौन सा सर? बिना प्रोक्योरमेंट जो पैसा लगता है, रिसोर्सेज लगते हैं, वो प्रोक्योर करने पड़ेंगे. बिना प्रोक्योरमेंट हाउ यू विल डू एनी ऑफ दिस एक्टिविटी, मेरे को बताओ. अगर मशीनरी नहीं है तो ऑपरेशंस कैसे करोगे? मशीनरी नहीं है, ओके, पैसा नहीं है तो इनबाउंड लॉजिस्टिक रॉ मटेरियल कैसे आएगा? तो भाई प्रोक्योरमेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, इंफ्रास्ट्रक्चर इज योर लास्ट पॉइंट. इंफ्रास्ट्रक्चर में फाइनेंस, इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह वगैरह आ जाता है. तो प्रोक्योरमेंट एंड इंफ्रास्ट्रक्चर, दीज आर द टू थिंग्स विच इज सपोर्टिंग एक्टिविटी. अलॉन्ग विद दिस यू रिक्वायर टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट. ओके, बिना टेक्नोलॉजी सर्विस सपोर्ट देना है. सर्विस सपोर्ट में अपन टेक्नोलॉजी का यूसेज करते हैं आज के डेट में, तो टेक्नोलॉजी इज ऑल्सो ए सपोर्टिंग एक्टिविटी. ओके, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट इज अगेन बिना, मतलब यू मे हैव मशीन्स एंड एवरीथिंग, यू मे हैव ए सर्विस सपोर्ट तोड़, बट यूर ह्यूमन रिसोर्स, द पीपल हु आर इंटरेक्टिंग विद यू ड्यूरिंग सर्विस सपोर्ट, इफ दे आर नॉट इंटरेक्टिंग इन ए फ्रेंडली मैनर, डेफिनेटली यू विल नॉट बी इंटरेक्टिंग विद देम इन फ्यूचर, दैट फॉर श्योर. ओके, सो देयरफॉर यूर ह्यूमन रिसोर्स शुड बी ऑल्सो तोड़. नाउ वन क्वेश्चन कम्स सर, दिस प्रोक्योरमेंट is of raw materials? Answer is no. This procurement does not link only with raw material. It linked with various resources. Example, okay, infrastructure will have machines. Do we require a machine for manufacturing? Do we require a machine for operations? Answer is yes. But what about how we will purchase this machine? This machine will be taken care by procurement process. I hope you are getting the point. So procurement does not link only with the raw materials. It is actually procurement of all resources which are there at your end. Okay, whatever resources are required, that is called a concept of procurement. I hope everybody is clear with this point. So, primary activity, supporting activity. What are the steps involved in value chain analysis? That is your point. So, how many questions are there technically? 3 questions. First, steps involved in value chain analysis, first point. Okay, two line ka answer hai, not big point.
What are the primary activities? 5 point. What are the supporting activities? 4 point. Okay, the question may come in your examination. Okay, which activity should be linked with which activity? Which activity should be linked with which activity? Okay, so primary and supporting. Primary and supporting should be linked with each other. Even primary should link with primary also. Example, inbound will link with operation. Okay, operation will link with outbound. Okay, this is also linked. Even in supporting are linked with each other. Example, human resource again linked with, unless until HR is not there, there will be no person who will be doing the procurement. Okay, so therefore this concept need to be taken care. One question came here, sir, procurement, don't you think, okay, procurement, then procurement and inbound logistic is same? Nobody. Inbound logistic is basically, okay, which is focusing on raw materials are ordered, now they will be delivered in specific time, in specific quantity, at specific place, right time, right place, manam hai na? Okay, that is basically with inbound logistic. But ordering raw material, okay, this will be part of procurement. तो प्रोक्योरमेंट इज बेसिकली ऑर्डरिंग रॉ मटेरियल. ओके, एग्जांपल ऑर्डरिंग रॉ मटेरियल कब करना चाहिए, जब मेरा रॉ मटेरियल कम हो गया है. ओके, तब मैं ऑर्डर करूंगा रॉ मटेरियल. दैट कैन बी द कॉन्सेप्ट ऑफ ओके प्रोक्योरमेंट. बट वंस ऑर्डर्ड, आफ्टर दैट इनबाउंड लॉजिस्टिक कम्स, देन ऑपरेशंस कम, देन आउटबाउंड लॉजिस्टिक कम, देन आई डू द सेल्स एंड अलोंग विद द सर्विस सपोर्ट. ओके, दिस इज व्हाट यू नीड टू अंडरस्टैंड. अगेन, ओके, आई टोल्ड यू दिस इज एन एलडीआर कॉन्सेप्ट, नीड टू बी टेकन केयर वेरी क्लियरली. Okay, again, very tod LDR, Malik tod LDR. Sir, infrastructure example is quality control of raw material. Answer is yes, quality control of raw material, quality control of finished goods are also there. FG likha hai aapne, finished goods. Okay, so that can be there. Okay, quotations mangana, quotations can be a procurement concept. Quotations can be a procurement concept. These are the concept of procurement, quotations hai. Achha, payment karna, finance kis mein aega? Finance will be infrastructure. Machines will be infrastructure. ओके, ये पॉइंट आप ध्यान में रखना है. टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट आर एन डी टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट, टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट आर एन डी इज टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट. आई होप एवरीबॉडी इज क्लियर. इंफ्रा समझ में नहीं आया, इंफ्रास्ट्रक्चर मेरे को बताओ. मशीन्स में, फैक्ट्रीज में मशीन रिक्वायर है, फाइनेंस रिक्वायर्ड है, बजट्स रिक्वायर है. बिना बजट्स के, बिना फाइनेंस के, बिना मशीन्स के कोई काम हो सकता है क्या? अच्छा, मेरे को बताओ, डिलीवरी करने के लिए ट्रांसपोर्ट रिक्वायर्ड है. ट्रांसपोर्ट, अब मेरे को बताओ, इनबाउंड आउटबाउंड हो जाएगा, लेकिन उसके लिए जो टेम्पो चाहिए वो टेम्पो कहां से लाओगे? टेम्पो कहां से लाओगे? तो टेम्पो प्रोक्योर करोगे, उसको इंफ्रास्ट्रक्चर में बोला जाएगा. सर, व्हाट इफ आई आउटसोर्स? ओके, तो भी इंफ्रास्ट्रक्चर तो है ना, आउटसोर्सिंग इंफ्रास्ट्रक्चर तो है ना आपका. ओके, तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर इज बेसिकली सपोर्ट, मतलब जो इंफ्रास्ट्रक्चर जिसकी वजह से सारी एक्टिविटी कर सकते हैं मालिक. ओके, आई होप एवरीबॉडी क्लियर मालिक. मतलब कैसे ही है एग्जांपल, इंफ्रास्ट्रक्चर एग्जांपल इज क्वालिटी कंट्रोल इंफ्रास्ट्रक्चर में. अरे भाई, इंफ्रास्ट्रक्चर अगर मैं देख रहा हूं, ओके, तो इंफ्रास्ट्रक्चर में अगर मशीन्स अगर अच्छी क्वालिटी की नहीं आई, आपका रॉ मटेरियल्स या फिनिश गुड्स आपके सही नहीं रहे, क्वालिटी कंट्रोल वाला पॉइंट. अच्छा, क्वालिटी कंट्रोल ऑफ फिनिश गुड्स कैन बी ए टेक्नोलॉजिकल पार्ट, टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट, क्वालिटी कंट्रोल ऑफ फिनिश गुड्स. ओके, आर एन डी को मैच करते हैं ना आर एन डी के साथ. तो टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट में यू विल बी गो एन आर एन डी एंड क्वालिटी कंट्रोल फॉर गुड्स एज सच. लेकिन अगर मशीन्स चाहिए तो मशीन्स का क्वालिटी एंड अदर थिंग्स विल बी इंफ्रा का पार्ट. Policy procedures can be also infrastructure. Policy procedures of organization. Policy procedures. Culture जिसकी वजह से आता है. Well, infrastructure मतलब culture. Policy procedures. Organization routines जो word है ना, structure or routines in which organization which sustain culture, it is nothing but policy procedure. जिस वजह से अपन काम करते हैं. Policy procedure पूरा structure. End to end process. एग्जाम्पल, बैंक में जाना है तो बैंक में डिपॉजिट कैसे होता है, बैंक की सैलरी कैसे पिक. अच्छा, मेरे को बताओ, एचआर है, एचआर एम्प्लॉय कैसे सिलेक्ट करेगा, एचआर एम्प्लॉय कैसे सिलेक्ट करेगा? मेरे को बताओ, डायरेक्टली कोई भी एम्प्लॉय आएगा, इंटरव्यू लेगा और हो जाएगा कि उसका बैकग्राउंड स्क्रीनिंग भी करना चाहिए, बैकग्राउंड स्क्रीनिंग करना चाहिए, इट नीड टू बी डन. ओके, इवन वी शुड अंडरस्टैंड उनकी सैलरी मैच हो रही कि नहीं, ये सब किधर लिखा हुआ है? ये एचआर में थोड़ा होगा, पॉलिसी प्रोसीजर में होगा, इन्फ्रा में होगा, विच विल बी यूज बाय एचआर. इन्फ्रा विल बी यूज बाय एचआर, इन्फ्रा विल बी यूज बाय टेक्नोलॉजी, इन्फ्रा विल बी यूज बाय प्रोक्योरमेंट एंड एवरी अदर एलिमेंट. दिस इज कॉन्सेप्ट ऑफ इन्फ्रा. ओके, तो आई होप एवरीबडी इज क्लियर टिल हियर मालिक. भारत माता की जय. तोड़ मालिक, क्लियर? एक काइंड ऑफ एमएस, बात खत्म. ओके, तो आप एक 5-10 मिनट का टाइम आउट लो, फिर चालू करते हैं विद रिस्पेक्ट टू योर द नेक्स्ट सेशन. ओके, विद रिस्पेक्ट टू ये पॉइंट है, क्वेश्चन बैंक में अपन टाइम आउट नहीं लेंगे. ओके, अभी के लिए एक 5-10 मिनट का ब्रेक ले लेते, चाय वाय पी लेते और फिर ये करके फिर क्वेश्चन बैंक कंटिन्यू करेंगे. क्वेश्चन बैंक जिसको बैठना है बैठ जाओ, नहीं तो बाद में देख लेना, वॉट एवर. तोड़ मालिक, लेकिन अगर आप साथ में बैठ गए तो साथ में खत्म कर रहे तो क्लोज कर दीजिए मालिक. तोड़ मालिक.
ओके मालिक, सो वेलकम बैक फॉर द सेकंड सेशन। ओके, जहां पर अपन चैप्टर टू का जो बैलेंस पोर्शन है उसको कवर करते हैं मालिक। चैप्टर टू में जो बैलेंस अपन ने ऑलरेडी कवर कर लिया, इट वाज अबाउट एनवायरनमेंट। एनवायरनमेंट के बाद हमने प्रोडक्ट के बारे में पढ़ा। प्रोडक्ट के बाद हमने ऑल टुगेदर एक वैल्यू चेन एनालिसिस कॉन्सेप्ट कर दिया था मालिक। अब वैल्यू चेन एनालिसिस के बाद हम लोग जो कर रहे हैं वो है आपका इंडस्ट्री एंड एनवायरनमेंट एनालिसिस, जिसमें से एनवायरनमेंट एनालिसिस अपन हो चुका है, इंडस्ट्री एनालिसिस की बात करेंगे, जिसमें से सबसे तोड़ एलडीआर है वो है पॉटर फाइव फोर्सेस मॉडल। जब मैं पॉटर फाइव फोर्सेस मॉडल की बात कर रहा हूं तो आपको यह समझना जरूरी है, यहां पर वापस माइकल पॉटर ने बताया, यानी वैल्यू चेन एनालिसिस दो बताया किसने था, माइकल पॉटर। उसी तरह दिस फाइव फोर्सेस हैज बीन एक्सप्लेन बाय माइकल पॉटर। तो माइकल पॉटर हैज एक्सप्लेन दिस फाइव फोर्सेस। व्हाट आर दिस फाइव फोर्सेस? दिस फाइव फोर्सेस आर कॉम्पिटिटिव प्रेशर ऑन द ऑर्गेनाइजेशन। नाउ प्लीज डू अंडरस्टैंड, ओके, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड दैट प्राइस हैज बीन डिटरमाइंड बेस्ड ऑन डिमांड एंड सप्लाई, बट इट इज नॉट बेस्ड ऑन डिमांड एंड सप्लाई ओनली, इट इज अबाउट कॉम्पिटिटिव प्रेशर्स ऑल्सो। व्हाट आर द वेरियस कॉम्पिटिटिव प्रेशर्स बाय विच यू विल डिटरमाइन व्हाट इज अ कॉम्पिटिशन इन इंडस्ट्री? सी, कॉम्पिटिशन इज वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, ऑन व्हाट बेसिस आई रिड्यूस द प्राइस, ऑन व्हाट बेसिस आई इंक्रीज द प्राइस? इफ आई एम हैविंग ए मोनोपोली आई विल बी इंक्रीजिंग अ प्राइस, इफ आई एम हैविंग ए वेरी हाई टाइट कॉम्पिटिशन आई विल रिड्यूस द प्राइस। ओके, सो इट इज बेस्ड ऑन कॉम्पिटिशन। ओके, जितना ज्यादा कंपटीशन होगा उतने प्रेशर ज्यादा होगा, उतना प्राइसिंग में इंपैक्ट होगा। द सेम लॉजिक दे हैव डिस्कसिंग, दे आर सेइंग नॉट ओनली कंपटीशन विल डिसाइड द कॉम्पिटिटिव प्रेशर, इट आर द फाइव फोर्सेस विच इज डिसाइडिंग कॉम्पिटिटिव प्रेशर। तो टू डिटरमाइन व्हाट इज अ कॉम्पिटिटिव प्रेशर, हाउ मेनी फोर्सेस वी नीड टू गो थ्रू? फाइव फोर्सेस। एंड व्हाट आर द फाइव फोर्सेस टू बी रिमेंबर्ड? तो फर्स्ट पॉइंट दे से द फर्स्ट फोर्स इज बेसिकली अ सेलर का फोर्स। ओके, देयर कैन बी अ राइवल सेलर्स, देयर कैन बी अ राइवल सेलर्स। द सेकंड, देयर कैन बी अ न्यू एंट्री इन द मार्केट, there can be a substitute product in the market, there can be a supplier bargaining power, there can be a buyer bargaining power. To be very precise, these five points we have discussed in any sequence, I am discussing in my own sequence to make you understand. First, there can be a threat of new entry, yani in this industry there may be a new entry, and because of new entry there may be a competition, and because of competition you may reduce the price, so competition will increase. Okay, so that is your first force which is determining. Second, there may be a rival sellers already in the market, there may be a seller, okay, which is a rivalry. Rivalry matlab kaun hai? Okay, there is a threat of that seller, direct competition, direct competition. Third scenario, very important point, okay, that is called bargaining power of buyer. Buyer may bargain with us. Okay, there can be multiple reason why buyer will bargain, but that can be a bargaining power of buyer, can be the reason it may be creating a competition on you. Example, see, understand, if buyer come and buyer says reduce the price, you say I will not reduce the price. Buyer may say I will switch over to some other person, then I will not purchase from you, and because of that you try to reduce the price. It means there is a competition for you now. So there was no real competition directly, but it was from a buyer who has started bargaining with you. Now tell me, if there would be no other person who would be selling it out, why buyer will go to somewhere else? Okay, so that is where you need to understand. Michael Potter says don't only consider competitor, consider these factors also. So what are the five factors? Repeating again, first, threat of new entry. Second, okay, there can be a seller, rivalry we can say the word. Third, there can be a bargaining power of buyer. The same point, bargaining power of supplier. The supplier can also bargain because he is delivering the goods to you, raw materials to you. And most important, the last point, there can be a threat of substitutes. So these are the five forces. First of all, make sure there may be an examination question where in examination you may have, okay, this particular five forces to be written in examination. Three times in the syllabus this question has been asked, three times in the syllabus this question has been asked. Malik, RTP mein bahut baar aaya hai, lekin real examination mein teen baar pucha gaya hai. From 2021 onwards, 2020 ke baad, COVID ke baad wala data lete hai, COVID ke pehle wala data I am not considering, I am considering from 2020 onwards, matlab 21 se lekar if we consider till 24, this question itself has been came three times. Malik, three times. Okay, only writing on five forces by which competitive pressure can be determined. So I hope this point is very clear. Do two, three key words will be there. If you focus on the seller rivalry, okay, there will be using the word maneuvering, jockeying. Okay, basically the rivalry. The rivalry will be influencing the consumers. Okay, they may be jockeying the consumers. They may be jockeying. Jockeying matlab kya? Jockey wala concept. Okay, so that concept comes into picture. Okay, jockey matlab wo, jockey is basically with respect to horse wala game. Mana mana jockey baithta usko par. To jockey matlab you are controlling. You are maneuvering. You are controlling. So this can be a rival. So rivalry can be there, which can
can be controlling the market as such. They will be controlling the consumers. So these are the five forces, first answer to be focused on. Okay, so this is first scenario. The strategist can use this five forces model to determine what competition is like in the given industry by undertaking how many steps. There can be total three steps to be focused on. So if I ask you first question, what are the five forces? This is the answer. Close it out. One line, two line, almost it is not more than that. Okay, second, what are the steps to identify the competitive pressure from these five forces? From these five forces, what are the steps to identify competitive pressure? They say three steps are there. Step one, identify the specific competitive pressure associated with each five forces. You are already aware about five forces. Okay, in take one of the force and what is the competitive pressure there, identify that one. Example, there is a bargaining power of supplier. Supplier is bargaining with me. Okay, second, evaluate how strong the pressure is. Example, bargaining power of supplier is how much? Is he very strong in bargaining? Whether he is very moderate in bargaining, or whether it is trivial in bargaining? Trivial matlab kuch bhi nahi hai. Okay, or whether it is weak in bargaining? How it is? Second point, it says ask this one. And third, determine whether collective strength of five competitive forces is what. यानी आपने पहला और दूसरा स्टेप क्या करना है मालूम है? पहला एक फोर्स लेने का, वो कितना स्ट्रॉन्ग है, वीक है, मॉडरेट है, ओके, या ट्राइबल है, ये पता करने का. सेकंड फोर्स लेने का, मॉडरेट, वीक, स्ट्रॉन्ग, ट्राइबल, ये देखने का. थर्ड फोर्स, फोर्थ फोर्स, फिफ्थ फोर्स, सबके लिए ऐसा करने का. एंड थर्ड स्टेप इट सेज डिटरमाइन द कलेक्टिव स्ट्रेंथ. डिटरमाइन द कलेक्टिव स्ट्रेंथ, ओके, यानी सब फोर्सेस को मिक्स कर लो और आपको समझ में आ जाएगा. एग्जाम्पल, देर मे बी हैपन, वन मे बी हाई, वन मे बी मॉडरेट, तो इट मीन्स इट कैन बी एन हाई कैटेगरी ऑल्सो. वन मे बी हाई, वन मे बी लो, वन मे बी लो, दैट मीन्स इट इज मॉडरेट. वन मे बी low, one may be low, okay, it means it is low. Combination, step three. So these are the three steps to be focused on for Michael Porter. I hope everybody is clear with this particular concept, Malik. This is second question. Now the next concept comes into picture is individual five forces will be having individual answer. The first concept is about new entry. Okay, you are already aware the threat of new entry is a competitive pressure. It creates a competitive pressure. Who told Michael Porter? Michael Porter say if there is a new entry, there will be competitive pressure. Now here the question is, okay, new entry के लिए हम बैरियर कैसे बना सकते हैं? हाउ कैन वी क्रिएट ए बैरियर सो दैट न्यू एंट्री विल नॉट बी मोर और द न्यू एंट्री कैन बी रिड्यूस. द क्वेश्चन, टू डिस्करेज द न्यू एंट्री एग्जिस्टिंग फर्म्स कैन ट्राई टू रेज द बैरियर्स टू न्यू एंट्री. आई होप यू आर गेटिंग द क्वेश्चन. ओके, नाउ वी आर डिस्कसिंग व्हाट आर द बैरियर्स फॉर न्यू एंट्री. द क्वेश्चन इज सेपरेट नाउ. ओके, अंडरस्टैंड, फाइव फोर्सेस वी हैव क्लोज्ड. ओके, व्हाट आर द स्टेप्स? वी हैव क्लोज्ड. नाउ वी आर डिस्कसिंग द न्यू एंट्री का कॉन्सेप्ट. ओके, व्हाट आर द बैरियर्स ऑफ न्यू एंट्री. This particular question which is on the screen has been come again and again in RTPs. If you check previous RTPs, MTPs, this question is frequently asked. Lekin in examination, this question is not frequently asked. It has been asked only recently, okay, in the last particular point examination. Okay, baki ye bahut baar nahi aaya. Lekin theek hai, technically I hope this question RTP frequent hai. So because of frequent in RTP, this question stands to be an LDR. Baki aur koi reason nahi hai. Because of frequent in RTP, you check RTP of last previous all 2020 say RTP and MTP, this question is again and again will be coming into picture. And once only in examination it has been arise in last all attempts from 2021 till now, this has been asked only once. Okay, so what are the new entry ka concept kya hai? So new entry ko threat create karne ke liye, there are total 7 points. First point, okay, there is a called a concept of capital requirement. Capital requirement can be one of the barrier by which new entry can be reduced. A best example can be, the example Gagan has given is telecom industry. The one more example can be pharma company. Tell me, in pharma company, do you require a more capital? Answer is yes. Okay, so capital, more capital to be with the players or with the companies will be less chances. And this is why the new entry can be reduced. So in telecom industry, in pharma company, in petroleum companies, you will not find many of the companies, many of the competition. Reason simple, because of capital requirement. Second, economies of scale. Sir, what is the economies of scale? As and when company grow, okay, they get the experience curve. Okay, the experience curve concept will come into picture. As and when they grow, they comes experience curve. And because of experience curve, we have discussed this point, cost per unit is reduced. And because cost per unit is reduced, okay, point to be noted, economies of scale is achieved, Malik. Economies of scale is achieved. Okay, so economies of scale is achieved. So to compete, if I come into that market where already one company is having cost per unit very low, okay, at initial stage of my life, how can I compete with that particular organization? And therefore, the new entry is restricted. There is a barrier for new entry. The second point. The third, product differentiation. Already, one of the competitor is having a very best product. Example, in industries like Jaguar, automobile, Jaguar ka waise logo khatam ho gaya. Okay, so, lekin, Jaguar.
जैगवर, बीएमडब्ल्यू, ऑडीज, ओके, दीज आर प्रोवाइडिंग यू डिफरेंशिएशन प्रोडक्ट्स। प्रोडक्ट में बहुत तोड़ फीचर देते हैं जिसकी वजह से प्रोडक्ट बहुत बेहतर बन जाता है, एंड दैट इज वेयर द कैटेगरी कम्स इनटू पिक्चर। ओके, इन दैट केस इफ आई एम कमिंग विद अ बेसिक प्रोडक्ट, नो पब्लिक विल लाइक टू मी, मतलब विल लाइक दैट पर्टिकुलर प्रोडक्ट। रीजन सिंपल है, बिकॉज द पब्लिक इज प्रिफरिंग डिफरेंशिएशन प्रोडक्ट, फोकसिंग ऑन हाई क्वालिटी, एंड विच विल नॉट बी पॉसिबल फॉर न्यू एंट्री वन। तो थर्ड पॉइंट इज प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन। फोर्थ इज स्विचिंग कॉस्ट। दिस इज बेसिक एग्जाम्पल विच इज बिल गेट्स इज वेल अवेयर। बिल गेट इज अवेयर दैट विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम इज वेरी कॉमन विद एवरी हाउस होल्ड। टू स्विच दिस विंडोज टू एनी अदर पर्टिकुलर ऑपरेटिंग सिस्टम विल बी ए बिग चैलेंज। ओके, एग्जाम्पल सपोज, ओके, एप्पल ब्रिंग्स अ मैक ओएस, दे हैव ब्रॉट द मैक ओएस, बट मैक ओएस इज नॉट फैमिलियर विद एवरी हाउस होल्ड ना। एवरी हाउस होल्ड विल बी हैविंग अ कंप्यूटर विच इज हैविंग विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम, which will not be having a Mac operating system again. So Mac operating system is again a premium one. Achha, taking any other company, suppose IBM or Tata Consultancy Services or Infosys, can't they build a new operating system? They can build, they have a firmware concept and every element, they can build it out. But it will not be easy for them to switch from Windows to their particular software. Okay, isko aur ek example main bata sakta hu. Example, agar main koi shampoo laga raha hu aur aap, matlab main ek company aa rahi hai jo new shampoo launch kar rahi hai, unko malum hai yahan par ye shampoo jo laga rahe wo already bahut chal raha hai, दूसरा शैंपू स्विच नहीं कर रहा है, तो वो लोग क्या करेंगे, फ्री सैंपल घर पे भेजेंगे। दैट फ्री सैंपल इज नथिंग बट स्विचिंग कॉस्ट। ओके, एक सैंपल देने के बाद वो स्विच नहीं कर रहे, लेकिन उनको मालूम पड़ रहा है एक महीना रोज देना पड़ेगा, फिर बाद में एक महीने के बाद वो स्विच करेंगे, तो कॉस्ट बढ़ रही है ना। तो स्विचिंग कॉस्ट जितना ज्यादा रहेगा, ओके, टेल मी स्विचिंग कॉस्ट इज हाई, ओके, बैरियर विल बी देयर फॉर द न्यू एंट्री, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट इज ब्रांड आइडेंटिटी। द इंडस्ट्री विच इज ऑलरेडी रिकग्नाइज बाय द ब्रांड, द कार विच इज रिकग्नाइज बाय ब्रांड, ओके, और एनी इंडस्ट्री विच इज रिकग्नाइज बाय ब्रांड, टू एंटर इन टू इंडस्ट्री विद अ न्यू एंट्री विल बी अ रिस्क। Okay, but definitely this risk can be mitigated. Okay, the best example can be Kia. I hope you are aware about the Kia. Kia is newly launched. It is almost a 6 years, 7 years down the line where Kia came into picture. But Kia is a part of Hyundai, and therefore it was a better option to fight it out. They were experience and other element, but they brought this new concept. Okay, agar aapko malum hoga Kia ki baat kare, to Kia wale ne फोकस्ड डिफरेंशिएशन वाले कैटेगरीज में कॉन्सेप्ट डाल दिया। अगर आपको मालूम है नेक्स्ट चैप्टर में फोकस डिफरेंशिएशन वाला, ओके, दे आइडेंटिफाइड विच सेगमेंट दे रिक्वायर्ड एंड दे डिफरेंशिएटेड दैट प्रोडक्ट। एंड मां कसम दे, मतलब आज के डेट में मेरे को बताइए, ओके, डोंट यू थिंक किया हैज टेकन ओवर ए गुड मार्केट शेयर एंड दैट्स इट। तो इवन इफ देर इज अ ब्रांड आइडेंटिटी, ओके, न्यू एंट्री कैन बी देयर, बट चांसेस आर लेस, प्लीज अंडरस्टैंड दिस वन। तो ब्रांड आइडेंटिटी कैन बी देयर, द एक्सेस टू डिस्ट्रीब्यूशन चैनल्स। ओके, नाउ प्लीज डू अंडरस्टैंड वन एग्जांपल। एक जन ने ऑनलाइन में बोला कि भाई यार सर, वो फार्मा कंपनी में डिस्ट्रीब्यूशन चैनल के लिए एक्सेस करना वो भी डिफिकल्ट है। आई मे एग्री विद दिस पॉइंट, बट आई एम नॉट डिस्कसिंग दैट वन, बट आई एम एक्सेसिंग व्हाट आई वांट टू डिस्कस इज डिस्ट्रीब्यूशन चैनल इज नॉट वेरी डिफिकल्ट, बट एक्सेस टू ऑल डिस्ट्रीब्यूशन चैनल विल बी डिफिकल्ट। एग्जाम्पल, across country you go anywhere, you will be getting Parle G, you will be getting Maggie, why not other things, why not other biscuits very easily? Because the access to distribution channels of Parle or this Maggie are very high, and they ensure, they already communicate with that distributor, don't take any other distribution, don't take any other biscuits or something like that. Okay, if you take this biscuits, we will take our distribution with you and we'll give to some other person. And that is the main reason why it is a barrier to the new entry, access to distribution channels. And last point is possibility of aggressive retaliation. Yani ye possible aggressive retaliation ka to ekdam simple sa point hai. Aggressive retaliate kariye, yani computer ki itni baddami kariye, itni bezati kariye, kyunki new entry aayega hi nahi. Okay, bhai computer ki band baja diye. And here I can give the best example where Modi ji and Rahul Gandhi can come into picture. Okay, when we are discussing about if you are aware that Rahul Gandhi's image, how it has been created in online and other things. Okay, it's so worst, okay, so worst that new person to come in, he's aware by if to fight, okay, it will be a very big challenge. Okay, that is called aggressive retaliation. What it says, okay, one computer is negating the other computer so badly that new person, a new company or new entry is automatically restricted because he is aware that particular computer is very strong. This is how the things comes into picture, Malik. So these are the 7 points. This question has been asked only once, but definitely this is LDR because of RTP's question, RTP list. So RTP ki wajah se ye LDR ban jata hai. To sir, question kya aayega? Question ye aayega, okay, what are the barriers which can be inserted, okay, so that new entry can be restricted. So what are the barriers? 7 barriers are there. First point is capital requirement. Second point is economies of scale. This is how I action user point. Third scenario, alag karna, product differentiation. Fourth scenario is, okay, switch karna,
switching cost. Fifth scenario is like this, brand identity. Sixth scenario is access to distribution channel, Parleji wala concept. And last point is Modi ji, that is called a concept of aggressive retaliation. 7 point, Rattoppai, even if it is the last time this question has been there, don't worry. Okay, it's just make sure because of RTPs, these are LDR. I hope ye point clear hai. Okay, isko ignore nahi karne ka aap logon ne. Okay, once this is done, then comes the bargaining power of buyer, then comes bargaining power of supplier. There are two things of bargaining power of buyer and bargaining power of supplier. Why buyer can bargain with us? Why buyer will bargain? Three things. First, buyer may have a full knowledge of the product. And because he is aware about the full knowledge of the product, therefore he will bargain. He will say, itna thodna lagne wala hai, itna kharcha thodna lagne wala hai. Second, buyer may be the bulk buyer, big buyer. Example, okay, I think you are aware that whenever you purchase something, when you purchase in a bulk, you ask for discounts. That is what we are discussing when we are discussing about this point. And the third scenario, industry product is not perceived as critical for buyer's need. Buyer need ke hisab se, wo critical nahi hai. Usko ye product ekdam zaruri nahi hai. Ye uska luxury product ho sakta hai. And therefore, buyer can bargain with us. Okay, so that's where we need to understand. I hope mere khayal se barabar chal raha hai internet, koi problem nahi aani chahiye. Because streaming jo aa raha hai mere liye software mein likh ke aa raha hai. So probably aapke idhar ek bar anybody is there, to refresh kar lijiye and you can log out and again log in. Okay, ye kar sakte ho aap Zoom mein. तो नेट स्लो है तो उसको लॉग आउट कर लो एक बार, ऐसा होता है कभी कभी, लॉग आउट कर लो, लॉग इन कर लो वापस. ओके, यू विल बी इनटू दैट. तो बार्गेनिंग पावर ऑफ बायर, ओके, याद रखिए एलडीआर एमसीक्यू, बात खत्म. तो व्हाई बायर विल बार्गेन, मालिक व्हाई बायर विल बार्गेन, थ्री रीजंस. फर्स्ट, ही इज हैविंग अ फुल नॉलेज. सेकंड, ही इज अ बल्क बायर विल आस्क फॉर डिस्काउंट. एंड थर्ड, द प्रोडक्ट इज नॉट क्रिटिकल फॉर द बायर, देयरफॉर बायर कैन बार्गेन. द नेक्स्ट पॉइंट, बार्गेनिंग पावर ऑफ सप्लायर, अगेन एलडीआर फॉर एमसीक्यू. सर व्हाई सप्लायर विल बार्गेन विद मी, सप्लायर इज गिविंग मी अ रॉ मटेरियल एंड ही इज बार्गेनिंग. मां कसम, आई शुड बार्गेन ना, बिकॉज सप्लायर के लिए बायर तो मैं हूं ना. बट इफ सप्लायर इज अवेयर दैट फॉर मी द रॉ मटेरियल इज क्रूशियल, ही विल बार्गेन. Okay, for buyer, there can be a switching cost. Yani if I leave the other supplier, if I go with other supplier, okay, there will be very big capital cost for me. Therefore, he is aware, so he can bargain with me. And most important, the supplier are concentrated than buyers. Concentrated matlab, sare supplier mil gaye, to ek supplier chodo ya dusre ke baad bhi jao, same rahega. Aapko malum hai, auto stand mein aisa hota hai. Bahut sare auto stand mein log khade, rickshaw wale khade rehte hai, auto wale khade rehte hai. Malum hai, aap kisi se bhi puchho, to price wo ek hi bolte hai, because sab mile hue hai. And that is nothing but they are more concentrated than buyer. Baat khatam. These are the three reasons. Again, MCQ kuch bhi context में आ सकता है. ओके, दिस बोथ कैन बी MCQ context, हां मालिक. ओके, भारत माता की जय. आई होप एवरीबॉडी क्लियर मालिक. एंड द लास्ट कॉन्सेप्ट, ओके, फॉर दिस फाइव फोर्सेस, वेयर आवर फाइव फोर्सेस विल कम टू एन एंड. ओके, दैट इज कॉल्ड नेचर ऑफ राइवलरी इन इंडस्ट्री. व्हेन आई डिस्कस अबाउट नेचर ऑफ राइवलरी इन इंडस्ट्री, ओके, व्हाट इज द क्वेश्चन, माय क्वेश्चन इज, इफ देयर इज अ राइवलरी विल प्रॉफिट विल बी मोर और प्रॉफिट विल बी लेस. इफ देयर इज अ राइवलरी, प्रॉफिट विल बी मोर और प्रॉफिट विल बी लेस. प्रॉफिट विल बी लेस मालिक. नाउ इन दिस केस ऑफ राइवलरी, व्हेन प्रॉफिट इज लेस, ओके, सो व्हाट आर द फैक्टर्स बाय व्हिच द प्रॉफिट इज एक्चुअली रिड्यूस्ड, ओके, बिटवीन ऑल ऑफ अस. तो दे से देयर आर सिक्स फैक्टर्स as such to determine the rivalry. तो राइवलरी को डिटरमाइन करने के लिए, जिसकी वजह से प्रॉफिटेबिलिटी कम हो जाती है इंडस्ट्री की, टू डिटरमाइन द राइवलरी विच इज बेसिकली रिड्यूसिंग द प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ इंडस्ट्री, द सिक्स फैक्टर्स आर देयर. फर्स्ट फैक्टर इज बेसिकली विच आई ऑलवेज यूज अबाउट विनोद सर कॉन्सेप्ट, दैट इज कॉल्ड इंडस्ट्री लीडर. विनोद सर इज अ इंडस्ट्री लीडर फॉर कॉस्टिंग, बात खत्म. ओके, सो व्हेनेवर विनोद सर डिसाइड, इफ देयर आर कॉम्पिटिटर्स, नो वरी, विनोद सर विल से दिस नीड टू बी डन, ऑल अदर कॉम्पिटिटर्स विल बी डेफिनेटली फोकसिंग ऑन दिस पॉइंट. And I can bet on this, Pune mein nobody is able to compete with any, if Vinod sir bolte hai ki bhai aisa aisa karne ka hai, Pune mein bhai sab, matlab main Pune to chhod, matlab main aapko almost Maharashtra wagera ka context batata hu, boss it's very big challenge to deal because industry leader hai. To ab mere ko batao, okay, usually क्या होता है, मालूम है इंडस्ट्री लीडर का कोई रहता है तो, और मल्टीपल कॉम्पिटिटर्स होते हैं, तो दे क्या करते हैं, प्राइस वॉर करते हैं. प्राइस वॉर समझ में आ रहा है, प्राइस वॉर, मैं सस्ता करूंगा. ओके, अगर विनोद सर ने बोला भाई, विनोद सर ने सस्ता कर दिया ना, कहानी खत्म हो जाएगी ना. तो इसीलिए कोई प्राइस वॉर नहीं कर पाता है, प्राइस वॉर नहीं कर पाता है, बात खत्म है. अबे मतलब सब खत्म हो जाएंगे, जितना उनको आ रहा है वो भी खत्म हो जाएगा. तो भाई ओके, इंडस्ट्री लीडर, तो आपको समझना जरूरी है, अगर कोई इंडस्ट्री लीडर बना हुआ है, प्राइस वॉर होने की संभावना ज्यादा या कम, कम हो जाएगी. लेकिन इसी का और एक पॉइंट दिया हुआ इन लोग ने, दे से इफ इवन इफ देयर इज अ इंडस्ट्री लीडर, इवन इफ विनोद सर इज देयर, लेकिन कॉम्प्यूटर इतने छोटे छोटे चुंटू बहुत सारे कॉम्प्यूटर हो गए ना, तो फिर वो इंडस्ट्री लीडर से नहीं डरेंगे, बोलेंगे छोटा मोटा कमा के निकल जाते अपन. ओके, इफ यू रिमेंबर कल वाला हार्वेस्ट वाला, ओके, तो क्या होगा, फिर भी प्राइस वॉर होगा.
तो पहला और दूसरे में फर्क क्या है, मालूम है, मसाला लिखते वक्त मेक श्योर इंडस्ट्री लीडर में आप लिखोगे अगर क्लियर इंडस्ट्री लीडर है तो ये प्राइस वॉर कम करवाएगा, होने की संभावना कम होगी, लेकिन अगर इंडस्ट्री लीडर भी है लेकिन नंबर ऑफ कॉम्पिटिटर्स बहुत ज्यादा है तो यहां पर ये लड़ेंगे ही। कौन लड़ेगा? कॉम्पिटिटर लड़ेंगे, क्योंकि उनको मालूम है इंडस्ट्री लीडर ने कम भी कर दिया तो वो बोलते हैं मेरा क्या जा रहा है, हार्वेस्ट जितना निकल रहा उतना तो निकाल लूं। ओके, तो डेफिनेटली दिस कॉन्सेप्ट कम्स इनटू पिक्चर। थर्ड, फिक्स्ड कॉस्ट, ये कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश करो और इसका मसाला समझना। ओके, इफ ऑलरेडी फिक्स्ड कॉस्ट इज रिकवर्ड, अगर मेरा फिक्स्ड कॉस्ट रिकवर्ड हो गया उसके बाद भी इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल है, जिसका एग्जांपल मैं हमेशा ऐसा देता हूं, ओके सपोज दिस रूम इज ऑन रेंट, ओके आई एम टेकिंग ए लेक्चर एंड मेरा लेक्चर सुबह 7 से लेकर 2 है, उसके बाद रूम रेंट निकल गया ना, ओके खत्म हो गया मेरा। ओके, अब 2 बजे बाद तो क्लास रूम फ्री है, मतलब ये रूम फ्री है, अब मेरे को बताओ क्या ये 2 बजे के बाद के लिए क्या मेरे को एडिशनल रेंट देना पड़ेगा? नहीं। तो मेरे को बताओ अगर मैं 2 बजे के बाद कोई भी सब्जेक्ट लूंगा क्या मैं उस सब्जेक्ट का कॉस्ट कम कर सकता हूं, प्राइस कम कर सकता हूं? आंसर इज यस, क्योंकि इसमें फिक्स कॉस्ट लगने वाला नहीं है, यही इन लोग ने लिखा हुआ है। अब मेरे को बताओ अगर मैंने ऐसा किया और वो प्रोडक्ट मतलब देखो एक प्रोडक्शन कैपेसिटी है ऑलरेडी मैंने चला लिया, उसके बाद और प्रोडक्शन कैपेसिटी अवेलेबल है, फिक्स कॉस्ट रिकवर हो चुका है, तो जो एडिशनल प्रोडक्शन कैपेसिटी अवेलेबल है वो मेरे को बताओ वो प्रोडक्ट बनाऊंगा तो किस पे बेचूंगा मैं? फिक्स कॉस्ट ऐड करूंगा या वेरिएबल कॉस्ट से ज्यादा प्रॉफिट मैं लगा के बेच दूंगा? आप इमेजिन करो भाई, प्रॉफिटेबिलिटी कम कर रहा हूं ना इंडस्ट्री की, इंडस्ट्री का कॉम्पिटिशन बढ़ रहा ना मालिक। ओके, दिस इज व्हाट यू नीड टू अंडरस्टैंड व्हेन वी आर डिस्कसिंग अबाउट फिक्स्ड कॉस्ट। आई होप फिक्स्ड कॉस्ट समझ में आया मालिक, फिक्स्ड कॉस्ट का मसाला समझ में आएगा, याद रहेगा अभी। ओके, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जिट बैरियर। ओके, जैसे एंट्री बैरियर था वैसे एग्जिट बैरियर है। एग्जिट बैरियर मतलब क्या होता है मालूम है क्या? एग्जिट बैरियर मतलब इंडस्ट्री छोड़ के निकलना, टू लीव द इंडस्ट्री। इफ टू लीव द इंडस्ट्री इज ईजी, इंडस्ट्री प्रॉफिटेबिलिटी विल इंक्रीज, बट इफ इंडस्ट्री लीविंग इज नॉट ईजी, एग्जिट बैरियर आर देयर, ओके प्रॉफिटेबिलिटी विल रिड्यूस। ओके, दैट इज वेरी कॉमन सेंस। सर वाई? एग्जाम्पल, इफ सपोज आई एम इन वन इंडस्ट्री वेर आई हैव इनकर 10 lakhs रुपीज फॉर मशीन्स, ओके एंड नाउ आई एम मेकिंग लॉसेज, आई वॉन्ट टू लीव द इंडस्ट्री एंड आई एम सेइंग एनीबडी परचेजिंग दिस 10 lakh, ओके मेनी कस्टमर आई एम गेटिंग बट कस्टमर इज सेइंग आई विल पे ओनली 50,000। अब टेल मी, ओके फॉर 10 लैक्स आई एम पेइंग 50,000 ओनली, आई विल बी गेटिंग 50,000, आई विल नॉट सेल ना, आई विल बी स्टेइंग इन इंडस्ट्री एंड बिकॉज आई एम स्टेइंग इन इंडस्ट्री प्रॉफिटेबिलिटी विल बी रिड्यूस्ड। आई होप एवरीबॉडी क्लियर। ओके मालिक, फिक्स कॉस्ट वापस समझाइए मालिक। देखिए फिक्स कॉस्ट अगर मेरा फैक्ट्री है, फैक्ट्री का फिक्स कॉस्ट है और मेरी 7 से लेकर 2 बजे तक फैक्ट्री चल रही है, 7 से 2 फैक्ट्री चल रही है और मेरी फिक्स कॉस्ट की रिकवरी हो गई है। ओके, आफ्टर 2 PM माई फैक्ट्री इज एम्प्टी, माई फैक्ट्री इज एम्प्टी। ओके, नाउ टेल मी इफ आई एम यूजिंग आफ्टर 2 PM to 9 PM विल आई इनकर अगेन फिक्स कॉस्ट, विल आई इनकर रेंट अगेन? नहीं ना। ओके, सो नाउ टेल मी इफ आई एम नॉट इनकरिंग रेंट, तो इफ आई मैन्युफैक्चर एनीथिंग ड्यूरिंग दिस टाइम, ओके विल आई ऐड द फिक्स कॉस्ट? नो, एंड टेक्निकली इफ आई एम नॉट एडिंग द फिक्स कॉस्ट, तो दिस पर्टिकुलर प्रोडक्ट विच इज मैन्युफैक्चर ड्यूरिंग 2 to 9 PM विल बी ऑन वेरिएबल कॉस्ट ओनली। ओके, आई विल एड सम प्रॉफिट मार्जिन, ओके देन आई विल रिड्यूस द प्राइस, एंड इफ आई रिड्यूस द प्राइस डोंट यू थिंक आई एम रिड्यूस, डेफिनेटली प्रॉफिटेबिलिटी इज रिड्यूस ऑफ द इंडस्ट्री। आई होप वर्षिता क्लियर समझ में आया क्या? प्रॉफिटेबिलिटी इज रिड्यूस ना बिकॉज ऑफ फिक्स कॉस्ट। सर ओन वर्ड्स में लिख सकते हो? खुशी जी आपने पूछा ओन वर्ड्स में लिख सकते हो, लिख सकते हो लेकिन इंटरप्रिटेशन वही होना चाहिए ना। ओन वर्ड्स लिखो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ओन वर्ड्स में पॉइंट इंटरप्रिटेशन वही होना चाहिए जो मैं बोल रहा हूँ, यही आपका मसाला है। तो मसाला एग्जैक्टली एज इट इज लाइन कौन लिखेगा, लेकिन इन मसाला लिखते हो फिक्स कॉस्ट में आपको ये लिखना है कि इफ फिक्स कॉस्ट की रिकवरी हो गई है आफ्टर दैट वी आर यूजिंग दैट कैपेसिटी ओके मोर द प्राइस वॉर कैन स्टार्ट टेक प्लेस ना, तो आपको उसके इंटरप्रिटेशन वैसे रखना है। एग्जिट बैरियर का समझ में आया मालिक? एग्जिट बैरियर एवरीबॉडी क्लियर? एग्जिट बैरियर रहा तो क्या होगा? एग्जिट बैरियर रहा तो मां कसम खत्म है, आई विल नॉट लीव द इंडस्ट्री, तो प्रॉफिटेबिलिटी विल गो डाउन। ओके, एग्जिस्टिंग कंपनी का लॉस सस्टेनिंग कैपेबिलिटी भी न्यू एंट्रेंट को डिस्करेज करने का एक फैक्टर हो सकता है, हो सकता है, पर अपन न्यू एंट्री की बात ही नहीं कर रहे ना, न्यू एंट्री कैनॉट बी डिस्कस इन राइवलरी ना, न्यू एंट्री इज अदर फैक्टर, राइवलरी मतलब एग्जिस्टिंग कंपनी। ओके, और जो आपने बोला कि भाई राइवलरी की वजह से न्यू एंट्री रुक रही है, तो वो आप इसमें से कोई कारण देख लो, उसमें से बैठ जाएगा। ओके, ये वाले पॉइंट पे सर, एग्जिट बैरियर मतलब मैं इंडस्ट्री छोड़ नहीं पा रहा हूं, तो मेरे को बताओ मैं इंडस्ट्री छोड़ नहीं पा रहा हूं तो मेरे को बताइए मेरा क्या होगा? मेरे को बताओ इंडस्ट्री छोड़ नहीं पा रहा हूं तो मैं मैन्युफैक्चर करते ही बैठूंगा, मैं अभी भी गुड्स बेचूंगा, सस्ते में बेचूंगा, व्हाटएवर नुकसान करके बेचूंगा, तो व्हाट इज हैपनिंग? द प्रॉफिटेबिलिटी इज रिड्यूस ना, इंडस्ट्री की प्रॉफिटेबिलिटी, हर जन को प्रॉफिट्स कम मिलेगा ना मालिक, तो एग्जिट बैरियर की वजह से प्रॉफिट्स कम होते हैं मालिक, एग्जिट बैरियर की वजह से इंडस्ट्री में कंपटीशन रहने वाला है। एग्जिट बैरियर नहीं है तो छोड़ के जाना आसान है इंडस्ट्री में, तो प्रॉफिट्स बढ़ते जाएगा लोगों का, लेकिन क्योंकि एग्जिट बैरियर रहे, ओके छोड़ के जाना मुश्किल है। आई होप अभी क्लियर मालिक, एग्जिट बैरियर क्लियर मालिक।
ओके, तो आई होप ये पॉइंट क्लियर. एंड प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन, नाउ प्लीज अंडरस्टैंड डिफरेंशिएशन, इसके लिए आपको चैप्टर 4 का थोड़ा सा बेस नॉलेज चाहिए. डिफरेंशिएशन एंड कॉस्ट लीडरशिप, डिफरेंशिएशन मतलब मैं कुछ हटके दे रहा हूं, आई एम गिविंग सम डिफरेंट, आई एम गिविंग डिफरेंट. नाउ इन डिफरेंस, ओके, आई विल बी चार्जिंग विच प्राइस, प्रीमियम प्राइस. विच प्राइस बेटा? प्रीमियम प्राइस. नाउ टेक्निकली स्पीकिंग व्हेन आई एम चार्जिंग प्रीमियम प्राइस, ओके, इवन इफ आई इंस्टेड ऑफ सेलिंग 100 इफ आई सोल्ड 10 तो भी मेरे को प्रॉफिट ज्यादा आएगा. देखो कैसा होता है, कॉस्ट लीडर क्या करता है, 100 बेचेगा और प्रॉफिट कमाएगा, और डिफरेंशिएशन वाला क्या करेगा, 10 बेचेगा और उतना ही प्रॉफिट कमाएगा. तो मेरे को बताओ डिफरेंशिएशन के लिए अगर 10 ही बिक रहा है तो भी क्या उसके लिए ग्राउंड है इंडस्ट्री छोड़ने का? नहीं, वो बोलता है मेरा 10 भी जा रहा है तो प्रॉफिट कमा रहा है ना भाई. अभी एग्जाम्पल है, मैं क्लासेस ले रहा हूं और एक पर्टिकुलर पर्सन है वो प्राइवेट ट्यूशन दे रहा है. अब मेरे को बताओ मेरे क्लासेस में, ओके, 500-600 टोटल, अभी अभी जो दिसंबर वाली बैच होगी 400-500 लोग रहेंगे. अब 400-500 का जो प्रॉफिटेबिलिटी आ रही है, ओके, आप उसमें फीस अपनी 5,000-6,000, ओके, अलग अलग रहेगी स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट की, 6,000-5,000 डिपेंडिंग ऑन सिनेरियो. लेकिन ओके, एक पर्टिकुलर पर्सन है हु इज गिविंग ए प्राइवेट ट्यूशन, ही इज गिविंग ओनली प्राइवेट ट्यूशन टू 10 पीपल एट ए टाइम, एंड दिन में वो 3-4 बार प्राइवेट ट्यूशन देता है, यानी 50 लोग लेता है, लेकिन हर प्राइवेट ट्यूशन वाले की फीस लेता है 1,00,000 रुपया. मेरे को बताओ काम खत्म है ना, तो वो क्या बोल रहा है, वो बोल रहा है भाई मेरे को क्या दिक्कत है, मेरे को क्या दिक्कत है भाई, डिफरेंशिएशन दे रहा हूं, मेरी बेनिफिट हो रही है, तो कम भी बिका, सेल्स कम भी हुआ उसका, तो कोई दिक्कत है क्या उसको? तो मेरे को बताओ क्या वो इंडस्ट्री छोड़ के जाएगा क्या? नहीं. तो इंडस्ट्री छोड़ के नहीं गया तो प्रॉफिटेबिलिटी, इंडस्ट्री की प्रॉफिटेबिलिटी कमी होने वाली है ना. अपन क्या डिस्कस करें, मैं वापस बता रहा हूं, ये 6 पॉइंट में हम देख रहे हैं इंडस्ट्री की प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ती नहीं है, इंडस्ट्री की प्रॉफिटेबिलिटी राइवलरी की वजह से कम होती है. तो राइवलरी की वजह से इंडस्ट्री प्रॉफिटेबिलिटी कम क्यों हो रही है, वो डिस्कशन पॉइंट आ रहा है मालिक. आई होप एवरीबॉडी क्लियर. तो डिफरेंशिएशन रहा तो वो छोड़ेगा ही नहीं, वो बोल रहा है जाने ना यार 10 बच्चों में कमा लूंगा, रे 10 बच्चों में ज्यादा कमा लूंगा मैं, मेरे लिए परवरता है 10 बच्चे. पर वो 10 बच्चे अगर उसको नहीं लेता तो 10 बच्चे अपने पास आते, तो इंडस्ट्री की जो लोगों की प्रॉफिटेबिलिटी वो बढ़ जाती थी, लेकिन वो डिवाइड हो गई मालिक. एंड लास्ट पॉइंट है, अगर इंडस्ट्री का स्लो ग्रोथ आ गया, आई होप स्लो ग्रोथ आपको मालूम होगा, इंडस्ट्री की ठुक गई, इंडस्ट्री का स्लो ग्रोथ आ गया, अभी बहुत ज्यादा वॉल्यूम में लोग नहीं आ रहे, ओके, थिंक लॉजिकली. अब मेरे को बताओ, मेरे को नए कस्टमर तो मिलने वाले नहीं है, तो हम किसी एक दूसरे के कस्टमर काटेंगे. ओके, इफ आई एम नॉट गेटिंग एनी न्यू कस्टमर, व्हाट आई विल डू, आई विल कट शॉर्ट द कस्टमर ऑफ द कॉम्पिटिटर ओनली, आई विल बी गिविंग सम ऑफर्स, देन कॉम्पिटिटर विल गिविंग ऑफर्स, देन आई विल बी गिविंग मोर ऑफर्स, ऑफर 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 ऑफर, एंड अल्टीमेटली मां कसम. ओके, तो स्लो ग्रोथ में अल्टीमेटली प्रॉफिटेबिलिटी और कम हो जाती है, बिकॉज यहां पर कोई भी नया मार्केट नहीं होता, वी डोंट हैव एनी न्यू मार्केट, एंड वी एक्चुअली ब्रेक डाउन ईच अदर मार्केट्स. दीज आर द 6 फैक्टर्स नीड टू बी टेकन केयर ऑफ. आई होप एवरीबॉडी क्लियर मालिक. LDR क्वेश्चन सर, रीजन RTP. तो टेक्निकली आप देखोगे दोनों पेज LDR है मालिक, दोनों पेज मतलब इन शॉर्ट मैं बताऊं 5 फोर्सेस है ना, पूरा अच्छे से कर लो, बिकॉज ये फ्रीक्वेंटली RTP में आता है, और ये पता नहीं साला एक क्वेश्चन क्रैक हो गया ना, ये सही क्वेश्चन है भाई साहब, ये आपको पूरे मार्क्स देके जाएगा, इट विल गिव ए कंप्लीट मार्क्स, इट विल नॉट रिड्यूस योर मार्क्स, दैट फॉर श्योर. तो दिस पर्टिकुलर वैल्यू चेन एनालिसिस के बाद 5 फोर्सेस के पॉइंट आप ध्यान रख के, 5 फोर्सेस में क्वेश्चन वापस रिपीट कर देता हूं. 5 फोर्सेस में फर्स्ट क्वेश्चन इज 5 फोर्सेस, सेकंड इज व्हाट आर द स्टेप्स इन्वॉल्व इन 5 फोर्सेस, थर्ड इज व्हाट आर द बैरियर्स इन न्यू एंट्री, फोर्थ एंड फिफ्थ इज MCQ, बार्गेनिंग पावर ऑफ बायर के पॉइंट बताइए, बार्गेनिंग पावर ऑफ सेलर्स के पॉइंट बताइए, एंड द राइवलरी के ओके फैक्टर्स बताइए जिसकी वजह से इंडस्ट्री प्रॉफिटेबिलिटी कम हो रही है, इट इज रिड्यूसिंग इंडस्ट्री प्रॉफिटेबिलिटी. तो इट हैज बीन फॉलोड इन 6 पॉइंट्स एज सच. ओके, एंड थ्रेट ऑफ सब्सिट्यूट्स एक बार पढ़ लीजिए, सब्सिट्यूट का कॉन्टेक्स्ट रहा तो कॉन्सेप्ट खत्म कर लीजिए मालिक. याद रख सकते आपके पास कोई शॉर्ट फॉर्म है तो शॉर्ट फॉर्म से आप याद रखिए, मेरा सीक्वेंस पढ़ाने का तरीका अलग होता है, मैं बहुत रेयरली शॉर्ट फॉर्म यूज करता हूँ, आप देखना मैंने कल पोज यूज किया था वो स्टार्टिंग में, वो इसमें क्या था, बहुत रेयरली शॉर्ट फॉर्म्स रहते मेरे, और शॉर्ट फॉर्म्स का दिक्कत क्या था मालूम है क्या, शॉर्ट फॉर्म सब याद आ जाते हैं, फुल फॉर्म उसका मसाला क्या रखना वो याद रखने में मुश्किल हो जाती है, इसलिए आई ऑलवेज रेयरली. सेकेंड थिंग, इफ यू हैव सीन वेन एवर आई एम यूजिंग, ओके, दोज हू आर ऑलरेडी माई स्टूडेंट दे आर ऑलरेडी अवेयर, ओके, आई ऑलवेज यूज द सीक्वेंस ऑफ मॉड्यूल. Okay, example, if you remember, we have discussed the barriers in new entry. I'm just taking 2 minutes here. Okay, barriers in new entry. What are the barriers in new entry? First is capital requirement. Second is economies of scale. Third scenario is product differentiation. Fourth is switching cost. Fifth is brand. Sixth is access to distribution channels. Seventh is your aggressive retaliation. So technically, this all 7 points is in sequence of module.
तो व्हाट इज द बेनिफिट ऑफ द सच काइंड, मतलब व्हाट एवर यू हैव स्टडीड टिल नाउ, ओके कंपेयर इट आउट, इट इज अ सीक्वेंस कंप्लीटली विद मॉड्यूल. सो सपोज इफ आई एम एन राइट एग्जामिनी, ओके आई एम राइटिंग द आंसर, एंड इफ आई एम राइटिंग इन द आंसर ऑफ सीक्वेंस ऑफ मॉड्यूल, 100% एग्जामिनर हु इज चेकिंग ऑन द बेसिस ऑफ मॉड्यूल विल बी डेफिनेटली मोर कंफर्टेबल वाइल गिविंग द मार्क्स. So that gives the preference. So both rarely I change it out. Okay, and if you want a shortcuts, you can use your own shortcuts, no problem. But my main agenda right now in revision lectures is conceptually आपको समझ में आ जाए और उसको याद रखने का एक छोटा सा तरीका रहेगा अपने अपने flow में, वो अपन करते रहेंगे मालिक. I hope everybody clear. Threat of substitute में substitutes threat of substitutes पर shift हो जाएंगे. हाँ substitute मतलब substitute पे shift हो जाएंगे. Example, okay देखो substitute पे shift. अभी चाय है, चाय की जगह substitute क्या हो गया, coffee. ओके तो आप सब्सिड्यूट की तरफ शिफ्ट हो सकते हो. अच्छा मेरे को बताओ बेस्ट ऑप्शन, ओके पैसा है मेरे पास तो मैं क्या कर सकता हूँ, दो चीज, इन्वेस्टमेंट या ट्रैवल. तो ट्रैवल इज नथिंग बट ए सब्सिड्यूट फॉर इन्वेस्टमेंट. ओके ट्रैवल के लिए सब्सिड्यूट इन्वेस्टमेंट है या इन्वेस्टमेंट के लिए सब्सिड्यूट है ट्रैवल. तो अभी मेरे को बताओ अगर कोई एक म्यूचुअल फंड है तो दूसरा म्यूचुअल फंड कंपनी बोलेगा यार वो मेरा कॉम्पिटिटर है, वो राइवलरी हुआ, लेकिन ट्रैवल कंपनी उसकी सब्सिड्यूट है, उसका थ्रेट है ना, क्योंकि एक आदमी आ रहा है बोल रहा है इन्वेस्टमेंट कर, वो बोलता है और दूसरा उसको बोल रहा है इन्वेस्टमेंट करके क्या कर लेगा, एक दिन मर जाएगा, सारे पैसे इधर ही रह जाएंगे, जिंदगी ना मिलेगी दोबारा घूम ले, ऐसा ही होगा ना. ट्रैवल वाला ऐसे ही ऐड करता है ना, ट्रैवल वाला तो ऐसे ही ऐड कर लेगा लिव इन टूडे, ओके ये करेगा. इन्वेस्टमेंट वाला बोलेगा लिव इन टूडे, यू गॉन यू डन, ओके नो मनी एट लेटर ऑन. ओके तो इस तरह से आपको समझना पड़ेगा, ये सब्सिट्यूट है लेकिन ये इंपैक्ट कर रहे हैं ना अपने प्राइसिंग में. अभी मेरे को बताओ ट्रैवल वाला क्या बोलेगा, अच्छा ये महंगा पड़ रहा है ठीक है काम करो थोड़ा सस्ता कर देता, ओके ये कर लीजिए. एंड दैट्स हाउ द कॉन्सेप्ट वर्क्स मालिक. तो थ्रेट ऑफ सब्स्टिट्यूट है, ओके एक बार गो थ्रू कर लिया तो ठीक है, नॉट बिग डील, एमसीक्यू के लिए हो सकता है ये कॉन्सेप्ट मालिक, ध्यान रखना. ओके क्लब महिंद्रा एंड म्यूचुअल फंड, कोटक म्यूचुअल फंड, परफेक्ट. ओके बट वही है इन्वेस्टमेंट एंड ट्रेवल और होटल इंडस्ट्री समथिंग लाइक दैट. ओके तो आई होप फाइव फोर्सेस क्लियर है मालिक. फाइव फोर्सेस रट लो, वर्स्ट केस नहीं भी आया तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन याद इट इज ओके टू स्पेंड टाइम ऑन पर्टिकुलर पॉइंट. ओके बैरियर एंट्री वाला आपने वो करा, एक बार फिर से करो, क्या करो एक बार, क्या करो क्या करा मैंने, अच्छा वो ऐसा सबसे पहला ऐसा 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 पैसा पैसा कैपिटल रिक्वायरमेंट, फिर ऐसा होता है इसको बोलते हैं इकोनॉमीज ऑफ स्केल. ओके जैसा जैसे एक्सपीरियंस बढ़ेगा कॉस्ट पर यूनिट कम होगी. थर्ड सिनारियो, ओके इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट, अलग है कुछ अलग, इसको बोलते हैं प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन. फोर्थ सिनारियो स्विच करना स्विचिंग कॉस्ट. फिफ्थ सिनारियो, यस मैन ब्रांड आइडेंटिटी. सिक्स सिनारियो, एक्सेस टू डिस्ट्रीब्यूशन चैनल. एंड सेवन सिनारियो इज बेसिकली लास्ट वन, दैट इज कॉल्ड मोदी जी एग्रेसिव रिटालिएशन. तो इसको जब यूट्यूब पे डाल दोगे तो उसका क्लिप निकाल लेना, देख लेना मालिक, बात खत्म. तो मालिक तो आई होप ये वाली कहानी क्लियर है सबके लिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है. अब बढ़ते हैं आगे, इंडस्ट्री अट्रैक्टिव होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए. एक क्वेश्चन है, ओके एक पढ़ा हुआ क्वेश्चन है अपने सिलेबस का, ओके तो पढ़ा हुआ ही और पढ़ा हुआ ही है. ओके तो ये पढ़ा हुआ है, एक बार रीड मारने का एंड गो थ्रू करने का, लेकिन ये क्वेश्चन का आंसर क्या, मतलब ये क्वेश्चन क्या हो सकता है, क्वेश्चन है वेदर इंडस्ट्री इज अट्रैक्टिव और नॉट, इट डिपेंड्स ऑन मल्टीपल फैक्टर्स. तो मल्टीपल फैक्टर्स क्या है, सबसे पहला क्या इंडस्ट्री वायबल है, क्या इंडस्ट्री प्रॉफिटेबिलिटी रह सकती है, क्या इंडस्ट्री फेवरेबल है या अनफेवरेबल है, कॉम्पिटिटिव पोजिशन ऑफ उस ऑर्गेनाइजेशन उस इंडस्ट्री में क्या है, ओके वल्नरेबिलिटीज है क्या उसमें, राइवल्स की कोई वीक राइवल्स है उसकी वल्नरेबिलिटी कुछ है क्या, क्या कंपनी अपने आप को डिफेंड कर पाएगी क्या, ओके वहां पर रिस्क और अनसर्टेनिटी कितना है, एंड सीवियरिटी ऑफ प्रॉब्लम कंफ्रंटिंग इंडस्ट्री एज ए होल, यानी पूरी इंडस्ट्री कब खत्म कैसे हो सकती है, यह पॉइंट भी आपको देखना है. एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट कंटिन्यूड पार्टिसिपेशन इंडस्ट्रीज, ओके इंपॉर्टेंटली फर्म्स एबिलिटी. तो टेक्निकली ये फैक्टर्स है जिससे वेदर वी शुड गो अहेड विद इंडस्ट्री और नॉट. वायबल मतलब वेदर इट इज फीजिबल, ओके अपन जितना पैसा डालेंगे क्या इंडस्ट्री से उतना पैसा निकलेगा कि नहीं. Viability मतलब feasibility, profitability, okay, profits निकल सकता है कि नहीं. Unfavorable, competitive position, vulnerabilities of weaker rivals, दूसरे जो rivals है उसकी vulnerability क्या है, तो weakness क्या है, तो अपने को समझ में आएगा, फिर अपन उसको strength में convert कर सकते हैं. क्या हम अपने आप को defend कर पाएंगे क्या, क्या वहां पर risk and uncertainty है क्या industry का, industry का भी तो risk and uncertainty है, मेरे को बताओ. ओके डीजल और पेट्रोल कौन सी risk, कौन सी uncertainty होगी, अभी पेट्रोल वाली कार तो ओके ही है अभी भी चल रही है, लेकिन डीजल की तो uncertainty आ चुकी है. ओके ये वाला concept आपको समझना जरूरी है. That's what industry डीजल इंडस्ट्री के लिए तो अनसर्टेनिटी है, अभी भले ही ट्रक्स वगैरह चल रही है और पुरानी कार चल रही है, ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम मां कसम एक दिन बंद हो जाएगा भाई साहब. ओके प्रॉब्लम द सीवियरिटी ऑफ प्रॉब्लम्स कंफ्रंटिंग इंडस्ट्री एज ए होल, यानी अब मेरे को बताओ ईवी के लिए तो पूरी इंडस्ट्री को प्रॉब्लम क्या हो रही है, चार्जिंग स्टेशन वन ऑफ द बिगेस्ट प्रॉब्लम. कार प्रॉब्लम नहीं है, ईवी का कार प्रॉब्लम नहीं है, उनके चार्जिंग स्टेशन प्रॉब्लम है, उनका एक्सपीरियंस प्रॉब्लम है, आधे चार्जिंग स्टेशन ऐसे ही पड़े हुए धूल से पड़े हुए, ओके आधे जिनको मालूम ही नहीं है, इंडस्ट्री का प्रॉब्लम आ रहा है ना अभी से, इसे पूरी इंडस्ट्री की इंपैक्ट हो रही है ना. अरे मैं खुद टाटा ईवी लिया हुआ, टाटा ईवी बेच भी दिया भाई साहब मैंने, ओके इतना फ्रस्ट्रेशन आ गया भाई साहब मेरी जिंदगी में, टाटा ईवी बेच दिया मैंने, टोयोटा हाइराइडर हाइब्रिड लिया वापस, ओके भाई नुकसान में भी गया लेकिन उसकी वजह से फंस गया था, चार्जर फंस गया भैया निकलने का तैयार नहीं, मां कसम दिमाग खराब हो गया.
अबे यार ये लोग ऐसे चार्जर बना ऐसे करेगा तो कैसा होएगा, कैसा इंडस्ट्री चलेगा? तो भाई ये पॉइंट है. ओके, सीवियरिटी ऑफ प्रॉब्लम्स व्हिच इज रिस्पेक्ट टू फोकस ऑन इंडस्ट्री एज ए होल एंड कंटिन्यूड पार्टिसिपेशन ऑफ इंडस्ट्री इन इंडस्ट्रीज एड इंपॉर्टेंटली, मतलब आरएनडी कितना करती है इंडस्ट्री में, आरएनडी कितना इंडस्ट्री को चलाने के लिए, आगे चलाने के लिए क्या है. सर फ्यूचर में ईवी चार्जिंग स्टेशन का बिजनेस कैसा रहेगा? ओके, देख लो आप करके, देख लो कैसा रहेगा, आप करके बता देना मेरे को. अगर अच्छा रहा तो अगले बैच में समझा दूंगा, अच्छा है नहीं रहा तो ठीक है मैं अगले बैच में बता दूंगा. नहीं है जोकिंगली बट टू द एक्सटेंट, अपने इंडिया में इंफ्रास्ट्रक्चर इज द बिगेस्ट प्रॉब्लम, इट इज नॉट अबाउट बिजनेस. उसको मेंटेनेंस ही सबसे बड़ा प्रॉब्लम है यार, मेंटेनेंस प्रॉब्लम है. ओके, और ईवी चार्जर स्टोरी है जैसे, अरे ईवी चार्जर स्टोरी सेपरेट फैन, अरे मतलब मैं बोल रहा हूँ, और ईवी के बहुत सारे लोग पागल है ईवी के पीछे, आज भी बोलेंगे, लेकिन वो पागल नहीं है, वो प्रॉब्लम है कि उन्होंने खरीदी है इसीलिए उनको बोलना पड़ रहा है कि वो अच्छी गाड़ी है. ऑप्शन नहीं है क्योंकि बिक भी नहीं रही है वो. अरे मैं कसम बोल रहा हूँ, 20 में खरीदा 10 में बेचा मैंने, ये सिनारियो था, ये हालत था, बिक ही नहीं रही थी. अबे मतलब वो बिकने का और एक प्रॉब्लम, मां कसम एकदम वर्स्ट है. ओके, तो टेक्निकली आई होप ये पॉइंट क्लियर है आपके लिए, ये स्ट्रक्चर वाइज समझ में आया. सर वो उसी प्रॉब्लम को अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट करने के लिए आपको बहुत सारी चीजें देखनी पड़ेगी, ये देख सकते हैं मालिक. ओके सर, हमने 3 ईवी स्मॉल चार्जिंग बूथ बना दिया है दिल्ली में, प्रोएक्टिव, परफेक्ट. लेकिन वो ईवी चार्जिंग स्टेशन को मेंटेन करना बहुत जरूरी है, मेंटेनेंस. चार्जिंग स्टेशन बनाना काफी नहीं है, उसका मेंटेनेंस प्रॉब्लम है. स्टेशन तो भाई यार बिल्डिंग में बना देंगे, पर प्रॉब्लम है उसको मेंटेन मतलब समझ रहा है, उधर कोई पर्सन चाहिए जो ये पॉइंट है, कोई उखाड़ कर ना लेके जाए, ये आदमी को कुछ पिलाओ भाई, नशा मत कर भाई. नहीं भाई यार, इट्स नॉट करेक्ट. हाँ दिल्ली वाला है क्या? तो दिल्ली वाला नशे की जरूरत ही नहीं है ना, तो ऑलरेडी वो नशे में है. ओके, अगला पॉइंट एक्सपीरियंस कर्व. मेरे को नहीं लगता एक्सपीरियंस कर्व का कॉन्टेक्स्ट, इकोनॉमीज ऑफ स्केल वाला कॉन्सेप्ट इज नथिंग बट एक्सपीरियंस कर्व मालिक. एक्सपीरियंस कर्व में क्या होता है, जितना ज्यादा एक्सपीरियंस आएगा कॉस्ट पर यूनिट कम होगा, और जितना ज्यादा एक्सपीरियंस होगा इकोनॉमिक स्केल अचीव होगा मालिक. ओके, तो द इंप्लीकेशन इज दैट लार्जर फर्म्स इन इंडस्ट्री वुड टेंड टू हैव लोअर कॉस्ट पर यूनिट. एक्सपीरियंस कर्व रिजल्ट्स फ्रॉम वैरायटी ऑफ फैक्टर्स सच एज लर्निंग इफेक्ट, इकोनॉमिक ऑफ स्केल, प्रोडक्ट रीडिजाइन, टेक्नोलॉजिकल इंप्रूवमेंट. ये सब बड़ी कंपनी कर सकती है, छोटी कंपनी के पास ये सब नहीं होता है. एक्सपीरियंस कर्व छोटी कंपनी के पास नहीं होता है, छोटी कंपनी के पास एक्सपीरियंस कर्व नहीं होता है, उसको बड़ी कंपनी के साथ मर्ज होना होता है, देन इट कम्स विद एन एक्सपीरियंस कर्व मालिक. एक्सपीरियंस कर्व हैज फॉलोइंग फीचर्स. ओके, रटने वाला पॉइंट. ओके, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन ग्रो होता है, एक्सपीरियंस आता है. एक्सपीरियंस में प्रोवाइड एन एडवांटेज ओवर कंपटीशन, दैट फॉर श्योर. एंड लार्ज एंड सक्सेसफुल ऑर्गेनाइजेशन प्रोसेस हैज स्ट्रॉन्गर एक्सपीरियंस इफेक्ट. ओके, और एक्सपीरियंस कर्व का डायग्राम मेरे ख्याल से सबको पता होगा. ओके, यहां से चालू होगा और यहां पर होगा, इसका मतलब कॉस्ट पर यूनिट जो होगा सबसे सस्ता हो जाएगा. तो जब इनिशियल अपन मैन्युफैक्चरिंग चालू करते हैं कॉस्ट पर यूनिट ज्यादा होता है, ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम कॉस्ट पर यूनिट कम हो जाएगा वंस यू गेट द एक्सपीरियंस मालिक. ओके, दैट इज योर पॉइंट. वैल्यू क्रिएशन, क्या हमने प्रोडक्ट में वैल्यू देना चाहिए? आंसर इज यस. ओके, अगला एक पेज तो खाली आपने पढ़ के खत्म कर देना, ज्यादा हेडेक नहीं करना फ्रॉम क्वेश्चन पॉइंट ऑफ व्यू. कस्टमर कौन है, कंज्यूमर कौन है, वैल्यू क्रिएशन क्या है. ओके, देखो आप एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट का प्राइस दे रहे हो, अब ये प्राइस के ऊपर जो आपको मिलेगा ना उसको बोलते हैं वैल्यू क्रिएशन. अब टेक्निकली आप समझने कोशिश करो. ओके, मैंने आपको एक प्रोडक्ट बेचा, दैट इज कॉल्ड एसएम का प्रोडक्ट, इसकी एक कॉस्ट थी मेरे लिए, कॉस्ट में मैंने थोड़ा सा प्रॉफिट ऐड किया, वो प्रॉफिट इज नथिंग बट ए प्राइस तुम्हारे लिए. अब ये प्राइस के हिसाब से आपको प्रोडक्ट मिल रहा है तो ठीक है, आप बोल रहे हो इट्स ओके, लेकिन प्राइस से ज्यादा और आपको एडिशनल बेनिफिट्स मिल रहे होंगे तो डेफिनेटली इट इज कॉल्ड ए कॉन्सेप्ट ऑफ वैल्यू क्रिएशन. और इसका एग्जांपल, बेस्ट एग्जांपल दे सकता हूं जो अभी मैं कर रहा हूं, इट इज नथिंग बट ए वैल्यू क्रिएशन फॉर यू. ये वैल्यू क्रिएशन का कॉन्सेप्ट है, बिकॉज एडिशनली यू आर गेटिंग, जो जो चीजें एडिशनली आपको मिलती जाएगी, जो एडिशनली पॉइंट मिलते जाएगा क्योंकि आपने एक प्राइस दी है, प्राइस के ऊपर जो रहेगा. तो 3 चीजें आपको याद रखनी है, प्रोडक्ट में होता है कॉस्ट, प्रोडक्ट में होती है प्राइस, और प्रोडक्ट में होती है वैल्यू क्रिएशन. तो मेरे को बताओ वैल्यू क्रिएशन किसके ऊपर होता है, कॉस्ट के ऊपर या प्राइस के ऊपर? प्राइस के ऊपर. और प्राइस किसके ऊपर होनी चाहिए? कॉस्ट के ऊपर. दिस इज हाउ द स्ट्रक्चर वर्क्स. तो एक पर्टिकुलर सेलर है उसके लिए कॉस्ट लग रही है, जो बायर है उसके लिए वो कॉस्ट इज प्राइस, एंड उसके ऊपर उसको जो बेनिफिट्स मिल रहे हैं उसको हम क्या बोलते हैं? वैल्यू क्रिएशन. आई होप एवरीडे क्लियर मालिक. और कॉम्पिटेटिव एडवांटेज आने के लिए क्या करना पड़ेगा? मेरे को वैल्यू क्रिएशन देना पड़ेगा. कॉम्पिटेटिव एडवांटेज लीड्स टू सुपीरियर प्रॉफिटेबिलिटी एट द मोस्ट बेसिक लेवल. हाउ प्रॉफिटेबल कंपनी डिपेंड्स ऑन 3 फैक्टर्स: द वैल्यू कस्टमर प्लेस ऑन द कंपनीज प्रोडक्ट, द प्राइस दैट कंपनी चार्जेस फॉर प्रोडक्ट्स, एंड द कॉस्ट ऑफ क्रिएटिंग दोस प्रोडक्ट्स. आई होप एवरीडी क्लियर मालिक. तो वैल्यू क्रिएशन में कितने आइटम्स होते हैं? 3 चीजें होती है मालिक. 3 चीजें कौन सी होती है? वैल्यू कस्टमर को जो मिला, प्राइस कस्टमर ने पे किया, कॉस्ट जो अपने को बनाने को लगा. ये 3 चीजें आपको ध्यान में रखना है मालिक. And I hope everybody clear, Malik. Okay. तो
बोर्ड मालिक जी भाई मालिक, उसके बाद आता है मार्केट एंड कस्टमर। ओके, मार्केट में एक दो तीन चीजें अपन छोटी मोटी देख लेंगे, इधर अपन अंडरस्टैंड कर लेते हैं मार्केटिंग का कॉन्टेक्स्ट। मार्केटिंग में सबसे पहला एक मार्केट क्या होता है, तो इसको ध्यान रखना। मार्केट एक इंटरेस्टेड एक प्लेस होता है जहां पर इंटरेस्टेड पार्टीज यानी बायर और सेलर मिलते हैं। मार्केट फिजिकल भी हो सकता है, एमसीक्यू ध्यान रखिए, एमसीक्यू ध्यान रखिए, मार्केट वर्चुअल भी हो सकता है। ओके, ये टर्म मार्केट को ध्यान में रखना है। तो स्टॉक मार्केट कौन सा मार्केट है, फिजिकल मार्केट या वर्चुअल मार्केट? वर्चुअल मार्केट। ओके, आप सब्जी लेने जाते हो वो कौन सा मार्केट है? फिजिकल मार्केट। हाँ, सब्जी घर पे मंगाते हो वो कौन सा मार्केट है? वर्चुअल मार्केट। दैट्स ऑल टुगेदर द कांसेप्ट ऑफ मार्केटिंग। द टर्म मार्केटिंग एनकंपास अ वाइड रेंज ऑफ ऑपरेशंस इंक्लूडिंग रिसर्च, डिजाइनिंग, प्राइसिंग। मार्केटिंग में सब कुछ आ जाता है, ये लोग बताते हैं। ऑफन मार्केटिंग एक्टिविटीज कैटेगराइज इनटू फोर पीस। फोर पीस याद रख लेने का, फोर पीस में क्या क्या आता है? प्रोडक्ट, प्लेस, प्राइस एंड प्रमोशन। ये चार चीजें होती है फोर पीस में। प्रोडक्ट क्या है आपका, प्राइस क्या है, प्लेस क्या है और प्रमोशन क्या रहेगा, ये आपको ध्यान में रखना है। मार्केटिंग दो तरह की हो सकती है, एक है प्रोडक्ट प्रोडक्शन ओरिएंटेड और एक है सोल सेल्स ओरिएंटेड बिजनेस। जब मैं बोल रहा हूं प्रोडक्शन ओरिएंटेड है, ओके, तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, लो प्राइस चार्ज करेंगे आपको। और सेल्स ओरिएंटेड है, इसका मतलब हम एडवर्टाइज करके आपसे प्राइस हाई लेंगे लेकिन आपको बेनिफिट ज्यादा बताएंगे। ओके, तो मेरे को बताओ प्रोडक्शन ओरिएंटेड और सेल्स ओरिएंटेड मार्केटिंग दोनों में डिफरेंस क्या होगा? अगर सेल्स ओरिएंटेड बिजनेस है मेरा और प्रोडक्शन ओरिएंटेड बिजनेस है, प्रोडक्शन ओरिएंटेड बिजनेस है मतलब मैं मार्केटिंग ज्यादा नहीं कर रहा हूं, जितना कॉस्ट आ रहा है उसके ऊपर थोड़ा मार्जिन ऐड कर रहा हूं और मैं आपको भेज देता हूं, तो सबसे सस्ते में मिल रहा है। लेकिन अगर ये सेल्स ओरिएंटेड बिजनेस है तो 101% मैं इस पे मार्केटिंग कॉस्ट ऐड करूंगा और उसके बाद आपको बेनिफिट्स, मतलब कहीं ना कहीं आपका प्राइस किस में ज्यादा होगा मेरे को बताओ, प्रोडक्शन ओरिएंटेड बिजनेस में या मार्केटिंग ओरिएंटेड बिजनेस में? मार्केटिंग ओरिएंटेड बिजनेस में। सेल्स ओरिएंटेड बिजनेस में आपका प्राइस ज्यादा होगा, प्रोडक्शन ओरिएंटेड बिजनेस में आपका प्राइस कम होगा। तो ये पॉइंट आपके मार्केटिंग के कॉन्टेक्स्ट में आ जाता है। ओके, तो ये कॉन्सेप्ट आ जाता है। एमसीक्यू थियरी एज सच नहीं है एक्सपेक्टेड, एमसीक्यू कॉन्टेक्स्ट से ही याद रख लेने का, ज्यादा हेडेक नहीं करने का, एक बार रीड मार के क्लोज कर देने का। कस्टमर, कस्टमर का कॉन्सेप्ट आपको ऑलरेडी डिस्कस किया है। कस्टमर एंड कंज्यूमर ये दोनों अलग अलग होते हैं। कंज्यूमर इज द पर्सन हु कंज्यूम द प्रोडक्ट, कस्टमर इज द पर्सन हु परचेज द प्रोडक्ट। ओके, बेटा और बाप के लिए ये कॉन्टेक्स्ट एकदम सिंपल है। अभी आदित्य है, उसके लिए मैंने खिलौना खरीदा, तो आई एम ए कस्टमर एंड आदित्य इज कंज्यूमर। तो मेरे को बताओ एक ऑर्गेनाइजेशन ने किसका ध्यान रखना चाहिए, कंज्यूमर का या कस्टमर का? कंज्यूमर का। कंज्यूमर सेटिस्फाइड हुआ वो अपने आप कस्टमर को बोल देगा। कभी कभी सर कस्टमर और कंज्यूमर सामने होता है, आंसर इज ये सेम ही होता है, आंसर इज यस, नो प्रॉब्लम। ओके, बट यहाँ पर थिन लाइन ऑफ डिस्टिंक्शन है मालिक। सर इज इट नेसेसरी दैट मार्केट ओरिएंटेड गिव्स मोर वैल्यू देन प्रोडक्शन? देखो इट मे बी गिविंग ए मोर वैल्यू देन प्रोडक्शन, ओके डिपेंड्स, मतलब वो सर्विस इंक्लूड कर रहे हैं या कुछ इंक्लूड कर रहे हैं, लेकिन वो एक इंप्रेशन क्रिएट करेंगे जिसमें आपको लगेगा आपको मोर वैल्यू मिल रही है। आप समझ रहे हो, आपको इंप्रेशन दिमाग में रहेगा कि भाई आपको मोर वैल्यू मिल रही है, दैट फॉर श्योर। तो जो मार्केटिंग ओरिएंटेड है, सेल्स ओरिएंटेड बिजनेस है, उसमें आपका इंप्रेशन तो रहेगा कि भाई आपको वैल्यू ज्यादा मिल रही है रेदर देन प्रोडक्शन ओरिएंटेड। ओके, ये पॉइंट आपका रहेगा। ओके, इसके अलावा कस्टमर एनालिसिस करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? आंसर इज यस। बिना कस्टमर एनालिसिस के कोई भी स्टडीज बनाते नहीं है। कस्टमर एनालिसिस के हिसाब से प्रोडक्शन मतलब मार्केटिंग एनालिसिस करना चाहिए बेस्ड ऑन दिस। और कस्टमर एनालिसिस करना इज नथिंग बट प्रोएक्टिव स्टडी। ओके, एक बार रीड। मेन क्वेश्चन वापस चालू होता है, एलडीआर, दैट इज कॉल्ड कस्टमर बिहेवियर। लेकिन देख, कस्टमर बिहेवियर इज नॉट ए क्वेश्चन। ओके, यहां पर ये बोला हुआ है कस्टमर बिहेवियर, कंज्यूमर बिहेवियर इज इन्फ्लुएंस बाय नंबर ऑफ थिंग्स। तो कंज्यूमर के बिहेवियर को इन्फ्लुएंस करने वाली कौन सी चीज है? तो ये तीन डोमेन में जाता है। पहला डोमेन है इन्फ्लुएंस डोमेन। कौन सा डोमेन? इन्फ्लुएंस डोमेन। सेकेंड डोमेन है परचेज वाला डोमेन और थर्ड है पोस्ट सेल्स वाला डोमेन और थर्ड है पोस्ट सेल्स डोमेन। तीन डोमेन आपको याद रखने हैं, इन्फ्लुएंस डोमेन, सेल्स डोमेन, पोस्ट सेल्स डोमेन। इन्फ्लुएंस में दो इन्फ्लुएंस होते हैं, एक होता है एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस, एक होता है इंटरनल इन्फ्लुएंस। दो इन्फ्लुएंस होते हैं। सर एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस कौन करता है आपको? मार्केटिंग का एडवर्टाइजमेंट करता है। ओके, पीयर के रिकमेंडेशन होते हैं, आपके दोस्त रिकमेंड करते हैं, दैट इज कॉल्ड एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस। इंटरनल इन्फ्लुएंस, ओके, आपका जो फिजियोलॉजिकल फैक्टर बोलता है वो इंटरनल इन्फ्लुएंस, आपका जो इंट्यूशन बोलता है वो इंटरनल इन्फ्लुएंस करता है, आपका जो खुद का एक्सपीरियंस बोलता है वो इंटरनल इन्फ्लुएंस करता है। तो पहला पार्ट, पहला डोमेन, अगर कस्टमर को, कस्टमर बिहेवियर को इन्फ्लुएंस करने वाली कौन सी चीज है, वो तीन डोमेन में डाल सकते हो आप। पहला डोमेन एक इन्फ्लुएंसिंग डोमेन, जिसको बोलते हैं अपन एक्सटर्नल इंटरनल इन्फ्लुएंसिंग डोमेन। नेक्स्ट आता है, ओके, डिसीजन मेकिंग डोमेन, जिसको बोलते हैं सेल्स, जहां पर आप डिसीजन लेते हो। सर डिसीजन लेते वक्त यू नीड टू अंडरस्टैंड, यू कंसीडर मल्टीपल थिंग्स। जैसे एग्जांपल, सबसे पहले यू रिकॉग्नाइज द प्रॉब्लम, व्हाट इज द प्रॉब्लम, ओके, आपके लिए प्रॉब्लम क्या है, यानी किस काय के लिए प्रोडक्ट खरीदना है आपको, तो आप पहले प्रॉब्लम देखते हो। सेकंड, सर्च फॉर अ डिजायरेबल अल्टरनेटिव एंड लिस्ट देम, ओके, आपके पास क्या क्या ऑप्शन अवेलेबल है। थर्ड, सीकिंग इन्फॉर्मेशन ऑन अवेलेबल अल्टरनेटिव, यानी आपने जो ऊपर इन्फ्लुएंसेस पढ़े उसके हिसाब से इन्फॉर्मेशन लोगे एंड मेक ए फाइनल चॉइस। एक बेस्ट एग्जाम्पल, अपने को एसएम नहीं समझ में आ रहा है, प्रॉब्लम,
ओके, एसएम के लिए कौन से अल्टरनेटिव है ये देख लिया आपने, उसको लिस्ट डाउन कर लिया। थर्ड, ओके, आपने उसके सारे अल्टरनेटिव के बारे में इंफॉर्मेशन जमा कर ली। सर ये कहां से जमा की? ये जो इन्फ्लुएंस है ना, दो इन्फ्लुएंस, एक्सटर्नल एंड इंटरनल इन्फ्लुएंस, इससे इन्फॉर्मेशन जमा कर ली। एक्सटर्नल पीयर क्या बोल रहे हैं, एडवर्टाइजमेंट क्या बोल रहा है, मेरा उसका एक्सपीरियंस क्या है, मेरा खुद का इंटरनल क्या बोल रहा है, ये सब इन्फॉर्मेशन जमा की। एंड आपने उसके बाद फाइनल चॉइस कर लिया और आपने बोला भाई तोड़ के बाद जाते हैं। एंड अल्टीमेटली ओके, ये होने के बाद आपका नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आता है, दैट इज कॉल्ड पोस्ट डिसीजन प्रोसेस, जिसमें आपने जो मेरे साथ इंटरेक्ट हुआ उसका आउटकम को इवैल्यूएट किया जाता है। इवैल्यूएट किया जाता मतलब क्या? ओके, पता करते हैं भाई यार क्या ये इसके साथ जाना सही था, क्या इसमें अपडेट हो सकता है, क्या ये सजेशन दे सकते हैं हम लोग किसी को, क्या ये किसी को रिकमेंडेशन दे सकते हैं कि नहीं दे सकते हैं, व्हाटएवर, दीज आर द थ्री थिंग्स व्हिच यू नीड टू अंडरस्टैंड। इसको तीन पॉइंट में याद रखो या चार पॉइंट में याद रखो कोई फर्क नहीं पड़ता, पर आपको सारे का सारा लिखना है मालिक। अब याद रखना यहां पर मैं दो क्वेश्चन आपको समझा रहा हूं, दोनों क्वेश्चन एकदम तोड़ ध्यान रखना मालिक, दोनों क्वेश्चन एकदम तोड़ ध्यान रखना, सुनो मेरी बात एकदम शिद्दत से। टू क्वेश्चन नीड टू बी टेकन केयर एंड बोथ ऑफ देम तोड़। फर्स्ट, ओके, कस्टमर बिहेवियर कैन बी इन्फ्लुएंस बाय हाउ मेनी थिंग्स? तो इट कैन बी इन्फ्लुएंस बाय थ्री डोमेन्स। फर्स्ट इज इंटरनल एक्सटर्नल इन्फ्लुएंसेस, सेकंड इज डिसीजन मेकिंग, थर्ड इज पोस्ट डिसीजन मेकिंग। इन्फ्लुएंसेस, डिसीजन, पोस्ट डिसीजन, इन्फ्लुएंसेस, डिसीजन, पोस्ट डिसीजन, इन्फ्लुएंसेस में दो इन्फ्लुएंसेस है। दिस इज फर्स्ट क्वेश्चन टू बी रिमेंबर्ड, ओके, ये आंसर याद रखो। सेकंड, ओके, द डिसीजन मेकिंग प्रोसेस इन्वॉल्व्स हाउ मेनी स्टेजेस? द डिसीजन मेकिंग प्रोसेस इन्वॉल्व्स हाउ मेनी स्टेजेस? देन दिस फोर पॉइंट्स। फर्स्ट प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन, सेकंड ओके अल्टरनेटिव्स, थर्ड गैदरिंग इन्फॉर्मेशन अबाउट अल्टरनेटिव्स एंड मेकिंग ए फाइनल चॉइस। दिस कैन बी ऑल्सो अ सेपरेट आंसर ऑल टूगेदर मालिक। तो याद रखिए ये दूसरा क्वेश्चन हो सकता है मालिक, ये दूसरा क्वेश्चन हो सकता है। तो देयर कैन बी टू क्वेश्चंस इन दिस पर्टिकुलर पार्ट। वन इज व्हाट आर द डोमेन्स व्हिच आर इन्फ्लुएंसिंग कस्टमर बिहेवियर और कंज्यूमर बिहेवियर, एंड सेकंड व्हाट आर द स्टेजेस इन्वॉल्व्ड इन डिसीजन मेकिंग प्रोसेस। दिस कैन बी अ रिटेल क्वेश्चंस मालिक, रिटेल क्वेश्चन, एंड दिस रिटेल क्वेश्चन इज ऑल्सो एलडीआर, दिस इज ऑल्सो एलडीआर। ओके, याद रखना दोनों के दोनों एलडीआर तोड़ ध्यान रखना मालिक। भारत माता की जय। आई होप एवरीबडी क्लियर क्लियर मालिक। ओके, तो इन दिस पर्टिकुलर पॉइंट, ओके, इफ आई डिस्कस अबाउट इंडस्ट्री, इंडस्ट्री मैंने एलडीआर नहीं दिया था, इंडस्ट्री को एक बार रीड मारा खत्म है, एक्सपीरियंस को एक बार रीड मारा खत्म है, थियोरेटिकल आंसर है। ओके, वैल्यू क्रिएशन आपको समझा दिया कॉन्सेप्ट था, एमसीक्यू वगैरह के लिए जो भी आया इट्स वेरी इजी, बट ये इजी है वैल्यू क्रिएशन। मार्केटिंग वाले कॉन्सेप्ट एमसीक्यू के हिसाब से याद रखिए, एंड ये एलडीआर ध्यान रखिए, कस्टमर बिहेवियर, कंज्यूमर बिहेवियर का एनालिसिस, बेसिकली एनालिसिस करना। तो कस्टमर बिहेवियर के लिए कौन कौन इन्फ्लुएंस कर रहा है वो आपने एनालिसिस करना चाहिए। Okay, and this brings to the last two concept of this particular chapter. One is a competitive landscape and one is key success factor. तो फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल डिस्कसिंग कॉम्पिटेटिव लैंडस्केप। अगेन दिस क्वेश्चन वाज ऑलरेडी आस्क्ड इन रीसेंट एग्जामिनेशन, मतलब लास्ट टू लास्ट एग्जामिनेशन आ चुका है, तो आप इस पे टाइम पर ज्यादा मत करना, लेकिन ओके डेफिनेटली ओके अपने एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू एक बार रीड मारना जरूरी है। एंड द सेकंड की सक्सेस फैक्टर इज अगेन एलडीआर। ये दोनों है ना मेरे कॉमन एलडीआर है। कॉमन एलडीआर मतलब मैं जिंदगी भर अगर मैं जितने टाइम भी पढ़ाऊ, जितनी भी बैच लू, जैसी भी बैच ली होगी, हर टाइम मैंने ये दोनों को एलडीआर दिया होगा। इसी तरह चैप्टर थ्री में कोर कॉम्पिटेंसी, कॉम्पिटेटिव एडवांटेज, ओके, इनको मैंने एलडीआर दिया है हमेशा हमेशा हमेशा। सर ये आ भी चुका है, ओके, सभी के लिए एक बार रीड मार के छोड़ सकते हो, लेकिन मेरे कैटेगरी में एलडीआर में जाता है मालिक। तो फर्स्ट पॉइंट कॉम्पिटेटिव लैंडस्केप। सर कॉम्पिटेटिव लैंडस्केप में क्या करना है? ओके, वी नीड टू आइडेंटिफाई फाइव थिंग्स, वी नीड टू हैव स्टेप्स, पांच स्टेप्स है। कॉम्पिटेटिव लैंडस्केप मतलब आपको मालूम है लैंडस्केप पेज होता है, कभी भी सीधा पेज होता है पोर्ट्रेट, और लैंडस्केप मतलब ऐसा, तो बहुत डिटेल इन्फॉर्मेशन अपने को उस पेज पे चाहिए। तो उस पेज पे डिटेल इन्फॉर्मेशन के लिए पांच चीजें करनी है मुझे। सबसे पहले मुझे पता करना है मेरे कॉम्पिटर्स कौन है, कॉम्पिटर डायरेक्ट हो इनडायरेक्ट हो, सारे कॉम्पिटर की इन्फॉर्मेशन जमा करनी है। वी नीड टू gather all information about competitor. Second, I need to understand the competitor. Okay, first or second mein difference hai malik. First and second mein difference kya hai? First mein I need to identify. Second mein I need to understand about the competitor. Yani competitor kya product bech raha hai? Competitor kaun se business mein hai? Competitor kitne time se us business mein hai? Ye understand kariye. First and second mein big difference hai malik. Okay, I have seen one of the student writing the answer. Okay, the masala of understanding competitor in identifying and one student writing the answer. Both the masala same. Identifying and understanding. Dono mein masala एक ही जैसा लिखा हुआ है। मेरे पास है बकायदा, मेरे को ढूंढना पड़ेगा, मैं आपको बता दूंगा कल या परसों में जो भी लेक्चर में आएगा मैं बता दूंगा उसमें, पर ये मेरे को ढूंढना पड़ेगा। इट विल टेक ए टाइम, बट बिकॉज ऑफ अभी पूरा दिन लेक्चर चालू है मालिक, वो फाउंडेशन का चल रहा है, वो इंटर का मतलब कंप्लीट चल रहा है, तो इसीलिए मेरे पास वो टाइम नहीं, पर मिला मैं आपको बताता हूं इसके इसमें बताता हूं। दोनों में सेम मसाला लिख दिया ठोका। फेकोलॉजी देखो की पीक का फेकोलॉजी, आइडेंटिफाई अंडरस्टैंड सेम,
अरे भाई ऐसा नहीं है, आइडेंटिफाई एंड अंडरस्टैंड दोनों में अलग अलग है। तीसरा डिटरमाइन द स्ट्रेंथ ऑफ कॉम्पिटिटर, चौथा डिटरमाइन वीकनेस। तो पांच चार पांच में तो चार पॉइंट रट लो ना, आइडेंटिफाई अंडरस्टैंड स्ट्रेंथ वीकनेस। अच्छा स्ट्रेंथ और वीकनेस कहां से मिल सकते हैं आपको? उनके वेबसाइट से, उनके रिव्यू से, गूगल पे जाइए, वहां से आपको मिलते हैं। और आपको मैं बता दूं, ओके मेरे को बताओ कोई भी कस्टमर ऐसा लिखा हुआ है, वो मसाला आई एम डिस्कसिंग, कोई भी कस्टमर ज्यादा खुश रहा या ज्यादा दुखी रहा तो तब वो रिव्यू देता ही ना, इसलिए रिव्यू चेक करना चाहिए क्योंकि उससे स्ट्रेंथ और वीकनेस समझ में आएगी और अपन अपना इस प्लान आउट सकते हैं। एंड सारी इंफॉर्मेशन आपने एक पेज पे रख देने की है और समझ लेना है कि कंप्यूटर लैंडस्केप क्या है, यानी कंप्यूटर के बारे में इंफॉर्मेशन। मेक श्योर यू अंडरस्टैंड वेरी क्लियरली बिकॉज दिस इज अ बिजनेस एनालिसिस, क्योंकि अपन ओके अभी आज मैं शायद चैप्टर 3 चालू ना करूं, ओके बट चैप्टर 3 में जब जाओगे तो एक कांसेप्ट है स्ट्रेटजिक ग्रुप मैपिंग। क्या है मालिक? स्ट्रेटजिक ग्रुप मैपिंग। स्ट्रेटजिक ग्रुप मैपिंग एक कांसेप्ट है वेयर वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट दिस पर्टिकुलर पॉइंट। ओके तो ये अलग है, स्ट्रेटजिक ग्रुप मैपिंग अलग है और ये अलग है। स्ट्रेटजिक ग्रुप मैपिंग में हम कंप्यूटर को ग्रुप में डालते हैं बेस्ड ऑन देयर कैरेक्टरिस्टिक्स, ओके एंड यहां पर हम सारे कंप्यूटर की इंफॉर्मेशन एक जगह डालते हैं। स्ट्रेटजी ग्रुप मैपिंग में उन कंप्यूटर के ऑल बेस्ड ऑन सर्टेन कैरेक्टरिस्टिक्स हम ग्रुपिंग करते हैं। यहां पर मैं ग्रुपिंग नहीं कर रहा हूं, कंप्यूटर हर एक कंप्यूटर की सारी इंफॉर्मेशन एक पेज पे आ जा रही है। दिस इज व्हाट ए कांसेप्ट हियर, तो याद रखना ओके क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन अगर घुमा के आ गया तो आपको समझेगा नहीं कंप्यूटर लैंडस्केप लिखना है या स्ट्रेटजी ग्रुप मैपिंग लिखना है। इसीलिए जब मैं उसमें जाऊंगा चैप्टर 3 में तो मैं आपको समझा दूंगा कि दोनों में डिफरेंस कैसे करना है। What are the steps involved in competitive landscape? 5 steps are there. Identify, understand, strength, weakness and put all information together. I hope everybody clear. And our last concept is basically key success factor. ये तो आपने रट लेना, key success factor के लिए मुझे 3 question पूछने जरूरी है। और हाँ, और एक सबसे important point, अभी मैं बात कर रहा हूँ key success factor, कल बात करूंगा। Tomorrow I'll be discussing about core competency. Core competency. Core competency is of organization. Key success factor is of industry. दोनों में फर्क है। मेरी core competency क्या होगी? That is called core competency. Okay, industry को इंडस्ट्री में सक्सेस होने के लिए जो चाहिए वो की सक्सेस फैक्टर है। की सक्सेस फैक्टर हमेशा 3 से 4 होते हैं। ओके कोर कॉम्पिटेंसी 5 से लेकर 15 के बीच में होती है, तो कोर कॉम्पिटेंसी ज्यादा हो सकती है। कोर कॉम्पिटेंसी आई तो ही कोर कॉम्पिटेंसी का कॉम्बिनेशन इज नथिंग बट वन ऑफ द की सक्सेस फैक्टर। तो की सक्सेस फैक्टर इज वाइडर कॉन्सेप्ट फॉर इंडस्ट्री, तो याद रखना की सक्सेस फैक्टर इज फॉर कंपनी और इंडस्ट्री, इट इज फॉर इंडस्ट्री एंड कोर कॉम्पिटेंसी इज फॉर ऑर्गेनाइजेशन। तो की सक्सेस फैक्टर क्या बोलते हैं? Key success factor are those things which are most affect industry's members' ability to prosper in marketplace. The answer to 3 questions will help you identify the industry's key success factor. अगर 3 question को answer किया तो आपको industry के key success factor समझेंगे। First, on what basis customer chooses between you and competing brand? दो ब्रांड है, दो ब्रांड में से क्यों इसको सिलेक्ट करते हैं, क्यों इसको सिलेक्ट नहीं करते हैं, यानी क्या बेस है, बेस क्या वो बेसिस सही है या बेसिस फालतू है। ओके तो ये आपको देखना चाहिए, ओके वेदर इट इज एडिंग वैल्यू और इट इज नॉट एडिंग वैल्यू। सेकंड, व्हाट रिसोर्स एंड कॉम्पिटिटिव कैपेबिलिटीज डज सेलर हैव, यानी अगर आपने बोला ए और बी कंपीटिंग ब्रांड है और बी को आप सिलेक्ट करते हो तो आपका सेकंड क्वेश्चन आता है ये बी के पास क्या रिसोर्स है, बी के पास क्या कैपेबिलिटी है। ओके स्कोर कॉम्पिटेंसी वाला कॉन्सेप्ट, क्या कैपेबिलिटी है उसके पास, बी के पास क्या कैपेबिलिटी है। एंड थर्ड, ओके जो बी के पास कैपेबिलिटी है उसको क्या वो उसको सस्टेनेबल कॉम्पिटेटिव एडवांटेज देंगे। सर व्हाट इज मीनिंग ऑफ सस्टेनेबल कॉम्पिटेटिव एडवांटेज? ओके विल दैट पर्टिकुलर इंडस्ट्री बी इन दैट इंडस्ट्री विल गेट अ एडवांटेज ओवर ए लॉन्ग टर्म, के वो एडवांटेज खत्म हो गए ए के पास वापस शिफ्ट हो जाएगा, ये देखना जरूरी है। तो 3 थिंग्स, विच कॉम्पिटिंग प्रोडक्ट इज सिलेक्टेड बाय कंज्यूमर, सेकंड टू डिलीवर दैट कॉम्पिटेटिव प्रोडक्ट, ओके व्हाट आर द रिसोर्सेज एंड कैपेबिलिटीज रिक्वायर्ड, ओके विद दैट रिसोर्स एंड कैपेबिलिटी कैन आई हैव अ सस्टेनेबल कॉम्पिटेटिव एडवांटेज। वापस मैं बोल रहा हूं सस्टेनेबल कॉम्पिटेटिव एडवांटेज मतलब लॉन्ग टर्म कॉम्पिटेटिव एडवांटेज, इट इज नॉट ओनली वन टाइम कॉम्पिटेटिव एडवांटेज। कॉम्पिटेटिव, अच्छा डू यू रिमेंबर कॉम्पिटेटिव एडवांटेज डेफिनेशन मालिक? कॉम्पिटेटिव एडवांटेज इंडस्ट्री एवरेज से ज्यादा, तो इंडस्ट्री एवरेज से ज्यादा खाली एक बार होना चाहिए या कंटिन्यूस होना चाहिए? कंटिन्यूस, ओके दैट इज व्हाट योर लास्ट लाइन सेज। अगर आपने ये इंडस्ट्री एएसएफ मिसडायग्नोस कर लिया, ओके आपका भाई साहब, ओके आपकी स्ट्रेटजी मिसडायरेक्टेड हो जाएगी मालिक। सर कंपीटिंग ब्रांड नहीं समझा, कंपीटिंग ब्रांड मतलब मेरे को बताओ अगर मैं मोबाइल की इंडस्ट्री में जाता हूं तो कंपीटिंग ब्रांड कौन है मालिक? एप्पल एंड सैमसंग। तो व्हाई यू आर सिलेक्टिंग एप्पल एंड ऑन व्हाट बेसिस सैमसंग एंड एप्पल? तो ये है एप्पल, ये है सैमसंग, तो भाई सैमसंग को क्यों सिलेक्ट किया जा रहा है? तो रिसोर्स कैपेबिलिटी क्या है सैमसंग को सिलेक्ट करने के लिए, क्या वो रिसोर्स कैपेबिलिटी उनको सस्टेनेबल दे रही है क्या, सस्टेनेबल मतलब लॉन्ग टर्म कॉम्पिटेटिव एडवांटेज दे रही है क्या, ये आपको देखना पड़ेगा। दिस इज व्हाट आवर पर्टिकुलर पॉइंट। इफ आई नीड, वापस बोल रहा हूं ये 3 क्वेश्चन किसके है? कंपनी के, इंडस्ट्री के? बेटा मोहन भाई ये कंपनी के या इंडस्ट्री के है? इंडस्ट्री के, इसीलिए अपन कॉम्पिटिंग ब्रांड बोल रहे हैं, समझ में आ रहा है? अगर ये कंपनी होता तो फिर वो कंपनी के पास की बात करते ना, तो सेकंड पॉइंट अपन कंपनी में चले जा रहे हैं, लेकिन सेकंड पॉइंट कंपनी में जाने के पहले हम बोल रहे हैं इंडस्ट्री में कौन बेटर कर रहा है,
फिर जो बेटर कर रहा है उसके रिसोर्स देखेंगे, उसकी कैपेबिलिटी देखेंगे, एंड विल अंडरस्टैंड क्या उसके रिसोर्स कैपेबिलिटी हमको लॉन्ग टर्म एडवांटेज देंगे, क्या वन टाइम देंगे क्या। आई होप समझ में आया मालिक। मोहन भाई क्लियर अभी? ओके okay, अगर इसको मिसडायग्नोस किया तो आपकी ठुक जाएगी मालिक। की सक्सेस फैक्टर वेरी फ्रॉम इंडस्ट्री टू इंडस्ट्री एंड इवन फ्रॉम टाइम टू टाइम विद इन द सेम इंडस्ट्री। ओके जैसा बहुत बहुत सारे फैक्टर्स है। ओनली रेयरली डज इंडस्ट्री हैव मोर देन हाउ मेनी केएसएफ, 3-4 केएसएफ। ये आपको ध्यान रखना है, ये आपको एमसीक्यू के हिसाब से ध्यान रखना है, और उसमें 1 or 2 यूजुअली आउटरैंक होता है। तो कभी भी इंडस्ट्री में कितने होते हैं, 3-4, और 1 or 2 उसमें से आउटरैंक हो जाएगा। भारत माता की जय। शेपिंग मालिक ओके कोर कॉम्पिटेंसी कितनी होती है हमेशा, कोर कॉम्पिटेंसी कंपनी के पास कितनी होती है, 5 से 15, 5 से 15 कोर कॉम्पिटेंसी का ये फिगर याद रखने का, और इसकी ये कितना होता है, 3, 3 से 4। आई होप एवरीबॉडी क्लियर। तो सर इसमें क्या रटने का, इसमें है ना फर्स्ट ये रट लेने का, ये तीन क्वेश्चन तोड़ रट ले ये तीन क्वेश्चन। फर्स्ट ऑन व्हाट बेसिस यू आर सिलेक्टिंग बिटवीन कंपीटिंग ब्रांड, ओके व्हाट आर द रिसोर्स एंड कैपेबिलिटी रिक्वायर्ड एंड वेदर इट इज गिविंग सस्टेनेबल कॉम्पिटेटिव एडवांटेज, 3 कीवर्ड्स टू रिमेंबर रिवाइज करने के लिए। एंड उसके बाद ये वाला कॉन्सेप्ट लिखने का, ये वाला कॉन्सेप्ट लिखने का काम खत्म हो जाता है केएसएफ के ऊपर। ओके आउटरैंक मतलब बेस्ट, 4 है, 4 में से 2 एकदम बेस्ट होते हैं, यानी अगर मैं इंडस्ट्री में जा रहा हूं अगर वो 2 मैंने ध्यान में रख लिए तो भी काम हो सकता है। 3-4 अपन बोल रहे हैं, तो यूजुअली केएसएफ इंडस्ट्री के लिए ना, इंडस्ट्री मतलब वाइडर स्केल पे, तो इंडस्ट्री में सक्सेस होने के लिए ओके बहुत सारे नहीं होंगे, इंडस्ट्री में सक्सेस होने के लिए 1 या 2 या 3 या 4 ऐसा है। आपका स्टार प्रोडक्ट अलग कॉन्टेक्स्ट है, आपका स्टार प्रोडक्ट हो या ना हो उससे मतलब ही नहीं है। ओके वो इंडस्ट्री पे बात कर रहे हैं, तो इंडस्ट्री में ढूंढो ना। अरे यार अगर आप चाय वाली इंडस्ट्री में जाओगे तो भाई डॉली चाय वाला भी आपका कॉम्पिटिटिव ब्रांड है, समझ में आ रहा है। तो चाय की इंडस्ट्री में जाना तो भाई यार आपको आपको इंडस्ट्री के हिसाब से देखना होगा, उस टाइम पे आप ये कम्पीट नहीं कर पाओगे। ओके आई होप ये पॉइंट क्लियर है मालिक, दिस इज विद रिस्पेक्ट टू योर चैप्टर 2। ओके एक अपने लिए 15 मिनट एक्स्ट्रा लग गया, मेरे को लगा था 1 घंटा 45 मिनट में हो जाता था, लेकिन एक 15 मिनट एक्स्ट्रा लग गया, बट ठीक है। तो टेक्निकली अपन आज चैप्टर 3 के इसमें चालू नहीं करेंगे, चैप्टर 3 को अपन कल चालू कर लेंगे, और दिस इज आउट द स्ट्रक्चर, विल क्लोज इट आउट। और अभी अपन ये क्लोज करते हैं और क्वेश्चन 4 का क्वेश्चन बैंक क्लोज कर लेते हैं, चैप्टर 4 का क्वेश्चन बैंक क्लोज कर लेते हैं। आपको कहीं पर भी डाउट आ रहा है मैं वापस बोल रहा हूँ, देखिए ट्राई करिए कि मंडे और ट्यूजडे के रेंज तक, ट्यूजडे वेनसडे तक रेंज तक, ओके यानी आप ये एसएम को कंप्लीटली खत्म कर दे रहे हो। ओके क्वेश्चन बैंक के साथ में, इसके बाद सिर्फ आपको क्या प्रैक्टिस की जरूरत है, लिखने की, जो अगर अपन करेंगे उस टाइम पे क्लोज कर लेंगे, उस पर अपन 3-4 क्वेश्चन आराम से अपना वो डेली बेसिस पे कवर हो जाएगा, 7-8 दिन 10 दिन का प्रोजेक्ट। तो आपके ऑलमोस्ट 30-40 क्वेश्चन लिख भी लिए ना बहुत हो जाएंगे, और क्रैक करने का भी अपन डिस्कस करेंगे उसमें वापस। तो टेक्निकली ये भी हो गया ना, यू आर इन सेफ, मतलब बहुत सही है। और वापस बोल रहा हूं, आपका कहना होगा कि सर मैं एस एम ई करूंगा एफ एम नहीं करूंगा, या एफ एम ई करूंगा एस एम नहीं करूंगा, ये आपकी बहुत गलत सोच रहेगी मालिक, ये गलत धारणा रहेगी। आप दोनों को बेहतर बनाइए। आप बोलोगे सर टाइम कम है, तो आपके कम टाइम में तो कर ही लो ना मालिक, आप देखो ना आपके सामने कम, अरे इससे कम टाइम में ही हो रहा है कोई और, अरे मेरे को बताओ। ओके आई होप मेरे ख्याल से एवरीबडी वुड एग्री, अपन रिवीजन एकदम मतलब ऐसा डिटेल में कर रहा हूँ, मैं खाली हेड पॉइंट थोड़ा डिस्कस करूँ, मैं सारे कॉन्सेप्ट समझाते जा रहा हूँ, आई एम टेकिंग एवरी ये है। ओके ये सारा का सारा स्ट्रक्चर है। मैं जो डेट्स अवेलेबल नहीं हूँ वो 28, 29, 30 और 1, ये 4 दिन अवेलेबल नहीं हो। सेकंड को मैसेज डालूंगा ग्रुप में, क्योंकि सेकंड का फर्स्ट डे लेक्चर रहेगा इधर, तो वो ट्रैवलिंग नाइट ट्रैवलिंग है मेरी, वापस राजकोट से फ्लाइट नाइट है, वापस मेरे को 2 तारीख की बैच लेने हैं, तो 2 तारीख को लेट हो गया, तो 3 को चालू करेंगे, क्या करना है, तो 2-3 दिन में ये। तो आई होप मतलब ये है। ओके तो आपने सब अच्छे से करना चाहिए, ओके सारा एफएमएसएम तोड़ करना चाहिए, एंड भाई मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप मैं बता रहा हूँ जो प्रिंसिपल फॉलो कर लो, ओके एसएम और ऑडिट मेरी गारंटी एग्जम्पशन दिला दूंगा, गारंटी मेरी गारंटी बोल रहा हूँ, मैं एश्योरेंस नहीं बोल रहा, रीजनेबल एश्योरेंस नहीं बोल रहा हूँ, और मेरे ख्याल से रीजनेबल एश्योरेंस आपको बता दें, गारंटी बोल रहा हूँ, पर गारंटी में आपने वो सब करना चाहिए जो मैंने बोला हुआ है। तो अपन ने ये कर लिया है। ओके आगे वाले पूरे इसमें मैंने क्या बोला, अभी वो क्लोज करो, क्योंकि अगर अभी एसएम क्लोज हुआ तो जब अपन 10 से 20 के बीच में वापस देखेंगे ना, तो वापस एक बार एसएम रिवाइज हो जाएगा, और वो खत्म हुआ ना तो उसके बाद आपको एसएम रिवाइज करने में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि थोड़ा सा गैप होना चाहिए वापस, नहीं तो क्वेश्चन बैंक लिखने में अपन वापस आप उसी टाइम पे रिवीजन कर रहे हो और क्वेश्चन बैंक लिख रहे हो, डजंट मेक सेंस। आपका एक ही कॉन्सेप्ट हो गया ना फिर, तो यार आपका 2 बार रिवीजन हो जाना चाहिए, तो अगले वीक में काम खत्म हो जाना चाहिए। तो और ऑडिट अपन लेंगे अपन मतलब ट्यूजडे से, नहीं तो वेनसडे से, डिपेंडिंग अपना एसएम कब खत्म होता है, और उसके बाद वो 2 या 3 तारीख से चालू करेंगे और 7 तक क्लोज कर लेंगे, 7-8 तक क्लोज कर लेंगे, फिर 1-2 दिन का ब्रेक लेंगे, एंड फेयर इनफ। आई होप ये क्लियर मालिक। और ये YouTube पे आना चालू हो जाएगा 1 दिसंबर से, 1 दिसंबर से ये लोग लेक्चर अपलोड करना चालू कर देंगे। ओके एसएम और ऑडिट के जो भी रहेंगे तोड़ मालिक।